Hello, good evening all of you. Welcome to this mega maha marathon session on refrigeration air conditioning subject. I'm Vikas Bhadauria and I welcome you all to this session. Very good evening to all my dear students. Welcome to this session. कैसे हैं आप सब लोग? मैं आप लोगों से मिल रहा हूँ today. आज हमारा last session है marathon का. Today is the last marathon session on the subject of refrigeration air conditioning. So, आप जल्दी से सभी लोग सेशन में आ जाइए जल्दी से, सो दैट वी कैन स्टार्ट दिस सेशन. वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. वेलकम टू दिस सेशन ऑन रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग महा मैराथन सेशन. जल्दी से आप सभी बच्चे सेशन में आ जाइए. वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. वेलकम टू दिस सेशन. यस, I can see right now we have only two students who are live. बहुत ही कम बच्चे हैं सेशन में. I think मैंने आज मैथ्स टाइमिंग्स को चेंज किया था बिकॉज मैथ का लेक्चर होता है सेम टाइमिंग पे, तो इसलिए मैंने मैथ टाइमिंग्स को थोड़ा चेंज कर लिया था लेक्चर के. I have changed my today's timing and I have shifted my class to 6 p.m. today. So, but still I can see very no students are coming to the session. Hi Milind, very good evening. Hi Sai Madhav, good evening. Good evening everyone, welcome to this session. Well, आज हमारा last session है marathon session का thermal applied subject का. अभी तक मैं आपके thermodynamics और IC engine और power plant का marathon session already cover कर चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको complete revision करा दिया है important subjects का. So Milind and Sai Madhav, very good evening. आप सभी लोग जो सेशन में आ चुके हैं, प्लीज टेक आउट सम टाइम टू लाइक द सेशन एंड शेयर द सेशन. एंड ऑल्सो अगर आपने अभी हमारे तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, देन प्लीज क्विकली सब्सक्राइब अवर चैनल, प्रेस द बेल आइकन ऑल्सो. सो हाय, गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू दिस सेशन. हाय ऋषभ राज, गुड इवनिंग. तो जैसा आप सभी लोग चाहते थे, आज रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग का मैराथन सेशन में लेके आया हूँ, बट एट डिफरेंट टाइमिंग्स, क्योंकि हमारे टाइमिंग्स क्लैश करते हैं यूजुअली मैथमेटिक्स के क्लास से. सो इसीलिए मैंने आज टाइमिंग चेंज करके शाम को 6 बजे कर दिया है. सो आई होप आप सभी लोग को सेशन अटेंड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बट स्टिल आई कैन सी वेरी लेस नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आर लाइव इन द सेशन. सो प्लीज जल्दी से आप सभी लोग सेशन को शेयर कर दें और लाइक कर दीजिए सेशन को, जो लोग सेशन में आ चुके हैं, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें जल्दी से. Okay, let's begin the revision session of refrigeration air conditioning subject. I would like to start with my introduction first. I am Vikas Bhadauria. I have 5+ year teaching experience at M.Tech in Thermal Engineering from Thapar University. I have mentored more than 10,000+ aspirants for different exams like GATE, ESE, SSCJ exam. My area of expertise includes subjects of fluid mechanics, thermal applied and heat transfer subjects. So that is all about myself. One more important information. I require power plant include the new added syllabus of gas turbine. Sai Madhav, I think I have already covered that. In gas turbine topic, there are different types of gas turbines. A gas turbine already been covered in the syllabus. One more thing I have to tell you, that steam turbine is also in the syllabus, jo main already cover kar chuka hun. Theek hai? Aapne agar last session nahi dekha to aap to dekh sakte hain. All India live mock test will be conducted on 31st of January. अगर आप में से जो भी interested हैं, जो GATE exam की तैयारी कर रहे हैं, आप इस All India live mock test को दे सकते हैं, जो कि 31st of January को होगा. Hi, good evening, Kamal and Vikas Yadav. And इसके लिए आप लोग register कर सकते हैं. That is absolutely free. ये mock test absolutely free है आपके लिए. आप इसको attend कर सकते हैं और अपनी performance को analyze कर सकते हैं. Okay? चलिए start करते हैं हमारा revision session. आज जो हम रिवीजन करने वाले हैं, दैट विल बी द सब्जेक्ट ऑफ रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग सब्जेक्ट. एंड प्लीज एवरीवन, जो लोग सेशन में आ चुके हैं, प्लीज इस सेशन को शेयर कर दीजिए. आप देख रहे हैं कितने कम बच्चे आ रखे हैं सेशन में. एंड आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड दैट व्हाई द स्ट्रेंथ इज सो लेस इन रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग. क्या आप सभी लोगों ने ऑलरेडी रिवाइज कर रखा है, या फिर आप लोगों को लगता है कि ये सेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है? यस yes. आप सभी लोग प्लीज सेशन में आ जाइए जल्दी से. कम ऑन एवरीवन, क्विकली ज्वाइन मी फॉर द सेशन. यस एवरीवन, प्लीज क्विकली ज्वाइन मी फॉर द सेशन. हाय हिमांशु, वेरी गुड इवनिंग, वेलकम टू द सेशन. यस आई एम जस्ट वेटिंग फॉर यू टू ज्वाइन द सेशन. जल्दी से आप लोग जो सेशन में आ चुके हैं, सेशन को लाइक कर दीजिए.
स्मॉल वेटेज, वेल कोई भी सब्जेक्ट का वेटेज स्मॉल नहीं होता माय डियर स्टूडेंट्स, क्योंकि वेटेज सब्जेक्ट से, एक एक सब्जेक्ट छोटा छोटा, जैसे कहते हैं ना, बूंद बूंद से सागर बनता है। तो अगर आपको ये लगता है किसी बच्चे को कि ये सब्जेक्ट का वेटेज कम है, मैकेनिक्स का वेटेज कम है, या फिर रेफ्रिजरेशन का कम है, या हीट ट्रांसफर कम है, ये जितने भी सब्जेक्ट हैं ये सब मिलके ही आपके मार्क्स बनेंगे गेट एग्जाम में। गेट एग्जाम में जब आपको स्कोर लाना होता है तो एक एक मार्क्स मैटर करता है, ईच वन मार्क्स मैटर। ठीक है, तो आप सभी लोग किसी भी सब्जेक्ट को कम वेटेज ना समझें, एवरी सब्जेक्ट इज इक्वली इंपॉर्टेंट। रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग सब्जेक्ट हैज गॉट टोटल वेटेज ऑफ 3 to 4 marks, sometimes 3 marks to 4 marks. This is the average weightage of this subject of refrigeration air conditioning in the GATE exam. So weightage काफी अच्छा है, 3 to 4 marks में आपके काफी अच्छा score बनता है, आप जानते हैं इस चीज को। So still let's start the revision of the session of the subject of refrigeration air conditioning. तो refrigeration में आपको ये बता देता हूँ जल्दी, refrigeration effect एक ऐसी चीज होती है जिससे हम, आपने सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा होगा, क्लॉसियस स्टेटमेंट ऑफ सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, क्लॉसियस स्टेटमेंट ऑफ सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है, जिसमें हम बेसिकली बात करते हैं रेफ्रिजरेटर और हीट पंप, ये दो डिवाइसेस होती हैं। उसमें जो रेफ्रिजरेटर होती है उसका काम क्या होता है, द मेन पर्पस ऑफ रेफ्रिजरेटर इज टू मेंटेन अ प्लेस एट अ लोअर टेम्परेचर एज कम्पेयर टू सराउंडिंग। कोई भी पर्टिकुलर प्लेस है उसको अगर मुझे ठंडा रखना है एज कम्पेयर टू सराउंडिंग, उसको लो टेम्परेचर पर रखना है, तो हम क्या यूज करते हैं, रेफ्रिजरेटर यूज करते हैं, राइट। तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट को हम कूलिंग इफेक्ट भी बोलते हैं, इसको हम कूलिंग इफेक्ट भी बोलते हैं। ये क्या होता है, इट इज द प्रोसेस ऑफ प्रोवाइडिंग एंड मेंटेनिंग लोअर टेम्परेचर देन दैट ऑफ सराउंडिंग। इसमें एक टर्म आता है कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। वेल थैंक यू सो मच हिमांशु, थैंक यू माय डियर, थैंक यू फॉर शेयरिंग द सेशन। आप सभी लोग सेशन को प्लीज शेयर कर दीजिए, और जितना ज्यादा आप शेयर करेंगे, जितने ज्यादा बच्चे होंगे उतना ज्यादा पढ़ाने में मजा आता है, इंटरेक्शन में उतना ही मजा आता है, राइट। सो प्लीज शेयर द सेशन एंड लाइक द सेशन। नाउ कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर, एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए। जितनी भी आपकी डिवाइसेस होती हैं वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइसेस, तो जो वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइसेस होती हैं उनकी परफॉर्मेंस को मेजर किया जाता है इस पैरामीटर से, जिसको वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइसेस का मतलब जो वर्क को इनपुट की तरह लेती हैं, उससे अपना काम करती हैं, हीट को ट्रांसफर करती हैं, उसके लिए हम इस इंपॉर्टेंट पैरामीटर को। कैन यू प्रोवाइड द नोट्स ऑफ रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग। देखिए सिद्धराज, इस सेशन के कंप्लीट होने पे आपको जो नोट्स प्रोवाइड हुए मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा, एंड डोंट वरी आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दिस सेशन आई विल प्रोवाइड द पीडीएफ ऑफ दिस सेशन। ओके, इस तरीके से आपको पूरे नोट्स मिल जाएंगे, डोंट वरी। ओके, इस सेशन के कंप्लीट होने के बाद मैं इसका पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। सो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस जो होता है एक पैरामीटर होता है जिससे हम परफॉर्मेंस मेजर करते हैं, जितनी भी आपकी वर्क अब्सॉर्बिंग डिवाइसेस होती हैं, वेदर इट इज रेफ्रिजरेटर और हीट पंप। सीओपी इज डिफाइंड एज रेशियो ऑफ डिजायर्ड इफेक्ट टू द वर्क इनपुट, डिजायर्ड इफेक्ट टू द वर्क इनपुट, इसको हम बोलते हैं सीओपी। ये डिजायर्ड इफेक्ट आपके रेफ्रिजरेटर में डिफरेंट होता है, हीट पंप में डिफरेंट होता है, राइट। यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन क्या होती है, आप जानते हैं टन ऑफ रेफ्रिजरेशन, जिसको हम टन ऑफ रेफ्रिजरेशन कहते हैं, ये आपकी यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन होती है, ठीक है। और इसकी डेफिनेशन ये होती है, इट इज डिफाइंड एज अमाउंट ऑफ हीट विच इज रिक्वायर्ड टू एक्सट्रैक्ट फ्रॉम 1 ton ऑफ वाटर एट 0 degree Celsius इन ऑर्डर टू कन्वर्ट इट इनटू आइस एट 0 degree Celsius इन अ डे और 24 hours। इसको हम बोलते हैं यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन, जो की होती है TR, tons ऑफ रेफ्रिजरेशन। हाय जय कुमार, सुमित सिंह राठौर, वेरी गुड इवनिंग टू एवरीवन, दोस्तों हैव जॉइन मी, राजू जिलानी, गुड इवनिंग, ठीक है माय डियर। अब ये जो टन ऑफ रेफ्रिजरेशन होता है इसकी वैल्यू किस क्या होती है, इट्स वैल्यू इज इक्वल टू 3.5 किलोवाट और 210 किलो जूल पर मिनट और 50 किलो कैलोरी पर मिनट, ये आपकी वैल्यू होती है टन ऑफ रेफ्रिजरेशन की। हाय सुष्मिता, गुड इवनिंग, वेलकम टू द सेशन, या टुडे इज द लास्ट सेशन ऑफ थर्मल। नाउ अब हम बात करेंगे वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन, जो आपके सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है, जो इसमें इंपॉर्टेंट भी है, जिससे काफी क्वेश्चन आपके गेट एग्जाम में पूछे जाते हैं। वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन जो होता है ये एक ऐसा रेफ्रिजरेशन होता है जिसमें हम वेपर को कंप्रेस करते हैं इन द कंप्रेसर, और उससे हम रेफ्रिजरेशन अचीव करते हैं या कूलिंग अचीव करते हैं। इसमें जो मेनली कंपोनेंट्स होते हैं, होते हैं कंप्रेसर, कंडेंसर, इवेपोरेटर एंड एक्सपेंशन वॉल्व, जो कि हम एक थ्रॉटलिंग डिवाइस यूज करते हैं, ठीक है।
जो इसमें एक्सपेंशन वॉल्व होती है, जो एक थ्रॉटलिंग डिवाइस होती है, जो कि एक कैटरी ट्यूब होती है, ठीक है, दैट इज बेसिकली द एक्सपेंशन डिवाइस। हम कैपिलरी ट्यूब यूज करते हैं। तो ये जो वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम होता है, इसको हम डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर में यूज करते हैं। डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर होते हैं वो आपके वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम पे बेस्ड होते हैं। एंड जो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं इसके, वो होते हैं आपके कंप्रेसर, कंडेंसर, एक्सपेंशन वॉल्व और इवेपोरेटर। ये तो आपको पता ही होगा। तो आपके इसमें कंप्रेसर के अंदर जो वेपर्स जाते हैं रेफ्रिजरेंट के, जो इसमें वर्किंग सब्सटेंस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, रेफ्रिजरेंट होता है। ये रेफ्रिजरेंट आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, आपने पढ़े ही होंगे। प्राइमरी रेफ्रिजरेंट जैसे R11, R12, R22, ठीक है, R134, ये आपके प्राइमरी रेफ्रिजरेंट्स होते हैं। इसके साथ ही आपके कुछ जैसे अमोनिया, कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी आपके प्राइमरी रेफ्रिजरेंट होते हैं। सेकेंडरी में आपके वाटर हो गया, ब्राइन हो गया, ये सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट होते हैं। तो इन रेफ्रिजरेंट को हम यूज करते हैं वेपर कंप्रेशन सिस्टम के अंदर। ये सर्कुलेट होता है आपका और कूलिंग इफेक्ट को प्रोड्यूस करता है। कहां पे करता है, इवेपोरेटर में। इसमें आपको कूलिंग इफेक्ट मिलेगा। तो कूलिंग इफेक्ट कहां पे मिलता है आपको, इवेपोरेटर के अंदर, ठीक है। पावर प्लांट एंड आईसी इंजन, सिद्धराज पाटिल, पावर प्लांट एंड आईसी इंजन आई हैव ऑलरेडी कवर्ड दैट ऑन आई थिंक 25th ऑन 25th ऑफ जनवरी मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। 25th को आई थिंक या फिर 24th को कवर कर चुका हूँ। आप देख सकते हैं प्रीवियस सेशंस को। आई हैव ऑलरेडी कवर्ड द मैराथन सेशन ऑफ आईसी इंजन एंड पावर प्लांट। ओके, तो चलिए सिस्टम में क्या होता है बेटा, आपका जो वेपर होता है वो रेफ्रिजरेंट एक वेपर के फॉर्म में कंप्रेसर के अंदर जाता है। उसमें उसका प्रेशर टेम्परेचर इंक्रीज करके, जब उसका प्रेशर टेम्परेचर बढ़ जाता है, जब वो सुपर हीटेड वेपर बन जाता है, फिर उसको हम एक कंडेंसर के पास भेजते हैं जिसमें हीट का रिजेक्शन होता है। क्या होता है, हीट का रिजेक्शन होता है इसमें। और हीट रिजेक्शन के बाद कंडेंसर के अंदर फेज चेंज भी होता है। क्या होता है, फेज चेंज फ्रॉम वेपर टू लिक्विड। तो यहां से आपका लिक्विड में चेंज हो जाता है जो आपका रेफ्रिजरेंट होता है। और ये लिक्विड जो है जाता है फिर आपकी कैपिलरी ट्यूब के अंदर, जिसमें होता है फेज चेंज, जिसमें आपका वो लिक्विड जो होता है, थोड़ा सा लिक्विड और वेपर के मिक्सचर के में चेंज हो जाता है। और फिर ये हम भेजते हैं इवेपोरेटर के अंदर, ठीक है। इसको अगर हम वेपर कंप्रेशन सिस्टम को अगर हम प्रेशर इंथैल्पी एंड टेम्परेचर एंट्रोपी डायग्राम पे देखें तो इस तरीके से होता है। इट इज हाउ वी शो दिस ऑन दिस डायग्राम। ये आपका क्या है, टेम्परेचर एंट्रोपी डायग्राम है। तो ये आपका हो गया 1 से 2 कंप्रेशन, देन आपका है कॉन्स्टेंट प्रेशर हीट का रिजेक्शन होता है इन द कंडेंसर, फिर आपका थ्रॉटलिंग प्रोसेस होता है, एंड देन आफ्टर कॉन्स्टेंट प्रेशर हीट एडिशन इन द इवेपोरेटर, ठीक है। तो ये आपका होता है ऑन अ टेम्परेचर, ये आपका टेम्परेचर ऑफ कंडेंसर हो गया, ये टेम्परेचर ऑफ इवेपोरेटर हो गया। और सेम आपका ये प्रेशर इंथैल्पी डायग्राम होता है, दिस इज प्रेशर इंथैल्पी डायग्राम ऑफ वेपर कंप्रेशन साइकिल, ठीक है। तो ये डायग्राम भी आपको पता होने चाहिए, ओके? तो 1 से 2 जो इसमें प्रोसेस होता है वो क्या होता है, 1 से 2 आपका आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन होता है कंप्रेशर के अंदर। पहले हम कराते हैं आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, ओके? आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन करते हैं तो उससे प्रेशर टेम्परेचर आपका किसका करते हैं, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन करते हैं सैचुरेटेड वेपर का। क्या होना चाहिए, सैचुरेटेड वेपर होना चाहिए। इसके अजम्पशन है एक इंपॉर्टेंट, कि वेपर कंप्रेशन सिस्टम के अंदर जो आपका एंट्री होनी चाहिए टू द कंप्रेशर, ये क्या होता है, एंट्री टू कंप्रेशर। जो कंप्रेशर को आपका रेफ्रिजरेंट जाना चाहिए वो क्या होना चाहिए, सैचुरेटेड वेपर जाना चाहिए, ठीक है, एट पॉइंट वन। उसके बाद वो सुपर, उसको कंप्रेस किया जाता है तो उससे वो सुपर हीटेड वेपर में चेंज हो जाता है, और वो सुपर हीटेड वेपर भेजा जाता है किस पे, कंडेंसर के पास फॉर हीट रिएक्शन, जहां पे हीट रिएक्शन के साथ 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 फेज चेंज भी होता है फ्रॉम वेपर टू लिक्विड। यहां से लिक्विड को हम थ्रॉटलिंग डिवाइस में भेजते हैं, थ्रॉटलिंग डिवाइस में एक्सपेंशन होता है और प्रेशर टेम्परेचर डिक्रीज होके उसको हम इवेपोरेटर में भेजते हैं, ठीक है। एंड इन द इवेपोरेटर कूलिंग टेक प्लेस। कूलिंग कैसे होती है, इवेपोरेटर के अंदर जब वो ठंडा रेफ्रिजरेंट जाता है तो जिस जगह को हमें ठंडा करना होता है वो उसकी हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है, और जब वो ऐसा करता है तो जो लिक्विड होता है वो इवेपोरेट हो जाता है और वो हीट को एब्जॉर्ब करके और वो वेपर में चेंज हो जाता है। फिर वही वेपर हम कंप्रेसर को दोबारा फीड कर देते हैं। इस तरीके से साइकिल चलती रहती है। अगर इसी को हम प्रेशर इंथैल्पी डायग्राम पे देखें तो इस तरीके से आपका प्रेशर इंथैल्पी डायग्राम होता है, क्लियर। अब इसमें आपका सीओपी जो होती है इसकी साइकिल की, 1 से 2 कंप्रेशन हो गया, फिर 2 से 3 क्या हो गया, कॉन्स्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन होता है इसमें, कॉन्स्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन होता है, कॉन्स्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन
किसमें होता है? वो कंडेंसर के अंदर होता है, ठीक है। और इसके बाद 3 से 4 आपका होता है थ्रॉटलिंग प्रोसेस। थ्रॉटलिंग का मतलब होता है आइसेंथैल्पिक एक्सपेंशन, कांस्टेंट एंथैल्पी एक्सपेंशन, एंड 4:1 कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन होता है, ठीक है। तो ये आपके प्रोसेस होते हैं, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। क्लियर एवरीवन? अगर हम सीओपी की बात करें, सीओपी क्या होता है? डिजायर्ड इफेक्ट या फिर रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। ये कहां पे मिलता है आपको? इवेपोरेटर के अंदर, यानी यहां पे आपको डिजायर्ड इफेक्ट मिलता है इन दो पॉइंट के बीच में, ठीक है। इन दोनों पॉइंट के बीच में आपको डिजायर्ड इफेक्ट मिलता है, तो डिवाइड बाय वर्क इनपुट। तो सीओपी कोई दिक्कत नहीं है। देखो, अगर बच्चे कम आएंगे तो मैं सेशन को जल्दी कंप्लीट कर दूंगा। मैं जल्दी जल्दी नहीं करूंगा, बट डोंट वरी, जो पढ़ रहे हैं, जो पढ़ने वाले हैं, उनको तो पढ़ाऊंगा, और जो नहीं आ रहे हैं किसी वजह से, हो सकता है ऑलरेडी रिविजन कर रखा है, तो कोई बात नहीं, ये सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट डिपेंड करता है। बेस्ड ऑन द लास्ट लेक्चर रिस्पॉन्स ये क्लियर हो गया था कि आपको जिस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है उसी में आप पढ़ने आ रहे हैं। सो जैसे कि थ्योरी ऑफ मशीन सब्जेक्ट में स्ट्रेंथ ज्यादा रहती है, इवन कास्टिंग भी सर ने लिया था तो उसमें स्ट्रेंथ है, बट ये जो इन सब्जेक्ट्स में स्ट्रेंथ ना होने के पीछे रीजन ये हो सकता है कि या तो आप मेरे से पढ़ना नहीं चाहते कुछ बच्चे, या तो आप मेरे से ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इस वजह से आप लोग रिविजन ऑलरेडी कर चुके हैं तो बार बार रिविजन नहीं करना चाहते। सो दैट इज टोटली फाइन, एंड मैं सेशन तो प्रोवाइड करूंगा, डोंट वरी। अगर आप आते हैं या नहीं आते हैं डजंट मैटर, मैं पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। डिजायर्ड इफेक्ट आपको कहाँ पे मिलता है? यहाँ पे मिलता है, इस टाइम पे इवेपोरेटर में आपका डिजायर्ड इफेक्ट मिलता है, या कूलिंग इफेक्ट आपका कहाँ मिलता है? इवेपोरेटर के अंदर। और कंप्रेशर में वर्क इनपुट करते हैं, तो यहाँ पे आपका वर्क इनपुट किया जाता है। वर्क इनपुट किसमें होता है? कंप्रेशर के अंदर। तो डिजायर्ड इफेक्ट क्या होगा? H1 - H4। और कूलिंग वर्क इनपुट क्या होगा? H2 - H1। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि इससे काफी ज्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, आपको इंथेल्पिस दे देगा डिफरेंट पॉइंट्स पे, आपसे पूछेगा कि फाइंड द सीओपी, राइट। तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए। एक और इंपॉर्टेंट बात है, कभी कभी आपको यहाँ पे इंथेल्पी नहीं देता है, यानी कि अगर H4 नॉट गिवेन, इफ इंथेल्पी एट 0.4 इज नॉट गिवेन, देन यू शुड नो दैट कि H3 जो होता है वो H4 के इक्वल होता है, क्योंकि 3 से 4 क्या है आपका? थ्रॉटलिंग प्रोसेस है, इंथेल्पी विल बी कॉन्स्टेंट। ओके, क्लियर एवरीवन? तो यहां पे क्योंकि एक थ्रॉटलिंग प्रोसेस है, इंथेल्पी कॉन्स्टेंट होगी, तो H4 will be equal to H3, यानी जो इंथेल्पी यहां पे इस पॉइंट पे होगी वही इंथेल्पी यहां पे होगी, क्योंकि 3 से 4 आपका थ्रॉटलिंग प्रोसेस है, थ्रॉटलिंग में इंथेल्पी आपकी कॉन्स्टेंट रहती है। क्लियर एवरीवन? तो आप सीओपी को ये भी लिख सकते हैं, H1 - H3 डिवाइड बाय H2 - H1। ये भी फॉर्मूला आपका करेक्ट है सीओपी का, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, बोथ आर करेक्ट। ओके, लेट्स मूव ऑन फर्दर। डिसएडवांटेज ऑफ वेट कंप्रेशन ओवर ड्राई कंप्रेशन, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि वेट कंप्रेशन हम क्यों नहीं करते। वेट कंप्रेशन होता क्या है? देखिए, अगर हम कंप्रेशन करते हैं, आपके जो वेपर होता है, मतलब अगर हम कंप्रेशर को, जो कंप्रेशन कर रहे हैं रेफ्रिजरेंट का, अगर हम इस रीजन में करते हैं कंप्रेशन, यहां से कंप्रेशन करते हैं, तो ये रीजन कौन सा होता है? लिक्विड प्लस वेपर रीजन होता है, सैचुरेटेड लिक्विड प्लस वेपर रीजन। यूजली हम जो कंप्रेशन को प्रिफर करते हैं वो इस पॉइंट से कंप्रेशन प्रिफर करते हैं, यहां से सैचुरेटेड रीजन से, हम सैचुरेटेड पॉइंट से कंप्रेशन करना चाहिए। अगर हम सैचुरेशन पॉइंट से कंप्रेशन करते हैं तो उसे हम बोलेंगे ड्राई कंप्रेशन, दिस विल बी कॉल्ड एज ड्राई कंप्रेशन। तो ड्राई कंप्रेशन में जो आपका कंप्रेशर होता है उसको क्या मिलता है? द एंट्री टू द कंप्रेशर विल बी सैचुरेटेड वेपर। और वेट कंप्रेशन में जो आपका एंट्री टू कंप्रेशर जो होता है वो वेट वेपर होता है, ठीक है। एंट्री टू कंप्रेशर इज इन वेट रीजन। क्लियर एवरीवन? तो ये डिफरेंस होता है आपका ड्राई और वेट कंप्रेशन में। इंथेल्पी इज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर, सो टेम्परेचर विल बी ऑल्सो कॉन्स्टेंट। नहीं बेटा जय कुमार, वो आइडियल गैस के लिए होता है। ये चीज मैंने आपको जूल थॉम्पसन कॉफिशियंट में भी पढ़ाई थी कि जो आपकी इंथेल्पी इज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर जो होता है वो ओनली फॉर आइडियल गैस होता है। वेपर कंप्रेशन सिस्टम में हम आइडियल गैस यूज नहीं करते, ठीक है। हम वहां पे रेफ्रिजरेंट यूज करते हैं विच आर नॉट आइडियल गैस। अगर हम एयर को यूज करेंगे तो उसके लिए होगा, जो कि हम गैस रेफ्रिजरेशन सिस्टम में यूज करते हैं,
इसी वजह से गैस रेफ्रिजरेशन सिस्टम के अंदर हम थ्रॉटलिंग यूज नहीं करते, ठीक है। सो एंथैल्पी इज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर, वो यहाँ पे फॉलो नहीं किया जाएगा, इट विल नॉट बी अप्लाइड इन दिस केस, ठीक है। तो यहां से अगर हम कंप्रेशन करते हैं तो उसे बोलेंगे वेट कंप्रेशन, लेकिन वेट कंप्रेशन को हम यूज नहीं करते, क्यों? क्योंकि आपके कंप्रेशर जो होता है वो जनरली बना होता है वेपर या फिर गैस या एयर को कंप्रेस करने के लिए। अगर हम उसमें हम कुछ लिक्विड का पार्टिकल्स भेजेंगे तो उसकी वर्किंग थोड़ी सी इफेक्टिव नहीं होगी। दूसरी चीज ये भी है कि आपके जो कंप्रेशर होता है उसके अंदर कुछ लुब्रिकेंट्स दिए जाते हैं जिससे कि हम उसको वियर एंड टियर से बचा सके, यानी कि उसके उसमें खराबी ना हो उसके लिए बचा सके। ओके माय डियर, नाउ अगर हम वेट कंप्रेशन नहीं करते हैं तो उस केस में क्या होगा? आप देखो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जो है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जो है वो मेरा कम हो जाएगा, आपको कूलिंग कम मिलेगा। दूसरी चीज ये है कि कंप्रेशन के अंदर अगर हमें कंप्रेस करना है तो लिक्विड वेपर मिक्सचर को कंप्रेस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपके लुब्रिकेंट्स हैं कंप्रेशन के अंदर वो लिक्विड पार्टिकल्स अपने साथ आगे लेके चले जाएंगे जिससे आपके कंप्रेशन के अंदर वियर टियर की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। इसीलिए हम वेट कंप्रेशन को प्रिफर नहीं करते, हम ड्राई कंप्रेशन यूज करते हैं कंप्रेशर के अंदर, ठीक है। इसमें एक और इंपॉर्टेंट टर्म है जिसको बोलते हैं वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी ऑफ द कंप्रेशर। इसका ये फॉर्मूला होता है, मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए आपके रेफ्रिजरेशन के लिए हम दो तरह के कंप्रेशर यूज करते हैं। फॉर रेफ्रिजरेशन वी यूज टू टाइप्स ऑफ कंप्रेशर, एक होता है रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर्स और एक होते हैं आपके रोटरी सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर्स। रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर जो होते हैं वो आपके तीन टाइप के हम यूज करते हैं। ओपन टाइप, जिसमें आपका कंप्रेशर और मोटर जो होते हैं वो एक शेल के अंदर ना होके वो दोनों ही क्या होते हैं, ओपन होते हैं, मतलब इसको आप इजीली क्लीनिंग वगैरह कर सकते हैं। एक होते हैं सेमी हर्मेटिक टाइप और एक होता है हर्मेटिक टाइप। ये तीन तरह के आपके रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर हम यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर बेटा यूज किए जाते हैं फॉर हाई प्रेशर, ये यूज किए जाते हैं हाई प्रेशर रेशियो के लिए एंड लो डिस्चार्ज के लिए, जब हमको कूलिंग कम करनी होती है उसके उसके लिए हम यूज करते हैं रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर। दूसरे होते हैं आपके सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर्स। सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर यूज करे जाते हैं लार्ज कूलिंग के लिए, जब हमें बहुत ज्यादा कूलिंग चाहिए, मोर कूलिंग, जब बहुत कूलिंग चाहिए होती है तब हम यूज करते हैं सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर, ठीक है। तो सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर यूज करे जाते हैं फॉर हाई डिस्चार्ज, जब बहुत ज्यादा डिस्चार्ज या बहुत ज्यादा रेफ्रिजरेंट चाहिए होता है कूलिंग के लिए तो वहां हम सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर्स का इस्तेमाल करते हैं, और ये लो प्रेशर पे काम करते हैं, इनका प्रेशर रेशियो ज्यादा नहीं होता। रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर जो होते हैं इनकी वो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी होती है, दैट इज इक्वल टू मास, आप जानते हैं क्या होता है एक्चुअल वॉल्यूम। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है आप जानते हैं, एक्चुअल वॉल्यूम डिवाइड बाय, इट इज एक्चुअल वॉल्यूम डिवाइड बाय सफ्ट वॉल्यूम, ठीक है। यही तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी होता है। ये फॉर्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके दो फॉर्मूले होते हैं, ये भी एमसीक्यू में आता है क्या? कौन सी चीज एमसीक्यू में आती है, किसकी बात कर रहे हैं? मैं आपको रेफ्रिजरेशन की बात कर रहा था कि कौन से कंप्रेशर यूज करते हैं आपको पता होने चाहिए, ठीक है। इसके पीछे रीजन यह है कि अगर मैं सीधे रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर बोलूंगा तो आप बोलेंगे सिर्फ रेसिप्रोकेटिंग यूज होते हैं, एक्चुअली दोनों टाइप के कंप्रेशर यूज करे जाते हैं, रेसिप्रोकेटिंग भी यूज किए जाते हैं, सेंट्रीफ्यूगल भी यूज किए जाते हैं, ठीक है। ये आपको, ये आपके गेट में अगर नहीं भी आता है तो इंजीनियरिंग सर्विसेज में पूछे जाते हैं, बट गेट के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, इट्स जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन बेस्ड। तो इसका जो फॉर्मूला क्या होगा, एक्चुअल वॉल्यूम आपके कंप्रेशन में कितना गया, तो एक्चुअल वॉल्यूम कितना गया, मास फ्लो रेट ऑफ रेफ्रिजरेंट इनटू स्पेसिफिक वॉल्यूम एट एंट्री टू द रेफ्रिजरेटर, ठीक है बेटा। कंप्रेशन की थ्योरी आपके गेट में नहीं आती है, आपको बस मैंने इंफॉर्मेशन के लिए बता दिया है कि आपको मैं बता देता हूं कि जो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी हम लिख रहे हैं इसका मतलब क्या है, ठीक है। और सेफ्ट वॉल्यूम क्या होगा, पाई बाय 4 इंटू डी स्क्वायर, सेफ्ट वॉल्यूम क्या होता है, पाई बाय 4 इंटू डी स्क्वायर इंटू एल इंटू एन इंटू के बाई 60। जब हम ये फॉर्मूला लगाते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि सेफ्ट वॉल्यूम हो गया मीटर क्यूब पर सेकेंड में, मीटर क्यूब पर सेकेंड में आपका फॉर्मूला हो गया। ये क्या है, m डॉट क्या है, मास फ्लो रेट ऑफ रेफ्रिजरेंट है, मास फ्लो रेट ऑफ रेफ्रिजरेंट, मास फ्लो रेट ऑफ रेफ्रिजरेंट है,
ये किस में होता है? केजी पर सेकेंड में होता है। और ये क्या होता है? वी वन ये है आपका स्पेसिफिक वॉल्यूम एट एंट्री टू कंप्रेशर, स्पेसिफिक वॉल्यूम एट एंट्री टू कंप्रेशर होता है, ठीक है। ये फॉर्मूले आपके इंपॉर्टेंट है, आपसे इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का एक तो ये फॉर्मूला होता है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक और फॉर्मूला होता है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का, विच इज फॉर रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर, इट इज वन प्लस सी माइनस सी, वन प्लस सी माइनस सी पी टू बाई पी वन ओवर वन बाय एन। ये आपका फॉर्मूला होता है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी फॉर रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर की वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। क्लियर टू एवरीवन? ऐड का रिबन क्लोज कर दीजिए। आप सभी लोग इस रिबन को देख पा रहे हैं, इसमें रिपब्लिक डे की सेल है। मैं इसको भी फिलहाल के लिए अगर आप चाहते हैं तो मैं बंद कर देता हूं, वैसे तो ये बंद करने को मना किया है, बट इफ यू वांट आई कैन क्लोज इट, ठीक है। तो यहां पे जो फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूं, ये फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का। इस फॉर्मूले को आप याद रखिए, ये रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर की वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है। यहां पे जो सी होता है इसे बोलते हैं क्लियरेंस रेशियो। क्या बोलते हैं? क्लियरेंस रेशियो बोलते हैं, ठीक है माय डियर। यहां पे सी क्लियरेंस रेशियो होता है, और ये क्या होता है? इट इज रेशियो ऑफ क्लियरेंस वॉल्यूम, इसको बोलते हैं रेशियो ऑफ क्लियरेंस वॉल्यूम डिवाइड बाय सेप्ट वॉल्यूम। क्लियरेंस वॉल्यूम और सेप्ट वॉल्यूम का रेशियो होता है क्लियरेंस रेशियो। ओके, क्लियर टू एवरीवन? तो यहां पे ये फॉर्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी ऑफ रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशर इज इक्वल टू 1 प्लस सी माइनस सी ऑफ P2 by P1 over 1 by P2 आपका क्या है? हाईर प्रेशर है, P1 आपका लोअर प्रेशर है, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है, ठीक है। और एक ये फॉर्मूला भी आपका इंपॉर्टेंट है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का। ये दोनों ही फॉर्मूले आपके लिए इंपॉर्टेंट है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी के। इससे बेसिस पे आपके न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं गेट एग्जाम में, तो आपको याद रखना है इस चीज को, ठीक है। लेट्स मूव फर्दर। What is the effect of different parameters on the performance of vapor compression cycle? Vapor compression cycle पे different parameters का क्या effect होता है performance पे? Okay. So what is the effect of variation of the different parameters on the performance of vapor compression cycle? अगर हम decrease करें evaporator pressure को, if we decrease evaporator pressure, डिक्रीज द इवेपोरेटर प्रेशर, अगर वेपर कंप्रेशन साइकिल की इवेपोरेटर प्रेशर को कम करते हैं, इंक्रीज द कंडेंसर प्रेशर, तो उससे आपका क्या इफेक्ट आता है वेपर कंप्रेशन साइकिल का? कंडेंसर प्रेशर, तो उससे आपका इफेक्ट यह आता है कि उससे आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट रिड्यूस हो जाता है, वर्क इनपुट आपका इंक्रीज हो जाएगा, देयर विल बी मोर वर्क इनपुट जो आपको देना पड़ेगा, सीओपी विल डिक्रीज एंड वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी विल आल्सो डिक्रीज। तो ये आपका इफेक्ट होता है डिक्रीज ऑफ इवेपोरेटिव प्रेशर, इंक्रीज ऑफ कंडेंसर प्रेशर, उसके ये इफेक्ट आते हैं, दोनों के सेम इफेक्ट होते हैं। तो अगर आप इवेपोरेटिव प्रेशर को कम करते हैं वेपर कंप्रेशन साइकिल के, अगर आप इवेपोरेटिव प्रेशर को रिड्यूस करते हैं, इवेपोरेटिव प्रेशर को रिड्यूस करते हैं, मान लीजिए आपकी नॉर्मल साइकिल है, अगर आप इवेपोरेटिव प्रेशर को कम करते हैं तो आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट भी कम हो जाता है, और वर्क इनपुट आपका इंक्रीज हो जाता है, वर्क इनपुट आपका इंक्रीज होता है और रेफ्रिजरेशन इफेक्ट आपका रिड्यूस हो जाता है, साथ ही में आपकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी भी रिड्यूस हो जाएगी। क्यों रिड्यूस हो जाएगी? क्योंकि प्रेशर रेशियो आपका बढ़ जाता है, प्रेशर रेशियो क्योंकि बढ़ जाता है तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी आपकी कम हो जाती है, ठीक है। और वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कम होने का मतलब यह है कि आपको ज्यादा रेफ्रिजरेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा फॉर अचीविंग द कूलिंग इफेक्ट, कूलिंग के लिए आपको ज्यादा रेफ्रिजरेंट सप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे इफेक्ट ऑफ सुपर हीटिंग। सुपर हीटिंग करने से आपका
रेफ्रिजरेशन इफेक्ट भी बढ़ता है और वर्क इनपुट भी बढ़ता है। यहाँ पे सीओपी आपकी इंक्रीज और डिक्रीज दोनों हो सकती है डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ रेफ्रिजरेंट। R12 के लिए सीओपी आपकी इंक्रीज करती है अगर आप R12 रेफ्रिजरेंट को यूज करते हैं, उसके साथ आपकी सीओपी इंक्रीज करेगी, और अमोनिया के साथ अगर आप सुपर हीटिंग करेंगे तो आपकी सीओपी डिक्रीज करती है। ठीक है, तो सुपर हीटिंग के केस में आपके दो इफेक्ट देखने को मिलते हैं, यानी सुपर हीटिंग में आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट भी बढ़ता है और वर्क इनपुट भी इंक्रीज करता है, तो उस केस में सीओपी इंक्रीज भी कर सकती है डिक्रीज भी कर सकती है, वो रेफ्रिजरेंट पे डिपेंड करता है कि सीओपी इंक्रीज करेगी या डिक्रीज करेगी। ओके, लास्ट है आपका सबकूलिंग। सबकूलिंग करने से क्या होता है, सबकूलिंग एक ऐसा पैरामीटर होता है जिसमें आप जो आपका कंडेंसर से जो लिक्विड निकल के आता है, जो कंडेंसर से लिक्विड निकल के आता है उस लिक्विड को हम सब कूल कर देते हैं और ठंडा कर देते हैं। ठीक है, और फिर उसको हम भेजते हैं एक्सपेंशन डिवाइस के पास, यानी कि हम इसको यहां पे थ्रॉटलिंग ना करा के हम यहां पे सबकूल रीजन में लेके जाते हैं। यहाँ पर क्या है, सबकूल रीजन है। ठीक है, तो सबकूल रीजन के अंदर हम लेके जाते हैं आपके रेफ्रिजरेंट को सक करके, और फिर उसको हम भेजते हैं थ्रॉटलिंग डिवाइस के पास। ठीक है, तो उससे क्या होगा, आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जो पहले इतना था अब आपका इतना हो गया, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट आपका इंक्रीज हो जाता है और वर्क इनपुट आपका क्या होता है, सेम रहता है, वर्क इनपुट में कोई चेंज नहीं आता, तो उस केस में आपकी सीओपी हमेशा इंक्रीज करती है। तो सब कूलिंग कभी भी करेंगे आपकी सीओपी इंक्रीज करेगी। एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर हम सब कूलिंग करते हैं तो आपका क्या होगा, 1, 2, 3, ये 3 डैश हो गया, ये 4 डैश हो गया, है ना, तो उस केस में सीओपी क्या हो जाएगी, अब सीओपी क्या होगी, H1 माइनस, अभी H4 नहीं होगी, H1 माइनस H4 डैश होगी डिवाइड बाय H2 माइनस H1। ये आपको याद रखना है, अगर हम सब कूलिंग करेंगे तो आपको ये इंथैल्पी लेनी पड़ेगी, ना कि ये वाली इंथैल्पी। ठीक है, क्योंकि सब कूलिंग करने से हमारी जो स्टेट हो गई वो चेंज हो गई रेफ्रिजरेंट की, अब आपको और कूलिंग रेफ्रिजरेशन इफेक्ट इंक्रीज करेगा, तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट आपका इंक्रीज कर जाता है यहाँ पे। ओके, एक और इंपॉर्टेंट बात है, यूज ऑफ फ्लैश चैम्बर इन द वेपर कंप्रेशन साइकिल। फ्लैश चैम्बर का इस्तेमाल क्यों करते हैं वेपर कंप्रेशन साइकिल में, एक्चुअली फ्लैश चैम्बर एक ऐसी डिवाइस होती है जिसका काम होता है कि जो आपका रेफ्रिजरेंट थ्रॉटलिंग डिवाइस से निकल के आता है वो लिक्विड और वेपर रीजन में निकल के आता है, लेकिन आपके इवेपरेटर जो होता है वो क्या करता है, इवेपरेटर पर करता है कूलिंग। कूलिंग कैसे करता है, वो लिक्विड रेफ्रिजरेंट जो इवेपरेटर के अंदर होता है वो हीट को एब्जॉर्ब करता है जिस जगह को ठंडा करना होता है। ठीक है, तो वो अगर उसके अंदर सिर्फ लिक्विड रेफ्रिजरेंट जाएगा तब तो वो कूलिंग अच्छे से कर पाएगा, लेकिन अगर लिक्विड प्लस वेपर जाएगा तो कूलिंग उसकी कम हो जाएगी। तो उसको कूलिंग करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, एक फ्लैश चैम्बर यूज करते हैं जिसका काम होता है सेपरेट करना लिक्विड और वेपर रेफ्रिजरेंट को। तो लिक्विड को ये दे देता है, ये क्या करता है, लिक्विड और वेपर को सेपरेट करता है, लिक्विड को भेज देता है ये इवेपरेटर के पास जिससे कि हम ज्यादा कूलिंग अचीव कर सकें, और वेपर को क्या करता है सेपरेट करके ये कंप्रेसर के पास भेज देता है। हाउ टू कैलकुलेट H3NH4, बेटा H3NH4 आपको कैसे कैलकुलेट करना है, या आपको दे जाए, आपको कितना सब कूलिंग किया जाएगा, कितना टेम्परेचर से कूलिंग करी जा रही है वो आपको गिवन होगा। मैंने आपको प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस मैंने लेक्चर पढ़ाया था और वहां मैंने बताया था किसी भी प्रॉपर्टी को अगर सबकूल रीजन में कैलकुलेट करना तो कैसे करेंगे, इंथेल्पी इन द सबकूल रीजन जो होगी वो क्या होगी, इंथेल्पी एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट जो यहाँ पे इंथेल्पी होगी H3 माइनस स्पेसिफिक हीट ऑफ द लिक्विड रेफ्रिजरेंट इनटू T3 माइनस T3 डैश। इस तरीके से आप इंथेल्पी फाइंड कर सकते हैं इन द सबकूल रीजन। ठीक है, ये मैंने आपको बताया था, आई टोल्ड यू दैट इन दिस प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस में मैंने बताया था आपको, जब रिविजन कराया था थर्मोडायनेमिक्स का तो वहां मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी आपको सुपर हीटेड रीजन के अंदर या सब कूल रीजन के अंदर फाइंड करनी होती है तो ये फॉर्मूले आप यूज करते हैं। इसी तरीके से अगर हम सुपर हीटेड रीजन में कोई प्रॉपर्टी फाइंड करनी होगी तो कैसे फाइंड करेंगे, अगर सुपर हीटिंग कर रहे हैं, मान लीजिए यहां पे अगर मान लीजिए सुपर हीटिंग कर रहे हैं, ठीक है, लेट्स से वी आर डूइंग सुपर हीटिंग नाउ, अगर हम सुपर हीटिंग करते हैं, मान लीजिए ये पॉइंट वन है और ये आपने 1 डैश किया, सुपर हीटिंग किया और फिर आपने कंप्रेशन करके इस तरीके से आपने किया है, तो अगर मैंने सुपर हीटिंग किया है तो सुपर हीटिंग केस में आपका जो H1 डैश होगा वो क्या होगा, H1 प्लस CP ऑफ वेपर T1 डैश माइनस T1, ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा इंथेल्पी ऑफ द सुपर हीटेड। सुपर हीटेड रीजन की इंथेल्पी आप इस तरीके से फाइंड करते हैं।
ठीक है, तो ये तरीके होते हैं सुपर हीटेड। अगर आपको सुपर हीटेड रीजन की एंथैल्पी, मान लीजिए ये आपका टू डैश है और ये आपका टू है, अगर आपको टू डैश की वैल्यू फाइंड करनी है, यहाँ पे एंथैल्पी फाइंड करनी है, तो क्या होगी, एच टू डैश विल बी इक्वल टू एच टू, यानी इस पॉइंट पे जो एंथैल्पी होगी प्लस स्पेसिफिक हीट ऑफ द वेपर रेफ्रिजरेंट, जो वेपर है उसके स्पेसिफिक हीट इंटू टी टू डैश माइनस टी टू, ये आपका फॉर्मूला होता है अगर आपको सुपर हीटेड या सब रीजन में एंथैल्पी फाइंड करनी है। अगर सब कूल्ड रीजन में फाइंड करनी होती है, यहाँ पे ये थ्री है, ये थ्री डैश है, तो मैंने आपको फॉर्मूला बता ही दिया है कैसे फाइंड करेंगे माय डियर। हाय अभिषेक, वेरी गुड इवनिंग, वेलकम टू सेशन। अगर आपको इस पॉइंट की एंथैल्पी फाइंड करनी है सब कूल्ड रीजन की, तो आपने बता ही दिया है कैसे, एच थ्री डैश इज इक्वल टू एच थ्री माइनस स्पेसिफिक हीट ऑफ लिक्विड इंटू टी थ्री माइनस टी थ्री डैश। ठीक है, क्लियर सभी को? तो ये फॉर्मूले जो मैंने आपको बताए हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आपके एग्जाम में ये सारे फॉर्मूले हम यूज करते हैं फॉर सॉल्विंग द न्यूमेरिकल्स। ओके, क्लियर एवरीवन? तो प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस का जो कंसेप्ट है, वो एक्चुअली में हम दो जगह यूज करते हैं, एक तो वेपर कंप्रेशन साइकिल में और एक रैंकाइन साइकिल में। दो जगह इन कंसेप्ट का यूज करते हैं, क्योंकि दोनों ही जगह हम लोग फेज चेंज प्रोसेस को पढ़ते हैं। जहां पे भी फेज चेंज प्रोसेस पढ़ेंगे, वहां पे हम इन फॉर्मूले का यूज करेंगे। अगर वेट रीजन के अंदर कोई प्रॉपर्टी फाइंड करनी है इस रीजन के अंदर, तो आपको पता ही है कैसे फाइंड करते हैं। ठीक है, क्लियर एवरीवन? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्लैश चैम्बर को यूज करके सीओपी में कोई चेंज नहीं आता, ये आप याद रखिएगा। सीओपी का कोई इफेक्ट नहीं आता फ्लैश चैम्बर से। फ्लैश चैम्बर का सिर्फ काम होता है टू सेपरेट द लिक्विड एंड वेपर रेफ्रिजरेंट, लिक्विड और वेपर रेफ्रिजरेंट को सेपरेट करने का काम होता है फ्लैश चैम्बर का। ये सीओपी में किसी तरह का कंट्रीब्यूशन नहीं करता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम। वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम जो होता है, ये आपका सेम प्रिंसिपल पे काम करता है, बस थोड़ा सा डिफरेंट होता है कि इसमें हम कंप्रेशर को रिमूव कर देते हैं, और कंप्रेशर को रिमूव करके हम तीन कंपोनेंट यूज करते हैं, एब्जॉर्बर, पंप एंड जनरेटर। ये तीन कंपोनेंट हम इस यूज करते हैं, तो मतलब बाकी कंपोनेंट हम बिल्कुल सेम रखते हैं वेपर कंप्रेशन की तरह, बस यहाँ पे हम कंप्रेशर को रिप्लेस कर देते हैं तीन मेजर कंपोनेंट से, लिक्विड पंप, एब्जॉर्बर एंड जनरेटर। ये जो वेपर कंप्रेशन, वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम होता है, ये चलता है हीट से, ये हीट गवर्न्ड सिस्टम होता है, ये हीट गवर्न्ड रेफ्रिजरेशन सिस्टम होता है। यानी इसमें हम जो कूलिंग प्रोड्यूस करते हैं वो हीट से प्रोड्यूस करते हैं। इसको हम जनरली यूज करते हैं वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम को सोलर रेफ्रिजरेशन में, जैसे सोलर रेफ्रिजरेशन हो गया, जहां पे हमें कूलिंग करनी है सोलर सन एनर्जी की हीट से, तो सोलर रेफ्रिजरेशन सिस्टम में हम यूज करते हैं आपके वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम के। इसको हम वहां पे भी यूज करते हैं जहां पे हीट ज्यादा अवेलेबल होती है, और जहां पे आपके लाइट कम होती है, इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट बहुत ही महंगी होती है जहां पे, और जहां पे आपको हीट बेसिकली हीट एबंडेंटली आपको मिलती है, या फिर जहां पे वेस्ट हीट, जहां पे वेस्ट हीट आपकी काफी अबेंडेंस में अवेलेबल है, वहां पे हम यूज करते हैं। यहाँ पे वेस्ट हीट अवेलेबल है, या फिर जहां पे कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही हाई होती है, जहां पे आपको इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती या फिर कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बहुत हाई होती है, वहां पे हम वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम को यूज करते हैं। ठीक है, इसको हम बेसिकली सोलर रेफ्रिजरेशन सिस्टम में इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें होता क्या है, इसमें आप कंप्रेशर को हटा देते हैं, वहां पे तीन कंपोनेंट्स यूज करते हैं, एब्जॉर्बर, पंप और जनरेटर। ठीक है, बाकी कंपोनेंट्स बिल्कुल सेम होते हैं, कंडेंसर, एक्सपेंशन डिवाइस एंड थ्रॉटलिंग डिवाइस और इवेपोरेटर। ये कंपोनेंट्स आपके वेपर कंप्रेशन में भी यूज किए जाते हैं, लेकिन हम वेपर कंप्रेशन के में से एक कंपोनेंट को हटा देते हैं, जो कि है आपका कंप्रेशर, उसकी जगह इन तीन कंपोनेंट्स को यूज करते हैं। ठीक है, एब्जॉर्बर का काम क्या होता है, एब्जॉर्बर जो है काम करता है कि वो आपके रेफ्रिजरेंट की हीट को एब्जॉर्ब करता है। इसके अंदर आपका एक एब्जॉर्बेंट होता है, दो तरह के सिस्टम यूज करते हैं इसमें हम, अमोनिया वाटर सिस्टम और लिथियम ब्रोमाइड वाटर सिस्टम। ये दो तरह के सिस्टम हम यूज करते हैं आपके वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम में। जो लिथियम ब्रोमाइड वाटर सिस्टम होता है, इसमें आपका ये आपका एब्जॉर्बेंट की तरह बिहेव करता है और ये आपका रेफ्रिजरेंट की तरह बिहेव करता है। ऐसा क्यों करते हैं, क्यों हम इसमें रेफ्रिजरेंट वाटर को यूज करते हैं और इसमें हम इसको एब्जॉर्बेंट यूज करते हैं और इसको हम रेफ्रिजरेंट यूज करते हैं। बेसिकली रेफ्रिजरेंट की कुछ प्रॉपर्टी होती हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है कि रेफ्रिजरेंट शुड हैव लो बॉइलिंग पॉइंट एंड लो फ्रीजिंग पॉइंट। जो अमोनिया होता है अमोनिया वाटर सिस्टम में, अमोनिया का बॉइलिंग पॉइंट माइनस में होता है, ठीक है, माइनस आई थिंक 33 पॉइंट कुछ होता है,
और वाटर का तो आप जानते ही एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे 100 डिग्री सेल्सियस होता है, तो रेफ्रिजरेंट हमें उसे बनाना होता है जिसकी बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, ठीक है, और एब्जॉर्बेंट उसे बनाया जाता है जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है। लिथियम ब्रोमाइड और वाटर के केस में वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, लिथियम ब्रोमाइड का ज्यादा होता है, काफी ज्यादा होता है, ठीक है। तो रेफ्रिजरेंट हमेशा हम उसको बनाते हैं जिसका बॉइलिंग पॉइंट हाई होगा, सॉरी बॉइलिंग पॉइंट जिसका लो होता है। तो अमोनिया यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट क्योंकि लो है तो उसको हम रेफ्रिजरेंट बनाते हैं यहाँ पे, और लिथियम ब्रोमाइड वाटर में क्योंकि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है तो वाटर आपका रेफ्रिजरेंट की तरह काम करता है, ठीक है। अब आपको ये यहाँ पे वर्किंग वर्किंग से मतलब नहीं है, यहाँ पे वर्किंग की हम बात भी नहीं करेंगे, बस आपको वेपर एग्जॉर्प्शन सिस्टम पता होना चाहिए। इसमें जो सीओपी होती है उसके बारे में बात करते हैं। इसमें हम जो सीओपी को फाइंड करने का क्वेश्चन आता है तो इसमें तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। सीओपी और वेपर एग्जॉर्प्शन सिस्टम में आपको जो सीओपी होती क्या है, मान लीजिए जनरेटर को कुछ हीट सप्लाई करी जा रही है जो कि क्यूजी है, और इवेपरेटर को हीट सप्लाई करी जा रही है जो कि क्यूई है, ठीक है। तो इसकी सीओपी को फाइंड कैसे करते हैं, इसकी जो सीओपी होती है वो होती है हीट सप्लाइड इन इवेपरेटर या फिर हीट एब्जॉर्ब इन द इवेपरेटर, इवेपरेटर के अंदर कितनी हीट एब्जॉर्ब हो रही है, हीट सप्लाइड टू इवेपरेटर, इवेपरेटर के अंदर कितनी हीट सप्लाई करी जा रही है जिससे वो कूलिंग करेगा इवेपरेटर, और जनरेटर के अंदर कितनी हीट सप्लाई करी जा रही है जिससे कि वो रेफ्रिजरेंट को वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट करेगा, हीट सप्लाई टू जनरेटर, यही आपकी सीओपी होती है। इसमें पंप वर्क को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, क्योंकि पंप वर्क बहुत ही कम होता है तो उसको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो ये हो गया क्यूई बाई क्यूजी, और इस सीओपी का फॉर्मूला क्या होता है, इट इज इक्वल टू 1 माइनस टी नॉट बाई टी जी इंटू टीई बाय टी नॉट माइनस टी। ये फॉर्मूला होता है सीओपी ऑफ वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम का, ठीक है, ये चीज क्लियर हो रही है। अब इस फॉर्मूले में आपको ये चीज बता देता हूं कि कभी भी आपको क्वेश्चन आएगा तो सिर्फ तीन टेम्परेचर आपको फाइंड करने होते हैं। एक जनरेटर टेम्परेचर फाइंड करना होता है जो कि हाईएस्ट टेम्परेचर होता है आपके वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम में, सबसे ज्यादा हाई टेम्परेचर किसका होगा, जनरेटर का होगा। और आपको फाइंड करना होगा सराउंडिंग टेम्परेचर जिसमें हीट रिएक्शन होता है, तो सराउंडिंग का टेम्परेचर फाइंड करना होता है, एनवायरमेंट का टेम्परेचर, और इवेपरेटर का टेम्परेचर फाइंड करना होता है जिसको जिसमें सबसे लोवेस्ट टेम्परेचर होता है। ये तीन टेम्परेचर आपको फाइंड करने होते हैं, और आप जानते हो कि जनरेटर का टेम्परेचर सबसे ज्यादा होगा, फिर सराउंडिंग का, और फिर इवेपरेटर का। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, इन तीन टेम्परेचर को फाइंड करना है, उसको केल्विन में पुट करना है, ये केल्विन में होने चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इनको केल्विन में पुट करना होगा आपको। और उसके बाद इन दोनों के बीच में आप एफिशिएंसी ऑफ हीट इंजन का फॉर्मूला लगा दीजिए, कार्नोट हीट इंजन का, और इन दोनों के बीच में आप लगा दीजिए सीओपी ऑफ कार्नोट रेफ्रिजरेटर, और इन दोनों को फिर मल्टीप्लाई कर दीजिए, सिंपल आपकी सीओपी निकल आएगी वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम की, ठीक है। आपको सिर्फ तीन टेम्परेचर फाइंड करने हैं क्वेश्चन से, एक जनरेटर टेम्परेचर, एक सराउंडिंग टेम्परेचर, और एक इवेपोरेटर टेम्परेचर, तीनों को केल्विन में कन्वर्ट करना है। फिर आपको क्या करना है, जनरेटर और सराउंडिंग के टेम्परेचर के बीच में आपको एफिशिएंसी ऑफ हीट इंजन का फॉर्मूला लगाना है, कार्नोट हीट इंजन का, जो कि क्या होगा, 1 माइनस लोअर टेम्परेचर, लोअर क्या है इन दोनों में से, टी नॉट डिवाइड बाय हायर टेम्परेचर जो कि टी जी है, इंटू सीओपी ऑफ कार्नोट रेफ्रिजरेटर, इन दोनों के बीच में लगाना है। कार्नोट रेफ्रिजरेटर में लोअर टेम्परेचर क्या होगा, इवेपोरेटर टेम्परेचर, और हायर टेम्परेचर होगा सराउंडिंग टेम्परेचर, ठीक है। बस इनको मल्टीप्लाई कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा सीओपी का, ठीक है। अब हम बात करेंगे बेल कोलिमन साइकिल या फिर गैस रेफ्रिजरेशन साइकिल या रिवर्स ब्रेटन साइकिल। अगर आप में से कोई सेशन को अभी पहली बार ज्वाइन किया है तो प्लीज आप लोग सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। बेल कोलिमन साइकिल या रिवर्स ब्रेटन साइकिल या रिवर्स जूल साइकिल, इसको ऐसा क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये साइकिल को हम यूज करते हैं, इसको हम यूज करते हैं गैस रेफ्रिजरेशन के लिए या फिर गैस या फिर एयर रेफ्रिजरेशन के लिए, ठीक है। गैस रेफ्रिजरेशन और एयर रेफ्रिजरेशन के लिए जो हम साइकिल यूज करते हैं उसको हम बेल कोलिमन साइकिल या रिवर्स ब्रेटन साइकिल या रिवर्स जूल साइकिल यूज करते हैं, ठीक है। अच्छा, इसको रिवर्स ब्रेटन साइकिल क्यों कहते हैं, क्योंकि ब्रेटन साइकिल जो कि आपने पावर प्लांट के लिए पढ़ी होगी, जिसमें हम लोग गैस को यूज करते हैं, आइडियल गैस को यूज करते हैं या गैस को यूज करते हैं एज अ वर्किंग सब्सटेंस, क्योंकि यहां पे भी हम गैस को यूज करते हैं, एयर is treated as ideal gas, यहाँ पे air या फिर gas को
आइडियल गैस की तरह ट्रीट करते हैं। तो वर्किंग सब्सटेंस क्या होता है आपका, गैस होता है या फिर एयर होता है यहाँ पे, और उसका किसी तरह का फेज चेंज नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें हमारे कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं, इसमें हम कंप्रेशर यूज करते हैं, एक हम हीट रिजेक्शन के लिए कूलर यूज करते हैं जो हीट को रिजेक्ट करेगा, हीट को रिजेक्ट करेगा। उसके बाद हम एक्सपेंडर यूज करते हैं, यहाँ पे थ्रॉटलिंग डिवाइस यूज नहीं करते। क्यों नहीं यूज करते, क्योंकि हम यहाँ पे एयर यूज करते हैं। अभी जय कुमार ने क्वेश्चन पूछा था, सर थ्रॉटलिंग डिवाइस है तो टेम्परेचर भी कॉन्स्टेंट होगा। नहीं बेटा, वो सिर्फ आइडियल गैस के लिए होता है, क्योंकि यहाँ पे हम आइडियल गैस यूज करते हैं, तो यहाँ पे इंथैल्पी इज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर होगा, ठीक है। इसीलिए हम यहाँ पे क्या यूज करते हैं, 3 से 4 एक्सपेंडर यूज करते हैं। क्या एक्सपेंडर, हम यहाँ पर एक्सपेंडर यूज करते हैं, वी डोंट यूज अ थ्रॉटलिंग डिवाइस इन केस ऑफ गैस रेफ्रिजरेशन सिस्टम। गैस रेफ्रिजरेशन में थ्रॉटलिंग डिवाइस को यूज इसलिए नहीं करते, क्योंकि अगर हम गैस को आइडियल गैस के लिए हम थ्रॉटलिंग डिवाइस यूज करेंगे तो यहाँ पे हमारा पर्पस फुलफिल नहीं होगा, ठीक है। एक्सपेंशन का मतलब होता है प्रेशर टेम्परेचर दोनों को कम करना। अगर हम सिर्फ थ्रॉटलिंग डिवाइस यूज करेंगे यहाँ पे तो प्रेशर तो कम हो जाएगा लेकिन टेम्परेचर कम नहीं होगा, तो हमारा पर्पस फुलफिल नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए हमको एक्सपेंडर यूज करते हैं इस केस में आइडियल गैस के लिए, ठीक है। तो ये आपका साइकिल होती है, 1 से 2 आपका आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन होता है, ये उल्टा चलती है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में साइकिल चलती है, क्योंकि ये क्या है, वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइस होती है ना। एयर रेफ्रिजरेशन या गैस रेफ्रिजरेशन की जो साइकिल है वो किसके लिए होती है, वर्क एज अ इनपुट लेती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहले कंप्रेशन करते हैं, फिर हीट रिजेक्शन करते हैं, फिर एक्सपेंशन, और उसके बाद हीट को सप्लाई करते हैं इन द रेफ्रिजरेटर, ओके। सेम साइकिल को अगर हमें टेम्परेचर एंट्रोपी डायग्राम पे देखना हो तो ये आपका आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, कांस्टेंट प्रेशर हीट रिजेक्शन होता है यहाँ पे, उसके बाद आपका आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन होगा, उसके बाद कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन होगा। अब इसकी सीओपी क्या होती है, जैसे बाकी साइकिल होती है इसकी भी सीओपी होती है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट डिवाइड बाय नेटवर्क इनपुट। यहां पे हम यूज करेंगे टर्म नेटवर्क इनपुट, जो नेटवर्क हो रहा है, नेटवर्क इनपुट कितना होगा यहाँ पे, दैट विल बी इक्वल टू रेफ्रिजरेशन इफेक्ट डिवाइड बाय कंप्रेशर वर्क माइनस टर्बाइन वर्क। यहाँ पे क्या हो रहा है, क्योंकि हम जानते हैं जैसे आपके ब्रेटन साइकिल में नेटवर्क आउटपुट क्या होता था, टर्बाइन वर्क माइनस कंप्रेशर वर्क, यहाँ पे हम क्योंकि इनपुट कर रहे हैं वर्क को, तो यहाँ पे कंप्रेशर वर्क माइनस टर्बाइन वर्क हो जाएगा, नेटवर्क इनपुट, ओके। इसकी सीओपी अगर हमें फाइंड करना है तो सीओपी क्या होगी, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट डिवाइड बाय वर्क ऑफ कंप्रेशर माइनस वर्क ऑफ टर्बाइन। तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट कहां पे मिल रहा है आपको, यहां पे मिल रहा है आपको 4 से 1, कूलिंग आपको यहां पे मिलती है, तो कूलिंग कैसे मिल रही है, कांस्टेंट प्रेशर पे कूलिंग मिल रही है, तो क्या होगा वो एमसीपी ऑफ T1 माइनस T4। वर्क ऑफ कंप्रेशर क्या होगा, आप जानते हैं नेट वर्क जो होता है या कंप्रेशर का वर्क जो हो रहा है वो 2 से 1 हो रहा है, राइट। तो आप इसको लिख सकते हैं, आप नेट वर्क को लिख सकते हैं, नेट वर्क को नेट हीट सप्लाई भी लिख सकते हैं फॉर अ साइकिल। तो आप कंप्रेशर वर्क माइनस टर्बाइन वर्क को आप हीट रिजेक्टेड माइनस हीट सप्लाई भी लिख सकते हैं, राइट। वैसे तो आपका कंप्रेशर वर्क क्या हो जाएगा, इट विल बी इक्वल टू एमसीपी ऑफ T2 माइनस T1 हो जाएगा, और टर्बाइन वर्क आपका क्या हो जाएगा, दैट विल बी इक्वल टू, या फिर हम सीधे सीधे इंथैल्पी के फॉर्म में लिखते हैं, लेट्स राइट दैट इन टर्म्स ऑफ इंथैल्पी। अगर हम इंथैल्पी के फॉर्म में लिखें इसको, तो इंथैल्पी के फॉर्म में लिखें, दैट विल बी H1 माइनस H4, और कंप्रेशन वर्क क्या होगा, कंप्रेशन वर्क विल बी इक्वल टू H2 माइनस H1, टर्बाइन वर्क होगा H3 माइनस H4। ये हो जाएगा आपका रेफ्रिजरेशन सीओपी का फॉर्मूला। अब क्योंकि हम जानते हैं कि यहाँ पे एयर इज ट्रीटेड एज एन आइडियल गैस, एयर इज आइडियल गैस, यहाँ पे एयर को हम आइडियल गैस की तरह ट्रीट करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे सीओपी को हम एज अ फंक्शन ऑफ इंथैल्पी को एज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर भी लिख सकते हैं, तो सीओपी विल बी इक्वल टू T1 माइनस T4 ओवर T2 माइनस T1 माइनस T3 माइनस T4। इसको अगर हम थोड़ा सा रीअरेंज करें तो इसको हम लिख सकते हैं T1 माइनस T4, ये लिख सकते हैं T2 माइनस T3 माइनस T1 माइनस T4। अगर हम इसको डिवाइड करते हैं T1 माइनस T4 से, तो ये हो जाएगा 1 बाय T2 माइनस T3 डिवाइड बाय T1 माइनस T4 माइनस 1। ये आपका आ जाएगा फॉर्मूला सीओपी का।
अब हम जैसे आप करते हैं उसमें, इसमें हम क्या करेंगे, T2 और T1 को कॉमन ले लेंगे, तो यहां से COP निकल आएगा आपका 1/T2, ये हो जाएगा T2 1 - T3 - T2 - 1 डिवाइड बाय, यहां पे आ जाएगा T1 1 - T4 - T1। ठीक है, अब आप अच्छी तरह से जानते हैं कि वेपर इसमें इस साइकिल में, गैस रेफ्रिजरेशन साइकिल में T2 by T1 होता है प्रेशर रेशियो ऑफ γ-1/γ, और T3 by T4 भी आपका यही होगा प्रेशर रेशियो ऑफ γ-1/γ। या प्रेशर रेशियो क्या होगा, P2 by P1 इज इक्वल टू P3 by P4, ये आपका प्रेशर रेशियो हो जाएगा। तो उस केस में आप इसमें कह सकते हैं कि T2 by T1 जो होगा वो T3 by T4 के इक्वल हो जाएगा, लेकिन ये किसके लिए होगा, ओनली फॉर एडियाबेटिक, अगर सिर्फ एडियाबेटिक कंप्रेशन एक्सपेंशन हो रहा है, एडियाबेटिक कंप्रेशन एक्सपेंशन। अगर रिवर्सिबल एडियाबेटिक कंप्रेशन एक्सपेंशन हो रहा है या फिर आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन एक्सपेंशन हो रहा है, उस केस में हम लिख सकते हैं T2 by T1 इज इक्वल टू प्रेशर रेशियो ऑफ γ-1/γ, एंड T3 by T4 को लिख सकते हैं इस फॉर्म में। तो अगर ये इक्वल हो जाते हैं इस केस में आपका ये कैंसिल आउट हो जाएगा, दिस विल गेट कैंसिल आउट। ठीक है, कैसे कैंसिल हो जाएगा, T2 by T1 T3 by T4 के इक्वल है, तो हम लिख सकते हैं T4 by T1 को लिख सकते हैं T3 by T2 के इक्वल लिख सकते हैं। तो यहां से ये आपके क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा COP 1/T2 by T1 - 1। अब क्योंकि T2 by T1 आपका प्रेशर रेशियो बाय γ-1/γ होता है, तो हम इसको लिख सकते हैं 1 by pressure ratio of γ-1/γ - 1। तो ये आपका सीओपी का फॉर्मूला आ जाता है फॉर गैस रेफ्रिजरेशन सिस्टम। लेकिन इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है, जैसे मैंने आपको पावर प्लांट पढ़ाया था, जब ब्रेटन साइकिल पढ़ाई थी, कि ये फॉर्मूला तभी यूज कर सकते हो बेटा जब कंप्रेशन एक्सपेंशन क्या होंगे, ये कब यूज कर सकते हैं, ओनली इफ कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन आर आइसेंट्रोपिक। ठीक है, ये फॉर्मूला तभी यूज कर सकते हैं जब कंप्रेशन एक्सपेंशन क्या है, आइसेंट्रोपिक है, तभी आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, इज इट क्लियर टू एवरीवन, बताइए सभी लोग, यस इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू, सभी लोग बताएं, जल्दी से बताइए। दिस फॉर्मूला विल कैन ओनली बी यूज इफ कंप्रेशन एक्सपेंशन एंड आइसेंट्रोपिक, अगर आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन एक्सपेंशन नहीं यूज कर रहे हैं तो आप इन फॉर्मूले को यूज नहीं कर सकते हैं। ओके, क्लियर एवरीवन, यस। अब सवाल ये है कि अगर आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन एक्सपेंशन नहीं यूज करेंगे तो उस केस में हम सीओपी कैसे फाइंड करेंगे। देखिए, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन एक्सपेंशन यूज करने का मतलब होता है कि जब किसी तरह का आपका फ्रिक्शन को एनकाउंटर नहीं कर रहे हैं, जब किसी तरह के फ्रिक्शन को इफेक्ट को नेग्लेक्ट मान रहे हैं हम। ठीक है, और टर्बाइन वर्क क्या हो जाएगा आपका, आप लिख सकते हो एमसीपी ऑफ T3 - T4। क्यों लिख रखते हैं, क्योंकि आपका कंप्रेशन वर्क क्या होता है, H2 - H1 होगा, टर्बाइन वर्क ये होगा, तो उसको हम इंथैल्पी के फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, अच्छा, अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर कंप्रेशन एक्सपेंशन आइसेंट्रोपिक ना हो तो क्या होगा, तो उस केस में कैसे फॉर्मूला आंसर फाइंड करेंगे। मान लीजिए हमने एक कंप्रेशन एक्सपेंशन को आइसेंट्रोपिक नहीं किया तो क्या होगा, ये आपका 1 से 2s है आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन, और ये आपका 3 से 4s है आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन। अब अगर आपका आइसेंट्रोपिक ना होकर ये एक्चुअल कंप्रेशन हो रहा है, मान लीजिए 2 है और ये आपका क्या है 4 है, अगर मान लीजिए इफ आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन कंप्रेशन आर नॉट गिवन, इफ आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन नॉट गिवन, अगर आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन कंप्रेशन नहीं है तो उस केस में आप कैसे सीओपी फाइंड करेंगे, हाउ यू आर गोइंग टू फाइंड द सीओपी इन दैट केस। So basically try to understand this thing, बहुत ही सिंपल चीज है कि
यहां पे आपको आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी ऑफ कंप्रेशर दे दिया जाएगा, ये क्या होगी, इट विल बी इक्वल टू आइसेंट्रोपिक वर्क, ये होगा आपका आइसेंट्रोपिक वर्क डिवाइडेड बाय एक्चुअल वर्क ऑफ कंप्रेशन। तो यहां पे भी आप सेम कंसेप्ट यूज करेंगे, आइसेंट्रोपिक वर्क क्या होगा, एच टू एस माइनस एच वन डिवाइड बाय एच टू माइनस एच वन, क्योंकि हम यहाँ पे एयर को यूज कर रहे हैं, आइडियल गैस है, तो इसको टेम्परेचर के फॉर्म में भी लिख सकते हैं टी टू एस माइनस टी वन ओवर टी टू माइनस टी वन। उसी तरीके से आइसेंट्रोपिक एफिशिएंसी ऑफ टर्बाइन जो होगी वो क्या होगी, एक्चुअल वर्क इन टर्बाइन, जो एक्चुअल वर्क आउटपुट आपको मिलेगा डिवाइड बाय आइसेंट्रोपिक वर्क, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका एच थ्री माइनस एच फोर डिवाइड बाय एच थ्री माइनस एच फोर एस, या आप इसको टेम्परेचर के फॉर्म में लिख सकते हैं टी थ्री माइनस टी फोर ओवर टी थ्री माइनस टी फोर एस। अब यहां पे आपको फाइंड करना पड़ेगा ये वाली टेम्परेचर, फाइंड करना पड़ेगा, यू हैव टू फाइंड दिस टेम्परेचर, विच टेम्परेचर, ये टेम्परेचर आपको फाइंड करने का पड़ेगा टी टू और टी फोर। इस फॉर्मूले से आपको टी थ्री एंड टी फोर फाइंड करना होगा, और फिर इसको फाइंड करने के बाद आप सीओपी निकालेंगे। कैसे निकालेंगे सीओपी, बहुत ही सिंपल है, सीओपी का फॉर्मूला वही रहेगा आपका। आप सीओपी क्या से निकालेंगे, आप रेफ्रिजरेशन इफेक्ट डिवाइड बाय कंप्रेशर वर्क माइनस टर्बाइन वर्क। लेकिन अब कंप्रेशर वर्क कौन सा लगाएंगे हम, ये वाला लगाएंगे टी टू माइनस टी वन, ये टी टू लगाएंगे, ये वाला नहीं लगेंगे अब, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका टी वन माइनस टी फोर आप लगाएंगे, फाइंड करेंगे, और ये हो जाएगा टी टू माइनस टी वन माइनस टी थ्री माइनस टी फोर। लेकिन अभी जो T4 हम यूज कर रहे हैं वो कौन सा T4 है, ये वाला T4 है, एक्चुअल टेम्परेचर T2 एंड T4 यूज करेंगे, जो एक्चुअल टेम्परेचर आपके टर्बाइन है एंड कंप्रेशर के एग्जॉस्ट में होंगे उनको यूज करेंगे। ये चीज क्लियर हो रही है सभी बच्चों को, इज इट क्लियर टू एवरीवन? तब हम COP फाइंड करेंगे आपकी, इफ आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन एक्सपेंशन, इफ कंप्रेशन एक्सपेंशन आर नॉट आइसेंट्रोपिक, अगर आइसेंट्रोपिक गिवन है तो आप इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं, उस केस में आप इसको कैंसिल आउट करके आप इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन कंप्रेशन नहीं गिवन है तो आप इसको ये फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है, क्लियर एवरीवन? इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? तो हम गैस रेफ्रिजरेशन सिस्टम तक रिवाइज कर चुके हैं, और अब हमको पढ़ना है, वी हैव टू स्टडी अबाउट साइक्रोमेट्री, यानी एयर कंडीशनिंग पढ़ेंगे अब हम लोग जल्दी से, एंड ट्रस्ट मी आज हम रिवीजन जल्दी कंप्लीट करके वी हैव टू सॉल्व सम क्वेश्चंस, ताकि हम जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व कर सके और प्रैक्टिस कर सके। मेन आपका प्रैक्टिस है, अब आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, रिवीजन तो हमने काफी कर लिया है, ओके, क्लियर एवरीवन? तो ये आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि हम सीओपी, अब यहाँ पे हम ये नहीं लगा सकते, अब वो कैंसिल नहीं हो पाएगा वो चीज, ये यहां पे हमने किया था वो अब यहां पे नहीं हो सकता, क्योंकि यहां पे हम इसलिए कर पाए थे क्योंकि हम इन फॉर्मूले को यूज कर पाए थे, और ये फॉर्मूले यूज होते हैं सिर्फ आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन या एडियाबेटिक कंप्रेशन एक्सपेंशन के केस में, ठीक है, यहां पे हम यूज नहीं कर पाएंगे इन फॉर्मूले। क्लियर टू एवरीवन? इज इट क्लियर टू एवरीवन? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें एक और इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आता है हीट रिजेक्शन रेशियो का। हीट रिजेक्शन रेशियो जो होता है वो आपका होता है हीट रिजेक्टेड इन कंडेंसर, हीट रिजेक्टेड इन कंडेंसर, कंडेंसर के अंदर कितनी हीट को रिजेक्ट कर रहे हैं, डिवाइड बाय रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, ये होता है आपका हीट रिजेक्शन रेशियो, और इट इज, इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस वन बाय सीओपी भी, कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि हीट रिजेक्शन रेशियो होता है आपका हीट रिजेक्टेड डिवाइड बाय रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। आप जानते हैं कि हीट रिजेक्शन माइनस रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जो होता है वो क्या होता है, वो वर्क इनपुट के इक्वल होता है। तो हीट रिजेक्शन किसके इक्वल हो गया, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट प्लस वर्क इनपुट के इक्वल हो गया। तो यहां से हम लिख सकते हैं वर्क इनपुट प्लस रेफ्रिजरेशन इफेक्ट डिवाइड बाय रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, तो ये हो जाएगा वन प्लस वर्क इनपुट डिवाइड बाय रेफ्रिजरेशन इफेक्ट व्हिच इज इक्वल टू वन प्लस वन बाय सीओपी, ठीक है। तो हीट रिजेक्शन रेशियो का भी एक फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, दैट इज इक्वल टू वन प्लस वन बाय सीओपी, और इट इज इक्वल टू हीट रिजेक्टेड इन कंडेंसर, कंडेंसर कितनी हीट को रिजेक्ट कर रहा है,
और डिवाइड बाय रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, या फिर जितनी हीट आपकी इवेपोरेटर को सप्लाई करी जा रही है, ठीक है। दैट इज द फॉर्मूला फॉर हीट रिएक्शन रेशियो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं जो आपको याद रखने हैं। लेट्स मूव ऑन फर्दर। अब हम आ गए हैं साइक्रोमेट्री पे। अब हम साइक्रोमेट्री का रिविजन करेंगे। अब हम एयर कंडीशनिंग टॉपिक पे आ चुके हैं। तो रेफ्रिजरेशन का हमारा रिविजन इतना ही था। तो आई थिंक हमने 6 बजे स्टार्ट किया था, 7 बजे हमारा रेफ्रिजरेशन का कंप्लीट रिविजन हो चुका है। अब हम लोग साइक्रोमेट्री यानी एयर कंडीशनिंग का रिविजन करेंगे और आई थिंक 15-20 मिनट्स में खत्म करके हम लोग न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे, ठीक है। सो डोंट वरी, आज हम जल्दी से खत्म कर लेंगे मैराथन सेशन। साइक्रोमेट्री बेसिकली हम एयर कंडीशनिंग की बात करते हैं। जब एयर कंडीशनिंग की बात करते हैं यानी कंडीशनिंग ऑफ द एयर, यानी कि हम एसी की बात कर रहे हैं। हम यहाँ पे एयर कंडीशनिंग के मतलब हम कंडीशनिंग ऑफ द एयर की बात कर रहे हैं, जैसे कि हम एसी की बात करते हैं। तो एसी में हम सिर्फ कूलिंग को नहीं देखते हैं, एसी के अंदर सिर्फ कूलिंग नहीं होती है, वहां पे हम दो चीजों को देखते हैं, एक कूलिंग और खासकर दूसरी चीज मॉइस्चर को बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। ओके, हाय राम, समुद्रला राम, वेरी गुड इवनिंग। सो इन एयर कंडीशनिंग टू थिंग्स आर इंपॉर्टेंट, एक तो कूलिंग इंपॉर्टेंट है और दूसरी चीज इंपॉर्टेंट है आपका मॉइस्चर। मॉइस्चर का भी कंट्रोल इंपॉर्टेंट होता है इसमें, ठीक है। रेफ्रिजरेशन के अंदर तो सिर्फ हम कूलिंग करते हैं, राइट, लेकिन एसी के अंदर हम दोनों चीजें करते हैं। हम कंफर्ट के लिए, जब आप एसी के अंदर जाते हैं तो क्या होता है, अगर आपके पास बॉडी में स्वेट है तो वो स्वेट भी आपका एब्जॉर्ब करेगा, मतलब कूलिंग के साथ साथ अब वो स्वेट भी खत्म हो जाता है, राइट। तो एसी का पर्पस होता है मॉइस्चर को कंट्रोल करना और कूलिंग करना। उसके अलावा और भी फंक्शन होते हैं, प्योरिटी ऑफ एयर भी होती है, टेम्परेचर कंट्रोल, प्योरिटी ऑफ एयर कंट्रोल, और एयर का मूवमेंट भी कंट्रोल करता है। एसी के बहुत सारे फंक्शन होते हैं। तो हम जब एयर कंडीशनिंग की बात करते हैं तो वहां पे हम लोग साइक्रोमेट्री को पढ़ते हैं। साइक्रोमेट्री मतलब क्या होती है, एक साइंस होती है जिसमें हम मॉइस्ट एयर की प्रॉपर्टीज को पढ़ते हैं। मॉइस्ट एयर क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि अब हम जिस एयर की बात कर रहे हैं, अब हम एसी की बात कर रहे हैं, एसी के अंदर होता क्या है, आप आगे जाके पढ़ेंगे। एसी के अंदर प्रोसेस होता है कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन का प्रोसेस होता है, ठीक है। स्पेसिफिकेशन ऑफ रेफ्रिजरेशन रेफ्रिजरेंट आपके गेट के सिलेबस में नहीं है, अगर होता तो मैं आपको बता देता, बट इट इज नॉट इन द गेट सिलेबस, इट इज ओनली इन द इंजीनियरिंग सर्विसेज सिलेबस, ठीक है। सो अदरवाइज मैं आपको 100% बता देता। जैसे आपकी थ्योरी जो होते हैं, कुछ टॉपिक जो हैं आपके, इट्स वेरी कंफ्यूजिंग कि आपके स्पेसिफिकेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट आपके गेट के सिलेबस में है कि नहीं है। इट इज नॉट इन द गेट सिलेबस माय डियर। अगर गेट के सिलेबस में होता डेफिनेटली बताया था आपको, इसमें कुछ नहीं है नॉमेनक्लेचर और रेफ्रिजरेंट, ओके। सो साइक्रोमेट्री इज डिफाइंड एज अ ब्रांच ऑफ साइंस विच डील्स विद द स्टडी ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ मॉइस्ट एयर। मॉइस्ट एयर क्या होती है, इसके अंदर आता है ड्राई एयर यानी कि गैसेस एयर जो होती है, जिसके अंदर हम पढ़ते हैं आपके ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। इफ एनी क्वेरी ऑफ योर सब्जेक्ट्स कैन आई आस्क यू व्हाइल टेकिंग यू ऑन ऐप, हाँ बिल्कुल आप पूछ सकते हैं कमल, डोंट वरी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है मेरे सब्जेक्ट से तो आप पूछ सकते हैं ग्रेडअप ऐप पे, मुझे टैग कर दीजिए, आपको मैं आंसर कर दूंगा। आप ग्रेडअप ऐप पे पूछ सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप पे पूछ सकते हैं, टेलीग्राम का जो ग्रुप है, चैनल बना है, उस पर भी आप पूछ सकते हैं। तो गैसेस एयर के अंदर आपकी आप ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और भी अदर टाइप्स की गैसेस, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और भी डिफरेंट टाइप्स की गैसेस आती हैं जो आपकी होती हैं। वाटर वेपर मतलब मॉइस्चर हो गया, बेसिकली ये मॉइस्चर को बताता है, क्या इंडिकेट करता है, मॉइस्चर को इंडिकेट करता है। तो हम मॉइस्ट एयर के अंदर हम दोनों चीजों को इंक्लूड करते हैं, ड्राई एयर को, वाटर वेपर को। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, जैसे डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करें, क्वेश्चन अगर पूछ सकता है आपसे डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होगा, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं वैसे कि मॉइस्ट एयर का डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, बता सकते हैं आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, व्हाट इज द डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ मॉइस्ट एयर, हरी अप गाइस, हाउ मच इज द डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ, हाउ टू, ठीक है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ मॉइस्ट एयर कितनी होती है, 2 होती है, नहीं नहीं बेटा, इसमें हम मॉइस्ट एयर की बात करें, नंबर ऑफ फेज कितने होगा, फेज तो आपका 1 होगा क्योंकि हम एयर की बात कर रहे हैं, कंपोनेंट्स आपके 2 हो जाएंगे यहाँ पे, ड्राई एयर और वाटर वेपर 2 कंपोनेंट्स हो जाएंगे। तो इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या हो जाएगी, 1 + F = C,
सी कितना है 2 + 2, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम आ जाएगा आपका 3 आता है। तो यहाँ पे आपके डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होता है मोस्ट एयर का वो 3 हो जाता है। अब हम साइक्रोमेट्री में कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है जो हम पढ़ते हैं, विच आर साइक्रोमेट्रिक टर्म्स। जो साइक्रोमेट्रिक प्रॉपर्टीज हम पढ़ेंगे उसमें आपकी पहली प्रॉपर्टीज है वो है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। फर्स्ट प्रॉपर्टी आपकी हम पढ़ेंगे दैट इज स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी बताता है कि कितना मॉइस्चर है आपका, कितना मॉइस्चर है आपके एयर के अंदर, आपके एयर के अंदर कितना मॉइस्चर है, दैट इज डिटरमाइंड बाय स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। जैसे मान लीजिए आपके पास एक कंटेनर है, उसके अंदर आपके कुछ वाटर वेपर है यानी कुछ मॉइस्चर है और कुछ आपके एयर है, ड्राई एयर है। तो कुछ आपके वाटर वेपर है और कुछ आपके ड्राई एयर है इसके अंदर। तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी बताता है रेशियो ऑफ मास ऑफ वाटर वेपर इन द डिवाइड बाय मास ऑफ ड्राई एयर, दैट इज कॉल्ड स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। हम टोटल एयर को क्यों नहीं लेते, हम क्यों नहीं लेते टोटल एयर को, इसलिए नहीं लेते टोटल एयर को, बिकॉज अगर हम टोटल एयर को इसलिए लेते कि जो मास टोटल एयर के अंदर जो मास ऑफ वाटर वेपर होता है वो बहुत ही कम होता है एज कंपेयर टू मास ऑफ ड्राई एयर, बहुत ही कम होता है, ऑलमोस्ट नेग्लेक्ट होता है। इसीलिए हम यहाँ पे लेते हैं स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी डिफाइंड एज अमाउंट ऑफ द मॉइस्चर और अमाउंट ऑफ वाटर वेपर प्रेजेंट इन प्रेजेंट इन अ मिक्सचर ऑफ वाटर वेपर विद ड्राई एयर। ठीक है, तो इसमें हम क्योंकि नेग्लेक्ट हो जाता है तो इसको हम लेते हैं मास ऑफ वाटर वेपर बाय ड्राई एयर। इसका और भी फॉर्मूला होता है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का फॉर्मूला होता है 0.622 ऑफ पीवी ओवर पी माइनस पीवी। ठीक है, यहां पे जो आपका पी होता है दैट इज टोटल प्रेशर, प्रेशर पी जो होता है टोटल एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है आपका, या फिर टोटल पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर। ठीक है, टोटल पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर हो गया, और ये जो पी होता है इट इज सम ऑफ पार्शियल प्रेशर ऑफ ड्राई एयर प्लस पार्शियल प्रेशर ऑफ वाटर वेपर, ये होता है। ठीक है, तो इट इज टोटल एटमॉस्फेरिक प्रेशर और टोटल पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर, टोटल पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर दैट इज पी, ये जो आपका पी है यहां पे, और पीवी क्या है पार्शियल प्रेशर ऑफ वाटर वेपर, पीवी क्या है पार्शियल प्रेशर ऑफ वाटर वेपर, वाटर वेपर का कितना प्रेशर है इन गिवन एयर, जो आपकी गिवन एयर है उसके अंदर पार्शियल प्रेशर का कितना वाटर प्रेशर है दैट इज पीवी, और ये क्या है प्रेशर ऑफ ड्राई एयर, ड्राई एयर का कितना प्रेशर है। ठीक है, सो दिस इज अ फॉर्मुला फॉर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, आपको याद रखना ये फॉर्मुला विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर सॉल्विंग द न्यूमेरिकल्स ऑफ स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। इसके साथ ही आपको तीन टेम्परेचर भी पता होनी चाहिए, ड्राई बल्ब, वेट बल्ब एंड ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या होता है, इट इज द टेम्परेचर ऑफ द एयर मेजर्ड बाय ऑर्डिनरी थर्मामीटर। नॉर्मल थर्मामीटर से जो हम एयर का टेम्परेचर मेजर करते हैं दैट विल गिव यू ड्राई बल्ब टेम्परेचर। और अगर इसी थर्मामीटर के बल्ब को आप क्या करें एक वेट क्लोथ से कवर कर दें, जो बल्ब है थर्मामीटर को उसको हम एक वेट क्लोथ से कवर कर दें तो वो आपको दे देगा क्या, दे देगा वेट बल्ब टेम्परेचर देगा। दिस विल गिव यू वेट बल्ब टेम्परेचर। वेट बल्ब टेम्परेचर बताता है कितना मॉइस्चर कंटेंट है आपके एयर के अंदर। ओके, सो इट बेसिकली डिटरमाइन द मॉइस्चर कंटेंट इन द एयर दैट इज डिटरमाइंड बाय वेट बल्ब टेम्परेचर। एंड वॉट इज ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर एक ऐसा टेम्परेचर होता है जिसपे आपका जो मॉइस्चर होता है वो कंडेंस होना स्टार्ट हो जाता है, द वॉटर वेपर विल स्टार्ट टू कंडेंस, दैट टेम्परेचर इज कॉल्ड ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। दीज आर द थ्री टेम्परेचर विच आर इंपॉर्टेंट फॉर एयर कंडीशनिंग। जो अनसेचुरेटेड एयर होती है उसके लिए आपका ड्राई बल्ब टेम्परेचर इज ऑलवेज ग्रेटर देन वेट बल्ब टेम्परेचर, एंड वेट बल्ब टेम्परेचर इज ऑलवेज ग्रेटर देन ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। तो ये आपका रिलेशन होता है कि ड्राई बल्ब टेम्परेचर जो होगा सबसे ज्यादा होगा, फॉलोड बाय वेट बल्ब एंड फॉलोड बाय ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। अनसेचुरेटेड एयर का मतलब क्या होता है, वो एयर तो सेचुरेट नहीं हुई है, सेचुरेट किससे नहीं हुई है, मॉइस्चर से। सेचुरेटेड एयर क्या होती है, व्हाट इज सेचुरेटेड एयर, द एयर विच इज, द एयर विच इज विच हैज एब्जॉर्ब्ड मैक्सिमम मॉइस्चर, जिसने मैक्सिमम मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लिया है उस एयर को हम क्या बोलते हैं सैचुरेटेड एयर, मतलब जिसने मैक्सिमम जितना मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर सकता है। ठीक है, वो आपकी मैक्सिमम मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी को हम, या फिर मैक्सिमम मॉइस्चर जब एयर एब्जॉर्ब कर लेती है तब वो सैचुरेटेड एयर बन जाती है।
अनसेचुरेटेड एयर का मतलब कि जब एयर अभी भी कुछ मॉइस्चर को अब्सॉर्ब करने की कैपेसिटी रखती है तो वो अनसेचुरेटेड एयर होती है. फॉर सैचुरेटेड एयर ऑल दिस टेम्परेचर विल बिकम इक्वल एंड रिलेटिव ह्यूमिडिटी विल बिकम 100%. व्हाट इज रिलेटिव ह्यूमिडिटी? यहाँ पे ये आपका होता है ड्राई बल्ब टेम्परेचर. ये नॉर्मल थर्मामीटर से आप जब टेम्परेचर मेजर करते हैं तो आपको ड्राई टेम्परेचर देगा एयर का टेम्परेचर, और अगर हम इसको वेट क्लोथ से कवर कर दें और फिर जो आपको टेम्परेचर मिलेगा दैट विल बी वेट बल्ब टेम्परेचर. बट ड्राई बल्ब टेम्परेचर विल ऑलवेज बी ग्रेटर देन द वेट बल्ब टेम्परेचर फॉर अ अनसेचुरेटेड एयर. वन इंपॉर्टेंट टर्म इज कॉल्ड वेट बल्ब डिप्रेशन. इट इज इक्वल टू डिफरेंस ऑफ द ड्राई बल्ब टेम्परेचर माइनस वेट बल्ब टेम्परेचर, दैट इज कॉल्ड एज वेट बल्ब डिप्रेशन. One more important thing, this dew point temperature, ये dew point temperature होता है, ये temperature होता है corresponding to partial pressure of water vapor, यानी कि जो PV pressure होता है ना, PV के corresponding जो saturation temperature होता है, उसको हम बोलते हैं dew point temperature. यानी कि जो आपका partial pressure of water vapor होता है, उसके corresponding जो saturation temperature होता है, उसी को हम dew point temperature बोलते हैं. ठीक है? Degree of saturation या फिर percentage humidity is equal to स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ अनसेचुरेटेड एयर डिवाइड बाय स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ सैचुरेटेड एयर, उसको हम बोलते हैं डिग्री ऑफ सैचुरेशन और परसेंटेज ह्यूमिडिटी. इट इज ऑल्सो इक्वल टू रिलेटिव ह्यूमिडिटी. रिलेटिव ह्यूमिडिटी मतलब ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी विच इज इक्वल टू, इट इज ऑल्सो इक्वल टू रिलेटिव ह्यूमिडिटी. वॉट इज रिलेटिव ह्यूमिडिटी? आई थिंक मैंने आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी नहीं समझाया. वॉट इज रिलेटिव ह्यूमिडिटी? रिलेटिव ह्यूमिडिटी आप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी. And relative humidity is defined as the mass of the water vapor in unsaturated air divided by mass of the water vapor in saturation condition. Or it is also equal to partial pressure of the water vapor of unsaturated air divided by partial pressure of water vapor in saturation condition. That is called relative humidity. Relative humidity also determines the, it also determines moisture absorption capacity. It determines moisture absorption capacity in air. Is it clear to everyone? It determines the moisture absorption capacity in air. कि आपकी air को कितना moisture को absorb करने की capacity है, वो आपके relative humidity से पता चलती है. अगर आपकी relative humidity, let's say if relative humidity is 100%, इसका मतलब क्या है? Air has absorbed maximum moisture. The meaning is that the air has absorbed maximum moisture. Okay? And if relative humidity is 30%, इसका मतलब क्या होगा? Still, air can still absorb 70% moisture. 70% moisture अभी और absorb कर सकता है air. Clear everyone? Dew point depression नहीं होता, वो wet bulb depression होता है. रामा, that is wet bulb depression is nothing but difference of the dry bulb temperature minus wet bulb temperature. The difference of these two temperature is called as wet bulb depression. Basically, ये parameter important होता है. This parameter is important for जो desert coolers होते हैं और जो cooling towers होते हैं. जब हम इनकी इंस्टॉलेशन करते हैं, जब इनको इंस्टॉल करते हैं कहीं पे भी, तो हम देखते हैं कि इस एरिया का वेट बल्ब डिप्रेशन कितना है. जितना ज्यादा वेट बल्ब डिप्रेशन होगा, उतना ज्यादा मोर इफेक्टिव विल बी डेजर्ट कूलर्स. जो डेजर्ट कूलर्स होते हैं और कूलिंग टावर्स होते हैं, कूलिंग टावर और डेजर्ट कूलर्स जो होते हैं, उनको वो जितना कितना इफेक्टिव हो सकते हैं, कितना इफेक्टिव कूलिंग कर सकते हैं, द मोर दे विल, जितना ज्यादा उनका वेट बल्ब डिप्रेशन होगा, यानी जितना ये डिफरेंस ज्यादा होगा ड्राई बल्ब एंड वेट बल्ब टेम्परेचर में, उतनी ज्यादा वो कूलिंग को कर सकते हैं. ठीक है? क्लियर एवरीवन? तो वेट बल्ब डिप्रेशन का काफी ज्यादा रोल होता है. और क्योंकि जो कूलिंग टावर और डेजर्ट कूलर होते हैं, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी होता है कि जो मिनिमम टेम्परेचर
achieved by डेजर्ट कूलर. डेजर्ट कूलर और कूलिंग टावर जो होते हैं. हाय रमेश मोहन, वेरी गुड इवनिंग. डेजर्ट कूलर्स एंड कूलिंग टावर, जो डेजर्ट कूलर एंड कूलिंग टावर्स होते हैं. वेरी गुड इवनिंग रमेश मोहन, एंड प्लीज दोस्त हू हैव जॉइन मी फॉर द सेशन, प्लीज टेक आउट सम टाइम टू लाइक द सेशन एंड शेयर द सेशन. मिनिमम टेम्परेचर अचीव बाय डेजर्ट कूलर एंड कूलिंग टावर इज वेट बल्ब टेम्परेचर. जब भी हम किसी डेजर्ट कूलर या कूलिंग टावर को सेट करते हैं तो हम देखते हैं कि उस एरिया में, जो आसपास का जो एरिया है, वहां का वेट बल्ब टेम्परेचर कितना है. तो जनरली हम डेजर्ट कूलर को कहां पे इंस्टॉल करते हैं. हाय विशाल, वेरी गुड इवनिंग. डेजर्ट कूलर को कहां पे यूज करते हैं हम लोग. हम उस जगह पे यूज करते हैं डेजर्ट कूलर को जहां पे बहुत ही ड्राई एयर होती है. कहां पे? बहुत ही ड्राई एरियाज में यूज करते हैं. ठीक है, हम ह्यूमिड एरिया में डेजर्ट कूलर को यूज नहीं करते. वी डोंट यूज डेजर्ट कूलर्स इन ह्यूमिड एरियाज. ह्यूमिड एरियाज में क्या यूज करते हैं? एसी को यूज करते हैं. ठीक है, बट इन ड्राई एरियाज, इन हॉट एंड ड्राई एरियाज वी यूज डेजर्ट कूलर्स. तो डेजर्ट कूलर कहां पे ज्यादा इफेक्टिव होंगे? जहां पे हॉट एंड ड्राई एरियाज होते हैं. ठीक है, और जो कूलिंग टावर्स, जो आपके एसी होते हैं, वो ज्यादा इफेक्टिव वहां पे होते हैं जहां पे ह्यूमिड होता है, जहां पे ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है. जैसे कि आपके कोस्टल एरियाज होते हैं, वहां पे ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है. ओके बेटा, ड्राई वर्ल्ड डिप्रेशन नहीं होता, मैं आपको वेट वर्ल्ड डिप्रेशन बता रहा हूँ. ये होता है वेट वर्ल्ड डिप्रेशन, मैं आपको बता चुका हूँ. रामा, आई हैव जस्ट टोल्ड यू व्हाट इज वेट वर्ल्ड डिप्रेशन. इट इज डिफरेंस ऑफ ड्राई वर्ल्ड टेम्परेचर माइनस वेट वर्ल्ड टेम्परेचर. आई थिंक आई हैव गिवन यू सफिशियंट टाइम फॉर एक्सप्लेनिंग दिस थिंग. ओके नाउ, सो डिग्री ऑफ सेचुरेशन मैंने आपको बता दिया था. डिग्री ऑफ सेचुरेशन इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ अनसैचुरेटेड एयर डिवाइड बाय स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ सैचुरेशन. सैचुरेटेड एयर इसको हम बोलते हैं डिग्री ऑफ सेचुरेशन, दैट इज इक्वल टू पीवी बाय पीवीएस इनटू पी माइनस पीवीएस ओवर पी माइनस पीवी. ये आपका फॉर्मूला होता है डिग्री ऑफ सेचुरेशन का. इट इज डिफाइंड एज द स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ अनसैचुरेटेड एयर डिवाइड बाय स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ सैचुरेटेड एयर. One more important formula which is important for you to understand is enthalpy of the moist air. Moist air enthalpy is equal to 1.005 into T. T is the dry bulb temperature plus specific humidity times of 2500 plus 1.88 into T. In Bombay we don't use cooler. Yeah, definitely. क्योंकि Bombay में हम देखिए cooler कहाँ पे use करा जाएगा? देखिए मैं आपको simple सा आपको एक चीज समझा देता हूँ, because अगर आपको नॉलेज के लिए बताना है तो मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि जो आपके डेजर्ट कूलर्स होते हैं, देखिए जो आपके ड्राई एंड हॉट एंड ड्राई एरियाज होते हैं, हॉट एंड ड्राई एरियाज, जो हॉट एंड ड्राई एरियाज होते हैं वहां पे डेजर्ट कूलर्स आर मोर इफेक्टिव. क्यों? वहां पे डेजर्ट कूलर को क्यों यूज किया जाता है? डेजर्ट कूलर का मतलब क्या होता है? वैसे तो डेजर्ट कूलर बने थे डेजर्ट में यूज करने के लिए, जैसे राजस्थान वाले एरिया जो होते हैं. ठीक है, लेकिन जो हॉट एंड ड्राई एरियाज होते हैं जैसे कि दिल्ली एंड राजस्थान में यूजली जो टेम्परेचर रहता है, जो वो क्या होता है? हॉट एंड ड्राई रहता है. ठीक है, जो क्लाइमेट रहता है दैट इज हॉट एंड ड्राई. और जो आपके कोस्टल एरियाज होते हैं, जितने भी आपके कोस्टल एरियाज होते हैं, वो क्या होते हैं? हॉट एंड ह्यूमिड होते हैं. वहां पे ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है, जैसे कि आपके मुंबई हो गया, गुजरात हो गया, राइट, तमिलनाडु, जो कोस्टल, विशाखापट्टनम, जो कोस्टल एरियाज होते हैं, वहां पे आपके एसी विल बी इफेक्टिव. वहां पे एसी आपके इफेक्टिव होंगे. क्यों? वहां पे कूलर काम नहीं करेगा, क्योंकि अगर आप कूलर वहां पे यूज करोगे जहां पे ह्यूमिडिटी है, यहां पे अगर आप कूलर यूज करेंगे तो आपके रूम के अंदर और ह्यूमिडिटी हो जाएगा, बहुत मॉइस्चर हो जाएगा. कूलर का काम क्या होता है? व्हाट इज द पर्पस ऑफ कूलर्स? कूलर जो होते हैं वो करते हैं कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन. अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा कूलर बेसिकली क्या करते हैं. कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन करते हैं, वो ह्यूमिडिटी को ऐड करते हैं आपकी एयर के अंदर.
तो अगर आप कूलर को यहाँ पे यूज करोगे, ह्यूमिड एरियाज में यूज करोगे, जो कोस्टल एरियाज होते हैं, जैसे मुंबई हो गए, विशाखापट्टनम, गुजरात, तमिलनाडु, इवन वेस्ट बंगाल में भी काफी ह्यूमिडिटी होती है, तो अगर इन एरियाज में आप कूलर को यूज करेंगे तो वहां पे आपकी वो ह्यूमिडिटी और ऐड करेगा, तो आपको आपको काफी ज्यादा मॉइस्चर हो जाएगा वहां पे, ठीक है। तो वहां पे हम ये यूज नहीं करते, वहां पे एसी को यूज करते हैं हम, क्योंकि एसी क्या करता है, एसी करता है कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन, ये दोनों में डिफरेंस होता है। यानी एसी के अंदर हमें क्या चाहिए होता है, कूलिंग, और हमें ह्यूमिडिटी को रिमूव करना होता है, हमें चाहिए होता है कि हमारे बॉडी से स्वेट रिमूव हो जाए। जो ड्राई एरियाज होते हैं जैसे राजस्थान एंड दिल्ली, वहां पे काफी ज्यादा जब गर्मियां पड़ती हैं, व्हेन इन द समर सीजन, काफी ज्यादा ड्राई हो जाता है क्लाइमेट, बहुत ही ड्राई क्लाइमेट हो जाता है, मॉइस्चर बिल्कुल खत्म हो जाता है, एयर बिल्कुल ड्राई हो जाती है, तो वहां पे मुझे ठंडी भी चाहिए, कूलिंग भी चाहिए, और साथ में कुछ ह्यूमिडिटी भी चाहिए, मॉइस्चर भी चाहिए। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो वहां पे मैं मॉइस्चर को ऐड कराता हूं बाय ह्यूमिडिफिकेशन, कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन विद द हेल्प ऑफ डेजर्ट कूलर्स। ओके, इज इट क्लियर टू एवरीवन? तो ये डिफरेंस होता है आपके एसी और कूलर में। तो कूलर्स आपके ज्यादातर इफेक्टिव कहां पे होते हैं, जहां पे आपका ह्यूमिड एरियाज ना होके ड्राई एरियाज होते हैं, जैसे राजस्थान में अगर आप कूलर यूज करेंगे तो काफी अच्छा वर्क करेगा कूलर आपका, ठीक है। लेकिन अगर वही आप कूलर को मुंबई में यूज करेंगे, या गुजरात में यूज करेंगे, या तमिलनाडु में यूज करेंगे, या फिर विशाखापट्टनम में यूज करेंगे, जो भी कोस्टल एरियाज हैं, ठीक है। एडियाबेटिक सैचुरेशन, यही तो होता है एडियाबेटिक सैचुरेशन, कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, अभी मैं आपको बताऊंगा ये चीज, ठीक है, डोंट वरी। क्लियर है सभी को? तो ये आपकी प्रॉपर्टी, लास्ट में आपकी जो प्रॉपर्टी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, एंथैल्पी ऑफ मॉइस्ट एयर, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी। इंथैल्पी ऑफ द मॉइस्ट एयर क्या होता है, इट इज इक्वल टू 1.005 इनटू ड्राई बल्ब टेम्परेचर, यहाँ पे टी जो है वो क्या है, वो ड्राई बल्ब टेम्परेचर है, डिग्री सेल्सियस में होगा, और डब्ल्यू आपका है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। हाँ, okay, it's humid there. So where do you live, Rameshman? I hope you live in some coastal areas, या फिर near to ocean or sea. जो आप किसी water body के पास में रहते हैं, या फिर किसी जो coastal area के पास रहते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा humidity ज़्यादा होती है, ठीक है। So enthalpy of moisture का ये formula होता है, इस formula को आप याद कर लीजिए, बहुत ही important formula है, that is very important formula. Okay, clear everyone? Let's move on further. Yes, it is a very important formula. It is equal to 1.005 into dry bulb temperature plus specific humidity times of 2500 plus 1.88 into dry bulb temperature. In this formula, इस formula में आपका जो dry bulb temperature होगा वो degree Celsius में रखना होगा आपको. Okay, Kelvin में आपको put करने की जरूरत नहीं है इसमें. इस formula में आपको temperature क्या होगा? Degree Celsius में रखना होगा. You have to keep the temperature in degree Celsius, not in Kelvin. Okay? चलिए आगे बढ़ते हैं. लेट्स मूव ऑन फर्दर। अब हम बात करेंगे सम, अगर हमें इसी प्रॉपर्टीज को साइक्रोमेट्रिक चार्ट पे रिप्रेजेंट करना होगा तो कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे ड्राई बल्ब टेम्परेचर, जो ड्राई बल्ब टेम्परेचर की लाइंस होती हैं वो साइक्रोमेट्रिक चार्ट पे इस तरीके से होती हैं, जो वर्टिकल लाइंस होती हैं, उनको हम जो वर्टिकल स्ट्रेट लाइंस होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, वर्टिकल स्ट्रेट लाइंस आर साइक्रोमेट्रिक चार्ट पे, जो वर्टिकल स्ट्रेट लाइंस होती हैं इसको बोलते हैं साइक्रोमेट्रिक चार्ट, तो साइक्रोमेट्रिक चार्ट पे जो आपकी वर्टिकल स्ट्रेट लाइंस होती हैं उनको हम ड्राई बल्ब टेम्परेचर लाइंस बोलते हैं, ठीक है। ये यूनिफॉर्मली स्पेस होती है, ये इस डायरेक्शन में इंक्रीज करती है, इस डायरेक्शन में आपका ड्राई बल्ब टेम्परेचर इंक्रीज करता है, तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर किधर इंक्रीज करता है आपका, इस डायरेक्शन में इंक्रीज करता है, अगर इधर जाओगे तो इंक्रीज करेगा, इधर जाओगे तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर आपका डिक्रीज करेगा, यानी आपका जो एयर का टेम्परेचर होता है वो इधर लिखते हैं, ठीक है, क्लियर। इसके बाद हम बात करेंगे कांस्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइंस, ये ऐसी लाइंस होती हैं आपकी, जो कांस्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइंस आर द लाइंस विच मूव टूवर्ड्स, इस तरफ मूव करती है, मूविंग अवे फ्रॉम सैचुरेशन कर्व, ये सैचुरेशन कर्व से दूसरी तरफ जाती है, क्यों जाती है दूसरी तरफ, क्योंकि आपको स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइंस कहां पे देखते हैं, इस तरफ देखते हैं, ऑन द वर्टिकल एक्सिस, इस तरफ देखते हैं आप स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइंस, तो ये आपकी इंक्रीज करती है इस डायरेक्शन में, इधर जाओगे तो मॉइस्चर या स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इंक्रीज करेगा, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी अगर आप ऊपर जाओगे तो इंक्रीज करेगा,
ठीक है। और अगर नीचे की तरफ आएंगे, अगर नीचे की तरफ आएंगे तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपका डिक्रीज करेगा, ठीक है। तो आपका ये स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होता है, क्लियर एवरीवन। तो ये आपकी जो इस तरफ की लाइंस होती हैं, जो यहाँ पे आप देखते हैं, वो आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइंस होती हैं। ये आपकी अगर स्ट्रेट लाइंस जो होती हैं, इस तरीके की जो स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं, वो आपकी क्या होती है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइंस होती हैं। फिर आती है ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइंस। ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइन जो होती है वो आपकी इस तरीके से शो करी जाती है। ये आपकी, हम ड्यू पॉइंट टेम्परेचर को इधर देखते हैं, इस तरफ देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। आप यहां पे देखते हैं ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइंस को, ये भी आपका ऊपर की डायरेक्शन में इंक्रीज करता है और नीचे की डायरेक्शन में ड्यू पॉइंट टेम्परेचर डिक्रीज करता है। ऊपर जाओगे तो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर इंक्रीज करेगा। दोनों को ही हम सेम तरीके के लाइन से शो करते हैं, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर एंड स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, बोथ आर शोन बाय हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइंस, ओके। इसके बाद आती है कॉन्स्टेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस। रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस जो होती हैं, व्हिच इज दीज आर लाइन मूविंग अवे फ्रॉम, दीज आर मूविंग टुवर्ड, बेसिकली देखिए मूविंग अवे, अगर ये मूविंग अवे भी है तो कोई दिक्कत नहीं। आप इसको देखते कहाँ पे हैं, आप ड्यू पॉइंट टेम्परेचर को यहाँ पे देखते हैं, इस पॉइंट पे देखते हैं आप ड्यू पॉइंट टेम्परेचर को। यहाँ पे आपके ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लिखा होगा डिग्री सेल्सियस में, इस पॉइंट पे, ठीक है। और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आप यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। कॉन्स्टेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस, रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस जो होती हैं आपकी, जो कर्व लाइंस होती हैं, जो आपका साइक्रोमेट्रिक चार्ट होता है, जो साइक्रोमेट्रिक चार्ट होता है ये ऐसे होता है, इसमें ये जो होता है इसको बोलते हैं सैचुरेशन कर्व। क्या बोलते हैं? सैचुरेशन कर्व। इस कर्व पे आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होती है वो 100% हो जाती है, यानी यहां पे आके आपकी एयर जो होती है सैचुरेट हो जाती है। क्या होती है? एयर सैचुरेट हो जाती है। एट दिस पॉइंट ऑन सैचुरेशन कर्व एयर गेट सैचुरेटेड, ऑन सैचुरेशन कर्व, सैचुरेशन कर्व पे आपकी जो एयर होती है वो एयर इज 100% सैचुरेटेड, ओके, 100% सैचुरेट हो जाती है आपकी, ओके, सैचुरेशन कर्व पे। अब समझने वाली बात ये है कि जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस होती हैं, थैंक यू सुष्मिता, थैंक यू माय डियर। सो सैचुरेशन कर्व जो होता है वो कैसे लाइंस होती हैं? ये आपकी पैरेलल लाइंस होती हैं, जो सैचुरेशन कर्व होता है इससे जो पैरेलल लाइंस होती हैं इस तरीके से, उनको बोलते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस। रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहां पे इंक्रीज करेगा? अगर आप इस डायरेक्शन में जाएंगे तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी इंक्रीज करेगी, ठीक है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहां पे इंक्रीज करेगी? इस डायरेक्शन में जाओगे तो इंक्रीज करेगी, अगर इस डायरेक्शन में जाओगे आप तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी डिक्रीज करेगी, ठीक है। तो ये आपकी लाइंस होती हैं, रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस होती हैं। इसके बाद बात करते हैं इंथैल्पी की लाइंस, या फिर कह सकते हैं स्पेसिफिक इंथैल्पी की लाइंस, स्पेसिफिक वॉल्यूम की लाइंस एंड वेट बल्ब टेम्परेचर की लाइंस। ये कौन सी लाइंस होती हैं? ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइंस होती हैं। देखिए स्पेसिफिक वॉल्यूम की लाइंस में तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है आपको, क्योंकि स्पेसिफिक वॉल्यूम की लाइंस जो होती हैं वो आपकी इंक्लाइंड लाइंस होती हैं, तीनों ही इंक्लाइंड लाइंस होती हैं, लेकिन जो स्पेसिफिक वॉल्यूम की लाइंस होती हैं उनका इंक्लिनेशन काफी ज्यादा होता है, ऐसा इंक्लिनेशन होता है इनका, इस तरह का इंक्लिनेशन होता है काफी ज्यादा, हाईएस्ट इंक्लिनेशन, ये आपकी स्पेसिफिक वॉल्यूम की लाइंस हो गई। लेकिन जो आपकी इंथैल्पी और स्पेसिफिक इंथैल्पी और वेट बल्ब टेम्परेचर की लाइंस होती हैं, दे आर ऑल्सो इंक्लाइन लाइन्स, बट डिफरेंस इज, इनमें डिफरेंस क्या होता है कि जो आपकी ये लाइन्स होती हैं इनका इंक्लिनेशन थोड़ा सा कम होता है, ऐसी होती हैं लाइन्स, थोड़ा सा कम इंक्लिनेशन होता है इस तरीके से। ये जो आपकी लाइन्स होती हैं जिनका इंक्लिनेशन थोड़ा सा कम होता है और दोनों का सेम डिग्री ऑफ इंक्लिनेशन होता है, ये होती हैं कॉन्स्टेंट इंथैल्पी एंड कॉन्स्टेंट वेट बल्ब टेम्परेचर लाइन्स। दोनों को ही हम सेम लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। जो कॉन्स्टेंट इंथैल्पी लाइन्स होती हैं और कॉन्स्टेंट वेट बल्ब टेम्परेचर लाइन्स होती हैं, दोनों सेम इंक्लिनेशन से रिप्रेजेंट करी जाती हैं, उनका इंक्लिनेशन सेम होता है। स्पेसिफिक वॉल्यूम का तो सबसे ज्यादा इंक्लिनेशन होता है, इंक्लाइंड लाइंस होती हैं, जो बहुत ही ज्यादा हाई इंक्लिनेशन होता है, लेकिन जो स्पेसिफिक इंथैल्पी लाइंस होती हैं और वेट बल्ब टेम्परेचर लाइंस होती हैं, इनका सबसे इनका इंक्लिनेशन इक्वल होता है, ठीक है, दे आर शोन बाय सेम लाइंस, ठीक है। तो इसमें इंपॉर्टेंट लाइंस क्या होती है? हाईएस्ट इंक्लिनेशन लाइंस होती है स्पेसिफिक वॉल्यूम। इंथैल्पी लाइंस जो होती हैं वो आउटसाइड साइक्रोमेटिक चार्ट शो करी जाती हैं जनरली, और इंथैल्पी लाइंस जो होती हैं स्पेसिफिक इंथैल्पी लाइंस यूनिफॉर्मली स्पेस्ड होती हैं, वेट बल्ब टेम्परेचर लाइंस आर नॉट यूनिफॉर्मली स्पेस्ड, ठीक है। अब हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट प्रोसेस की जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है सेंसिबल हीटिंग, सेंसिबल कूलिंग, ह्यूमिडिफिकेशन, डिह्यूमिडिफिकेशन और कुछ अदर प्रोसेस।
सेंसिबल हीटिंग क्या होता है? आपने पढ़ा होगा कि सेंसिबल हीटिंग, सेंसिबल हीटिंग, हीट एक अलग चीज होती है, लेटेंट हीट अलग चीज होती है। सेंसिबल हीट एक ऐसी हीट होती है जो टेम्परेचर डिफरेंस होने पे हम जो हीट ट्रांसफर करते हैं उसे सेंसिबल हीट कहते हैं, और जो फेज चेंज के लिए हमें हीट चाहिए होती है उसे लेटेंट हीट कहते हैं। ठीक है, तो सेंसिबल हीटिंग का मतलब होता है कि अगर हमको ड्राई बल्ब टेम्परेचर इंक्रीज करना हो कॉन्स्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी पे तो उसे बोलेंगे सेंसिबल हीटिंग। तो सेंसिबल हीटिंग प्रोसेस को कैसे शो करते हैं? हेमंत, दैट स्पेसिफिक वॉल्यूम लाइंस जो होती हैं उनका हाई इंक्लिनेशन होता है, या फिर इनकी दे हैव मोर स्टीप, ये बहुत ही इनका इंक्लिनेशन जो होता है हॉरिजॉन्टल से काफी ज्यादा होता है, हाईएस्ट इंक्लिनेशन होता है स्पेसिफिक वॉल्यूम लाइंस का। ओके, और जो स्पेसिफिक इंथैल्पी होती है वेट बल्ब टेम्परेचर, वो सेम इंक्लिनेशन से शो करी जाती है, इवन सेम लाइन से शो करी जाती है। ठीक है, सेंसिबल हीटिंग क्या होता है? सेंसिबल हीटिंग में आप ड्राई बल्ब टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। ड्राई बल्ब टेम्परेचर कहाँ पे होता है? यहाँ पे होता है। तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर को मैं इंक्रीज करूंगा, इसको मैं इंक्रीज करूंगा, है ना, और कैसे कर रहा हूं? कॉन्स्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी पे। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी मेरी कॉन्स्टेंट होगी, और ये क्योंकि कांस्टेंट ड्यू पॉइंट टेम्परेचर की भी लाइन होती है तो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर भी मेरा कांस्टेंट होगा जब मैं स्पेसिफिक सेंसिबल हीटिंग करूंगा। सेंसिबल हीटिंग में आपके बाकी पैरामीटर्स आपके क्या होते हैं? इंक्रीज होते हैं। रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है? रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होती है वो आपकी कम हो जाती है जब आप सेंसिबल हीटिंग करते हैं, यानी जब हम किसी एयर को हीट करेंगे तो उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम हो जाती है। ये चीज क्लियर हो रही है आप सभी को? जब सेंसिबल हीटिंग करते हैं तो आपकी ड्राई बल्ब टेम्परेचर बढ़ता है और रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम हो जाती है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाता है और बाकी पैरामीटर्स इंक्रीज हो जाते हैं। ठीक है, सेंसिबल कूलिंग जब करते हैं, सेंसिबल कूलिंग का मतलब हम ड्राई बल्ब टेम्परेचर को डिक्रीज करते हैं कॉन्स्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी पे, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कॉन्स्टेंट रहेगी और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर भी आपका कॉन्स्टेंट रहेगा, यानी ये दोनों पैरामीटर को कॉन्स्टेंट रखते हुए हम ड्राई बल्ब टेम्परेचर को कम करने की कोशिश करते हैं, उसी को हम बोलते हैं, दैट इज दैट दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज सेंसिबल कूलिंग। ओके, जब सेंसिबल कूलिंग प्रोसेस करते हैं तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है। जब हम कूलिंग करते हैं तो एयर की रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज कर जाती है और बाकी पैरामीटर्स आपके डिक्रीज कर जाते हैं। तो बाकी पैरामीटर्स आपके डिक्रीज करेंगे, सिर्फ आपका ड्राई, ये दोनों कॉन्स्टेंट होंगे और रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज करती है। ये आपको इफेक्ट भी पता होना चाहिए कि सेंसिबल हीटिंग में क्या होता है, सेंसिबल कूलिंग में क्या होता है, ये इफेक्ट भी आपको पता होने चाहिए। अब हम बात करेंगे ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस की। कैसे कि नाम सजेस्ट करता है ह्यूमिडिफिकेशन, ह्यूमिडिफिकेशन का मतलब ह्यूमिडिटी को बढ़ाना, इंक्रीज करना ह्यूमिडिटी को। तो ह्यूमिडिफिकेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम क्या करते हैं, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी को इंक्रीज करते हैं कॉन्स्टेंट ड्राई बल्ब टेम्परेचर। ड्राई बल्ब टेम्परेचर को कॉन्स्टेंट रखते हुए अगर हम मॉइस्चर को इंक्रीज कर रहे हैं, यानी कि स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी को इंक्रीज करते हैं, तो उसे हम ह्यूमिडिफिकेशन बोलते हैं। यानी ये आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होती है, तो यहां पे आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ड्राई बल्ब टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हुए आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी जो होगी, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपकी इंक्रीज होगी। एक्सप्लेनेशन? ओके ओके माय डियर, सो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपकी इंक्रीज होगी, ड्राई बल्ब टेम्परेचर आपका कांस्टेंट होगा, बाकी सारे पैरामीटर्स आपके इंक्रीज होते हैं, सभी पैरामीटर्स आपके इंक्रीज होते हैं जब आप ह्यूमिडिफिकेशन करते हैं। आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी बढ़ती है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी इंक्रीज करेगी। या देखिए यहाँ पे रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी जो भी होगी, यहाँ पे आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होगी ज्यादा होगी एज कम्पेयर टू दिस पॉइंट। ठीक है, तो जब आप ह्यूमिडिफिकेशन करते हैं तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी इंक्रीज करती है। एक चीज मुझे क्लियर हो रही है कि ह्यूमिडिफिकेशन करने से और कूलिंग करने से आपकी स्पेसिफिक रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज होती है। ठीक है, क्लियर है। अच्छा, अब बात करते हैं डिह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस की। डिह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस भी कहते हैं इसको, हम आइसोथर्मल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कांस्टेंट टेम्परेचर, इनको हम बोलते हैं आइसोथर्मल डिह्यूमिडिफिकेशन, और इसको बोलते हैं हम आइसोथर्मल ह्यूमिडिफिकेशन भी। क्यों? क्योंकि जब हम ये करते हैं तो उस टाइम पे टेम्परेचर मेरा कांस्टेंट रहता है। कौन सा टेम्परेचर कांस्टेंट होता है? ड्राई बल्ब टेम्परेचर मेरा कांस्टेंट रहता है। यहां पे भी देखिए ड्राई बल्ब टेम्परेचर मेरा कांस्टेंट रहता है। ठीक है, तो डिह्यूमिडिफिकेशन का मतलब होता है मॉइस्चर को रिमूव करना,
जब हम मॉइस्चर को या स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी को क्या करते हैं, कम करते हैं, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी को डिक्रीज करते हैं, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी को डिक्रीज करते हैं और कॉन्स्टेंट ड्राइवल टेम्परेचर पे, तो इसको बोलते हैं डिह्यूमिडिफिकेशन। जब हम ऐसा करते हैं तो सारे पैरामीटर्स आपके रिड्यूस हो जाते हैं, ऑल द पैरामीटर्स गेट रिड्यूस, सभी पैरामीटर्स डिक्रीज कर जाते हैं एक्सेप्ट ड्राइवल टेम्परेचर। ड्राइवल टेम्परेचर कॉन्स्टेंट होता है लेकिन सारे पैरामीटर डिक्रीज हो जाते हैं। यहां पर देखिए ह्यूमिडिफिकेशन में सारे पैरामीटर्स आपके इंक्रीज हो जाते हैं और ड्राइवल टेम्परेचर कॉन्स्टेंट होता है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, प्रोसेस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेट्स मूव ऑन टू फर्दर। अब हम बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट चीज पे, जो कि है अगर हमें सारे प्रोसेस को कंबाइन करके एक प्रोसेस बना दें, मतलब ये है आपका सेंसिबल हीटिंग, ये है सेंसिबल हीटिंग साइक्रोमेटिक चार्ट पे, यह है सेंसिबल हीटिंग, यह है सेंसिबल कूलिंग, यह है आपका ह्यूमिडिफिकेशन, सॉरी डिह्यूमिडिफिकेशन, और यह है आपका ह्यूमिडिफिकेशन। ये आपने चार प्रोसेस अभी तक पढ़े हैं, एक ही चार्ट पे अगर हमें देखना तो इस तरीके से होते हैं। अगर मैं इस रीजन में, जैसे आप जानते हैं कि नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट आपकी चार एक्सिस होती है ना, जैसे आपने पढ़ेगी ये आपका नॉर्थ है तो ये आपका साउथ हो गया, ये नॉर्थ हो गया, ये आपका ईस्ट हो गया, ये आपका वेस्ट हो गया, तो फिर ये क्या होगा आपका नॉर्थ ईस्ट हो गया, ये क्या हो गया आपका नॉर्थ वेस्ट हो गया, सॉरी साउथ वेस्ट हो गया, ये आपका क्या हो गया नॉर्थ वेस्ट हो गया, ठीक है, ये आपका क्या हो गया साउथ ईस्ट हो गया। ये तो होता है, जैसे आपकी एक्सिस हम इस तरीके से फाइंड कर सकते हैं उस तरीके से ये प्रोसेस क्या हो जाएगा, ये आपका सेंसिबल हीटिंग है, ये ह्यूमिडिफिकेशन है, तो ये क्या होगा हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या होगा कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन हो जाएगा। इज इस क्लियर हो रही है सभी को, ये क्या होगा हीटिंग एंड, क्योंकि ये हीटिंग और ह्यूमिडिफिकेशन के बीच में लाई कर रहा है, तो ये क्या होगा हीटिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन हो जाएगा। और ये किसके बीच में लाई कर रहा है ह्यूमिडिफिकेशन और कूलिंग के बीच में, तो ये क्या हो जाएगा कूलिंग एंड कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन हो जाएगा। ये चीज क्लियर हो रही है, आपको याद रखना है ये चीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो मैं इसको हाईलाइट कर देता हूं, सॉरी सॉरी सॉरी। तो इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट पेन से हाईलाइट कर देता हूं। ये आपके जो चार प्रोसेस है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। व्हाट इज हैपनिंग हियर, वन सेकेंड, देयर इज सम प्रॉब्लम विद माय पेन, वन सेकेंड। ये कूलिंग, ठीक है, अब मैं एक मिनट जरा हाइलाइटर को यूज कर रहा हूं। तो ये हो गया कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, ये आपका हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, ठीक है, दिस इज कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन एंड दिस इज हीटिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन। ये आपके चार प्रोसेस हैं जो बने हैं, इन जो चार बेसिक प्रोसेस हैं उनसे बने हैं। अब मैं इन प्रोसेस को जरा एक बार एक्सप्लेन करता हूं आपको एक एक करके जल्दी से, फिर हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आपका साइकोमेट्री यहीं तक है, इसके बाद आपका साइकोमेट्री में कुछ नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज बताता हूं, पहले तो हम बात करते हैं पहले प्रोसेस की, दिस इज, लेट्स टॉक अबाउट दिस प्रोसेस ऑफ, जब हम इस प्रोसेस की बात करते हैं, अगर हम ऐसी कोई लाइन बना रहे हैं जो ऐसे जा रही है, दिस इज कॉल्ड, दिस लाइन शोज हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, इट इज हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, यही तो शो करता है। जब हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन होता है तो क्या होता है उस टाइम पे आपका ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या होगा, ड्राई बल्ब टेम्परेचर आपका इंक्रीज करता है और आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी भी आपकी इंक्रीज करती है, यही तो होता है। तो आप लिखोगे ड्राई बल्ब टेम्परेचर आपका इंक्रीज करेगा, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपकी इंक्रीज करेगी और क्या होगा, व्हाट विल हैपन टू रिलेटिव ह्यूमिडिटी, अगर ठीक से देखें तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी की लाइंस क्या होंगी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपका डिक्रीज करेगा।
ठीक है, तो दिस विल हैपन ड्यूरिंग हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन। अगर हम बात करें, अगर हम बात करते हैं हीटिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन की बात करते हैं, ये दिस इज कॉल्ड एज हीटिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन। हीटिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन की प्रोसेस की बात करते हैं, इसको अगर हम वन मानते हैं, इसको हम टू मानते हैं, तो इस तरीके से देखिए आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या हो रही है, कम हो रही है। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपकी कम हो रही है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर आपका इंक्रीज होता है, ठीक है, ये आपका होता है, दीज आर द इफेक्ट ऑफ हीटिंग एंड ड्यूमिडिफिकेशन। ओके, अब हम बात करते हैं, लेट्स टॉक अबाउट कूलिंग एंड ड्यूमिडिफिकेशन। कूलिंग एंड ड्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस की बात करते हैं, ये आपका रिप्रेजेंट करता है कूलिंग एंड ड्यूमिडिफिकेशन, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं, थ्योरी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, गेट एग्जाम में, फ्रॉम दिस प्रोसेस। तो कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस जब करते हैं, तो देखिए ड्राई बल्ब टेम्परेचर मेरा कम हो जाता है, ठीक है, और क्या हो रहा है बेटा, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी मेरी कम हो जाती है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होगा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी मेरी इंक्रीज हो जाएगी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी मेरी इंक्रीज कर जाएगी, ठीक है। और लास्ट में हम बात करेंगे कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस की। अगर हम कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस की बात करते हैं, ये आपका क्या है, कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन। कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस में आपका क्या होता है, आपका ड्राई बल्ब टेम्परेचर रिड्यूस हो जाता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी इंक्रीज हो जाती है, और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी भी आपकी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो मैं आपको जो अभी जो बनाया है इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चीज, ठीक है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, ठीक है। ये क्वेश्चन इससे एग्जाम में 100% पूछा जा सकता है कि इफेक्ट क्या होते हैं, व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ दिस प्रोसेस। तो ये इफेक्ट है आपके, इसका हीटिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन का ये इफेक्ट होता है, ठीक है, कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन का ये इफेक्ट होता है, हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन का आपका इफेक्ट जो होता है वो ये होता है, एंड कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन का इफेक्ट आपका ये होता है, ठीक है। तो मैंने आपको एरो करके और हाईलाइट करके बता दिया है, अब आपको याद रखना है ये चीज, आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं इस चीज को, तो ये आप याद रखिएगा प्लीज, ठीक है। इज इट क्लियर टू एवरीवन, प्लीज टेल मी, इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू। तो हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो हम विंटर में, यानी सर्दियों में, सर्दियां अभी चल रही है, विंटर चल रहा है कई एरियाज में, आप जानते हैं, तो विंटर में क्या होता है, सर्दियों में आपको हॉट एयर चाहिए होती है, तो ये आपको, इसको हम बोलते हैं विंटर में हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन को विंटर एयर कंडीशनिंग भी बोलते हैं, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज विंटर एयर कंडीशनिंग। विंटर एयर कंडीशनिंग हम बोलते हैं किसको, हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, यानी कि एयर कंडीशनिंग इन विंटर। विंटर में हमको क्या चाहिए होता है, हमको चाहिए होती है वार्म एयर और थोड़ी सी ह्यूमिडिटी चाहिए होती है, क्योंकि बहुत ही ड्राई एयर हो जाती है आपकी, ठीक है, तो ये विंटर एयर कंडीशनिंग होता है। ये क्या होता है, इसको हम बोलते हैं समर एयर कंडीशनिंग, ये होता है समर एयर कंडीशनिंग। लेकिन समर एयर कंडीशनिंग दो तरह की होती है, एक होती है एसी में, एक होती है कूलर में। तो ये होता है एसी में और ये हो गया आपका समर एयर कंडीशनिंग कूलर के अंदर। ऐसा नहीं कि सर्दी मतलब गर्मियों में हम लोग एसी यूज करते हैं, कई जगह कूलर्स भी यूज करते हैं, तो ये हम कूलर्स में यूज करते हैं, ठीक है। ये होता है हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, इसको हम बोलते हैं केमिकल डिह्यूमिडिफिकेशन। ये आपके इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है, यानी केमिकली अगर हमको एयर के अंदर से मॉइस्चर को रिमूव करना होता है, तो वहां पे इंडस्ट्रीज वगैरह में यूज करते हैं इस प्रोसेस को, हम फूड इंडस्ट्रीज वगैरह में यूज करते हैं, ठीक है। आपके जो फूड प्रोडक्ट्स वगैरह होते हैं, केमिकल इंडस्ट्रीज होती हैं, वहां पे हमको अगर मॉइस्चर को हटाना होता है एयर के अंदर से और हीटिंग भी करनी होती है आपके फूड आइटम्स वगैरह को, तो उसके लिए हम ये प्रोसेस यूज करते हैं, ये आपके फूड इंडस्ट्रीज वगैरह में यूज करे जाते हैं प्रोसेस, ठीक है, क्लियर है सभी को। तो ये आपके प्रोसेस होते हैं। तो चलिए इंडिविजुअली मैं आपको एक और चीज बताता हूँ, एपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर क्या होता है। जो आपके एसी होती है, आपने देखा होगा, एक चीज सभी ने नोटिस किया होगा, जो एसी एपरेटस ड्यू पॉइंट क्या होता है, आपकी जो एसी होती है उस एसी से कभी कभी कुछ लिक्विड जो होता है वो गिरने लग जाता है, देखा होगा आपने, खासकर आपके जो स्प्लिट एसी होती है वहां से समटाइम्स बहुत कूलिंग होती है, तो आपके
देयर इज सम ड्रेन पाइप इज गिवन, और वहां से एक लिक्विड जो होता है ड्रेन करने लग जाता है, कंडेंसेट ठंडा ठंडा पानी गिरता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि एसी की जो कूलिंग कॉइल होती है, जब वो एक टेम्परेचर पे पहुंचती है, किस टेम्परेचर पे? इस टेम्परेचर पे, एपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर पे पहुंचती है, यानी जो कूलिंग और ह्यूमिडिफिकेशन डिह्यूमिडिफिकेशन की जो लाइन होती है, जब वो इस पॉइंट को टच करती है, इसको बोलते हैं एपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। उस टाइम पे जो आपकी जो एयर होती है, एयर इन कॉन्टैक्ट विद कूलिंग कॉइल, जो कूलिंग कॉइल के कॉन्टैक्ट में जो एयर होती है इज 100% सैचुरेटेड। जब वो 100% सैचुरेट हो जाती है तो उससे जो मॉइस्चर होता है वो कंडेंस होना स्टार्ट कर देता है। क्या होता है? मॉइस्चर स्टार्ट टू कंडेंस। तो वो जो मॉइस्चर होता है वो कंडेंस होना स्टार्ट कर देता है, और उस पॉइंट पे जो टेम्परेचर होता है उसको बोलते हैं एपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। एट दैट पॉइंट तो आपके जो एसी जो होती है उससे उस पानी जो होता है वो ड्रिप करने लग जाता है, स्टार्ट टू ड्रिप फ्रॉम द एसी, ठीक है। और ये प्रोसेस आप ज्यादातर देखेंगे जो आपके जो विंडो एसी होती है उसमें तो पानी नीचे गिरता है, आपको पूरा बाहर लगा होता है, लेकिन जो स्प्लिट एसी होते हैं उसमें एक ड्रेन पाइप गिवन होता है जो आपके इस कंडेंसेट को एक बकेट में आप स्टोर कर सकते हैं, और उस ठंडे पानी को आप यूज कर सकते हैं, कूलर में डाल सकते हैं अपने, जिससे कि आपको ठंडी हवा मिल जाएगी कूलर से, तो आप उसको यूज कर सकते हैं। ड्रिंकिंग के लिए यूज नहीं कर सकते, लेकिन हाँ उसको कूलर में यूज कर सकते हैं, ठीक है। इज इट क्लियर टू एवरीवन? तो जब कूलिंग और ड्यूमिडिफिकेशन लाइन को इस पॉइंट पे टच करती है तो उस पॉइंट को बोलते हैं एपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, और उस पॉइंट पे आपकी कूलिंग कॉइल के कॉन्टैक्ट में जो मॉइस्चर होती है वो कंडेंस होना स्टार्ट कर देती है, एंड दैट इज कॉल्ड एपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। अब हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट चीज की, जो कि है एडियाबेटिक ह्यूमिडिफिकेशन और सैचुरेशन इसको हम एडियाबेटिक ह्यूमिडिफिकेशन भी बोलते हैं, इसको हम एडियाबेटिक सैचुरेशन भी बोलते हैं, एडियाबेटिक सैचुरेशन भी बोलते हैं। अच्छा, अब इसको मैं बता देता हूं ये चीज क्या होती है। इसको यहां से ये चीज वर्ड हटा दो, केमिकल, ठीक है। तो यहां पे देखोगे एक प्रोसेस शो करा जा रहा है ए और एक प्रोसेस शो किया जा रहा है बी। ये जो आपकी लाइन होती है क्या होती है? कॉन्स्टेंट इंथेल्पी की लाइन होती है, और ये सेम लाइन आपकी कॉन्स्टेंट इंथेल्पी की भी है और कॉन्स्टेंट वेट बल्ब टेम्परेचर की भी लाइन होती है। अगर हम इस लाइन के अबाउट कॉन्स्टेंट इंथेल्पी की लाइन जो होती है, कॉन्स्टेंट इंथेल्पी का मतलब क्या होता है? इंथेल्पी कॉन्स्टेंट का मतलब क्या होता है? कॉन्स्टेंट प्रेशर पे जब हीट ट्रांसफर होता है तो वो हीट ट्रांसफर किसके इक्वल होता है? चेंज इन इंथेल्पी के इक्वल होता है। अगर इंथेल्पी कॉन्स्टेंट, इसका मतलब क्या है? हीट ट्रांसफर यहां पर जीरो हो रहा है, तो इसको बोलते हैं हम एडियाबेटिक। क्या बोलते हैं? एडियाबेटिक। और इसको बोलते हैं ह्यूमिडिफिकेशन। ह्यूमिडिफिकेशन का मतलब हम क्या कर रहे हैं? मॉइस्चर को ऐड कर रहे हैं ना, हम ह्यूमिडिटी को बढ़ा रहे हैं। एडियाबेटिक मतलब कांस्टेंट इंथेल्पी के लाइन के अबाउट, कांस्टेंट इंथेल्पी के लाइन के अबाउट हम मॉइस्चर को इंक्रीज करते हैं, इसको एडियाबेटिक ह्यूमिडिफिकेशन बोलते हैं। साथ ही में इसको हम एडियाबेटिक सैचुरेशन भी बोलते हैं, इसको, इस वाली चीज को, इसको हम एडियाबेटिक सैचुरेशन बोलते हैं। इसको नहीं बोलते बेटा, जो हम इस, अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो इसको हम एडियाबेटिक सैचुरेशन नहीं बोलेंगे, इसको हम एडियाबेटिक सैचुरेशन नहीं बोलेंगे। नो, इट इज नॉट एडियाबेटिक सैचुरेशन। एडियाबेटिक सैचुरेशन ये होगा, इसको बोलेंगे एडियाबेटिक सैचुरेशन, यानी कि एडियाबेटिकली कांस्टेंट एंथैल्पी के लाइन के अबाउट हम सैचुरेशन कर्व को टच कर रहे हैं, इस तरफ जा रहे हैं, तो वो हो गया एडियाबेटिक सैचुरेशन, ठीक है बेटा। और इसी चीज को हम बोलते हैं कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन। ये प्रोसेस आपका होता है कहां पे? ये याद रख लीजिए, एडियाबेटिक ह्यूमिडिफिकेशन, एडियाबेटिक सैचुरेशन और कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, ये तीनों एक ही चीज होते हैं, ठीक है। इसमें कोई कंफ्यूजन आप लोग मत रखिएगा, दी ऑल आर सेम थिंग, दीज आर ऑल सेम थिंग। ये प्रोसेस आपका होता है, इसको बोलते हैं इवेपरेटिव कूलिंग। जो इवेपरेटिव कूलिंग का प्रोसेस होता है, जो कहां कहां होता है आपके डेजर्ट कूलर के अंदर होता है, डेजर्ट कूलर के अंदर होता है इवेपरेटिव कूलिंग। आपने पढ़ा होगा इस कूलिंग के बारे में, इवेपरेटिव कूलिंग डेजर्ट कूलर में, कूलिंग टावर में होता है, ठीक है। और इससे जो मिनिमम टेम्परेचर आपका पहुंचता है, जो टेम्परेचर पहुंचता है, जो मिनिमम टेम्परेचर पहुंचता है वो क्या होता है? मिनिमम टेम्परेचर अप टू विच कूलिंग कैन बी डन, वो क्या होगा? अब ऑब्वियसली अगर इस लाइन के अबाउट में कूलिंग करूंगा तो कहां पहुंच जाऊंगा? वेट बल्ब टेम्परेचर की तरफ पहुंचूंगा। तो मिनिमम टेम्परेचर क्या होगा? इस
वेट बल्ब टेम्परेचर WBT होगा वो, मिनिमम टेम्परेचर क्या होगा आपका, अगर हम कॉन्स्टेंट इंथैल्पी के लाइन के अबाउट सेचुरेशन की तरफ जाएंगे तो हम कहां पहुंचेंगे, वेट बल्ब टेम्परेचर की तरफ पहुंचेंगे, है कि नहीं। और अगर हम इस लाइन के अबाउट अगर हम इस तरफ ऐसे जाएंगे, कोई भी प्रोसेस ऐसे करेंगे, तो हम पहुंचेंगे ड्यू पॉइंट टेम्परेचर की तरफ, ठीक है। अगर हम कांस्टेंट प्रेशर की तरफ, यानी कांस्टेंट ये प्रेशर की लाइन होती है, प्रेशर कांस्टेंट होता है, यहाँ पे आपकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या होती है 0.622 ऑफ पीवी ओवर पी माइनस पीवी, यहाँ पे जो प्रेशर होता है वो कांस्टेंट रहता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कांस्टेंट रखा जाता है। तो कांस्टेंट प्रेशर पे अगर हम यहाँ पहुंचते हैं तो पहुंचेंगे ड्यू पॉइंट टेम्परेचर पे, और अगर हम कांस्टेंट एंथैल्पी पे यहाँ पहुंचते हैं सेचुरेशन कर पे, तो पहुंचेंगे वेट बल्ब टेम्परेचर पे। ये चीज क्लियर हो रही है सभी को? तो एडियाबेटिक ह्यूमिडिफिकेशन या एडियाबेटिक सेचुरेशन या कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, इसको हम इवेपोरेटिव कूलिंग भी बोलते हैं, ठीक है। ये चीज क्लियर हो रही है सभी को? दूसरी चीज एडियाबेटिक और केमिकल डिह्यूमिडिफिकेशन, इसमें क्या करते हैं, हम कुछ केमिकल्स यूज करते हैं, जैसे सिलिका जेल्स, एल्यूमिना, ऐसे केमिकल को यूज करते हैं मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कराने के लिए। मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने के लिए अगर हम कुछ केमिकल का इस्तेमाल करते हैं, उसे बोलेंगे केमिकल डिह्यूमिडिफिकेशन। और ये प्रोसेस कैसे होता है, कॉन्स्टेंट एंथैल्पी की तरफ ही होता है, इस लाइन के अबाउट होता है, लेकिन ये अपोजिट डायरेक्शन में होता है, इस डायरेक्शन में होता है कॉन्स्टेंट एंथैल्पी लाइन के, ठीक है। तो इसको हम एडियाबेटिक सेचुरेशन नहीं बोलेंगे, इसको सिर्फ एडियाबेटिक डिह्यूमिडिफिकेशन बोलेंगे, ओके। एडियाबेटिक सेचुरेशन क्या होगा बेटा, ये होगा एडियाबेटिक सेचुरेशन, ओके। तो ये आपका डिफरेंस होता है, इसको हम एडियाबेटिक ह्यूमिडिफिकेशन कहते हैं, इसको एडियाबेटिक सेचुरेशन कहते हैं, इसको कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन कहते हैं। ये हम इवेपोरेटिव कूलिंग, डेजर्ट कूलर, कूलिंग टावर में यूज करते हैं। मिनिमम टेम्परेचर जो हम पहुंचते हैं उसे हम वेट बल्ब टेम्परेचर कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। थ्योरी क्वेश्चन अगर आपके आएंगे तो यही इसी टॉपिक से आ सकते हैं आपके, ये जो प्रोसेस है इन्हीं से आपके थ्योरी क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। गेट एग्जाम में थ्योरी क्वेश्चन भी आ सकते हैं जो साइक्रोमेट्री से, तो इन्हीं सारे प्रोसेस से आएंगे, ओके। चलिए अब हम बात करते हैं बाईपास फैक्टर की, जल्दी से थ्योरी को कंप्लीट करते हैं। बाईपास फैक्टर क्या होता है, बाईपास फैक्टर बेसिकली क्या होता है, वो एयर, देखिए हम एसी के बारे में तो आपको बता ही हुआ, लेकिन आप जानते हैं जो आपकी कार होती है, जो आपकी बसेस होती हैं, जो एसी बसेस होती है, वहां पे सिर्फ कूलिंग नहीं होती, वहां पे हम कूलिंग के साथ साथ हीटिंग भी करते हैं, ठीक है। तो एक वर्ड होता है, इसको बोलते हैं HVAC, ये आपने कई जगह देखा होगा, HVAC आपका डिपार्टमेंट भी होता है, जो आपके आप जब हायर स्टडीज के लिए जाएंगे तो आपके उसमें HVAC का डिपार्टमेंट भी होता है, इसको बोलते हैं हीटिंग वेंटिलेशन, और वैकेंसीज भी आती हैं आपकी इसमें HVAC में, हीटिंग वेंटिलेशन एंड एयर कंडीशनिंग। इसमें हम हीटिंग करते हैं, वेंटिलेशन करते हैं एंड एयर कंडीशनिंग करते हैं, तीनों चीजें पढ़ते हैं। देखो वेंटिलेशन का मतलब क्या होता है, जब हम कहते हैं वेंटिलेशन, जैसे आपकी हवा है, आपके घर में जो हवा है, जब कहते हैं कि बहुत ही ज्यादा सफोकेशन होता है तो कहते हैं कि विंडोज को खोल दो, राइट, थोड़ा वेंटिलेशन कर दो। वेंटिलेशन का मतलब होता है कि अपने घर के अंदर फ्रेश एयर को लेना, उसे बोलते हैं वेंटिलेशन, ठीक है। तो आपके एसी के अंदर भी अगर हम फ्रेश एयर को ले रहे हैं तो उसे बोलेंगे वेंटिलेशन, ओके। एयर कंडीशनिंग तो आप जानते ही हैं क्या होता है, कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन। हीटिंग मतलब, हीटिंग का मतलब होता है बेटा कि जैसे आपके गाड़ियों में जब सर्दियां आ जाती हैं तो ब्लोवर का इस्तेमाल करते हैं, है ना। इवन आपके घर के अंदर भी जब ब्लोवर वगैरह का यूज करते हैं तो उसमें क्या होता है, ब्लोवर में एक हीटिंग क्वाइल होती है, एक क्या होती है, हीटिंग क्वाइल होती है। उस हीटिंग क्वाइल से जब आपकी ठंडी हवा पास करती है तो वो ठंडी हवा गर्म हो जाती है, इट बिकम्स वार्म, और फिर वो गर्म हवा आपके रूम के अंदर सर्कुलेट कर दी जाती है, ठीक है, ब्लोवर के थ्रू। तो इसी को बोलते हैं हीटिंग क्वाइल। वो हीटिंग क्वाइल के अंदर एक हीटर लगा होता है जो हीटिंग क्वाइल को गर्म करता है, हीट करता रहता है, और जब ठंडी हवा उस हीटिंग क्वाइल से पास करती है तो गर्म होकर आपके रूम के अंदर ब्लो कर दी जाती है। उसी तरीके से एसी के अंदर क्या लगा होता है, कूलिंग क्वाइल लगी होती है। वैसे एसी के अंदर बता देता हूँ, कूलिंग क्वाइल के साथ साथ एक हीटिंग क्वाइल भी यूज करते हैं जिससे आपके टेम्परेचर को कंट्रोल किया जा सके। आप देखते हो ना कि आपके एसी के अंदर टेम्परेचर होता है ना 16 डिग्री, 18 डिग्री, 20 डिग्री, 22 डिग्री, कैसे हो पाता है वो, क्योंकि वहां पे हम दोनों टेम्परेचर यूज करते हैं, हीटिंग और कूलिंग दोनों तरह की क्वाइल होती है। कभी कभी आपका टेम्परेचर बहुत ठंडा हो जाता है तो आपका वो हीटिंग क्वाइल जो होता है उस टेम्परेचर को मेंटेन करता है, ठीक है, जो टेम्परेचर आपको मेंटेन करना होता है, ठीक है। तो हीटिंग क्वाइल जो, देखो बाईपास फैक्टर का मतलब क्या होता है, बाईपास का मतलब होता है जैसे आपके
आप जब एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हो, कभी हाईवे वगैरह पर ट्रेवल करते हो, देखते हो कि आप शहर के अंदर जब हम क्राउड को बचाने की कोशिश करते हैं तो हम क्या करते हैं, हाईवे ले लेते हैं, बाईपास ले लेते हैं। तो बाईपास का मतलब होता है कि जब आप बेसिकली आप एक शहर को क्रॉस भी करना चाहते हो लेकिन आप भीड़ में नहीं फंसना चाहते हो, आप सिटी के अंदर से नहीं जाना चाहते, तो आप बाईपास ले लेते हैं, है ना। तो बाईपास का वही मतलब हो गया कि जब मुझे जो एयर है उस एयर को इसके थ्रू भी होके जाना है और इसको टच भी नहीं करना है, मतलब इसको इसके यहां से जाना भी है इधर लेकिन बिना टच किए जाना है, तो उसी को बोलते हैं बाईपास है। बाईपास का मतलब होता है कितनी एयर आपके कॉयल से चली गई बिना उसको टच किए, दैट इज कॉल्ड बाईपास एयर। ओके, इसका जस्ट उल्टा होता है कॉन्टैक्ट फैक्टर। बाईपास फैक्टर का जस्ट उल्टा कॉन्टैक्ट फैक्टर होता है, अपोजिट ऑफ बाईपास फैक्टर इज कॉन्टैक्ट फैक्टर या कॉयल एफिशिएंसी। अपोजिट ऑफ बाईपास फैक्टर इज कॉन्टैक्ट फैक्टर और कॉयल एफिशिएंसी। ये क्या होता बेटा, ये बताता है कि आपकी कॉयल कितनी एफिशिएंट है, कितनी एफिशिएंटली आपकी कॉयल किसी भी एयर को गर्म या ठंडा कर रही है, या कितनी परसेंट एयर आपकी कॉयल से कॉन्टैक्ट होके जा रही है, इसको बोलेंगे कॉन्टैक्ट फैक्टर। तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, ठीक है। बाईपास फैक्टर बताता है कितनी एयर आपके कॉयल से बिना टच किए निकल गई, और कॉन्टैक्ट फैक्टर बताता है कितनी एयर कॉयल से टच करके गई है, ठीक है। ये चीज क्लियर हो रही है। अच्छा, तो अगर हम हीटिंग कॉयल की बात करें, मान लीजिए जो एयर है उसका टेम्परेचर T1 है, कोई एयर आ रही है इस हीटिंग कॉयल से, हीटिंग कॉयल का टेम्परेचर क्या होगा, बहुत ही गर्म होगा, इसको मान लो T3 है, और जो एयर बाहर निकल रही है उसका टेम्परेचर T2 है मान लीजिए, ठीक है। ऑब्वियसली हीटिंग कॉइल को कहाँ पे यूज करेंगे, सर्दियों में यूज करेंगे, विंटर में यूज करेंगे, जब एयर आपकी ठंडी है, तो इसका टेम्परेचर क्या होगा, सबसे कम होगा, है कि नहीं। और सबसे ज्यादा किसका टेम्परेचर होगा, कॉइल का टेम्परेचर होगा, तो यानी T3 जो होगा वो तो सबसे ज्यादा टेम्परेचर होगा T2 से, और T1 सबसे कम होगा। तो इस केस में इसका जो बाईपास फैक्टर होगा, आई होप आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है तो मैं यहां लिख देता हूं, जो इसका बाईपास फैक्टर का फॉर्मूला होता है हीटिंग कॉइल का, वो क्या होगा, T3 - T2 डिवाइड बाय T3 - T1। T3 यहाँ पे किसका टेम्परेचर है, आपके क्वाइल का टेम्परेचर है, जो क्वाइल है उसका टेम्परेचर आपका T3 है, T2 जो टेम्परेचर है एयर का जो यहां से निकल रही है क्वाइल से, और T1 क्या है, जो एयर एंटर कर रही है हीटिंग क्वाइल से, ठीक है। तो ये बाईपास फैक्टर होता है हीटिंग क्वाइल का, और सिमिलरली जो आपकी एफिशिएंसी होती है वो क्या होगी, कॉन्टैक्ट फैक्टर क्या होगा, 1 - बाईपास फैक्टर होगा। 1 - बाईपास फैक्टर जो होता है वो एफिशिएंसी होती है या कॉन्टैक्ट फैक्टर होता है, कॉन्टैक्ट फैक्टर या कॉइल एफिशिएंसी जो होती है, दैट इज इक्वल टू 1 - बाईपास फैक्टर। ओके, उसी तरीके से कूलिंग कॉइल है, मान लीजिए ठंडी कॉइल है, मतलब जो एयर को ठंडा कर रही है, एयर आ रही है आपकी, गर्म है एयर आ रही है, जो एयर आ रही है उसका टेम्परेचर मान लीजिए T1 है, और यहां से जो एयर निकल रही है उसका टेम्परेचर T2 है, और ये है आपकी कॉइल, इसका टेम्परेचर है T3। अब आप जानते हैं क्योंकि ये कूलिंग कॉइल है, तो कूलिंग कॉइल का टेम्परेचर क्या होगा, सबसे कम होगा, क्योंकि इसको क्या करना है, इस एयर को ठंडा करना है, तो इसका मतलब यहाँ पे T1 > T2 और T2 > T3 होगा, सबसे कम टेम्परेचर कॉइल का टेम्परेचर होगा, राइट। तो यहाँ पे जो बाईपास फैक्टर होगा क्या होगा, इट विल बी सिंपली इक्वल टू, आप दिख रहा है ये, नहीं दिख रहा है तो मैं आपको दोबारा लिख देता हूँ, यहाँ पे जो बाईपास फैक्टर होगा कूलिंग कॉइल का, दैट विल बी इक्वल टू T2 - T3 डिवाइड बाय T1 - T3, ये आपका हो जाएगा बाईपास फैक्टर ऑफ कूलिंग कॉयल, ठीक है। और एफिशिएंसी ऑफ द कॉयल क्या होगी, 1 - बाईपास फैक्टर, सेम फॉर्मूला। अगर आपको एफिशिएंसी निकालनी है या कॉन्टैक्ट फैक्टर निकालना है, तो आपको 1 में से 1 - बाईपास फैक्टर कर देना, आपका एफिशिएंसी आ जाएगी, या फिर कॉन्टैक्ट फैक्टर आ जाएगा, ठीक है। इसमें एक और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है कि अगर मान लीजिए मेरे पास मान लीजिए एसी है, बहुत कूलिंग करनी है, या फिर जो आपके बहुत ज्यादा मतलब मान लीजिए एक कॉइल ना यूज करके आप सीरीज ऑफ कॉइल यूज कर रहे हैं, तो हर कॉइल का अपना एक बाईपास फैक्टर होगा, है कि नहीं। तो उस केस में अगर आपके पास मोर देन वन कॉइल्स हैं, एक कॉइल का बाईपास फैक्टर मान लीजिए एक्स है, तो आपके पास मान लीजिए इस तरीके से करते करते एन कॉइल्स हैं आपके पास, कितनी कॉइल्स हैं मान लीजिए एन कॉइल्स हैं आपके पास, ये मान लीजिए एनथ कॉइल है, एन कॉइल्स हैं आपके पास, एन क्वाइल्स हैं आपके पास, और एक क्वाइल का बाईपास फैक्टर आपको पता है एक्स है, तो
फिर एन कॉइल का बाईपास फैक्टर कितना होगा, एक्स पावर एन हो जाएगा। ठीक है, अगर बाईपास फैक्टर ऑफ, अगर बाईपास फैक्टर ऑफ ईच क्वाइल का बाईपास फैक्टर आपको पता है कि एक्स है, तो बाईपास फैक्टर ऑफ वन एन क्वाइल कितना होगा, मान लीजिए एन क्वाइल है आपके पास, तो कितना हो जाएगा, एक्स पावर एन हो जाएगा। ठीक है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। दीज आर सम इम्पोर्टेंट फॉर्मुलाज, इम्पोर्टेंट थ्योरी कंसेप्ट ऑफ साइक्रोमेट्री। लास्ट कंसेप्ट है आपका मिक्सिंग ऑफ एयर स्टीम, ये आपका लास्ट टॉपिक है, इसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे जल्दी से। आफ्टर दिस विल बी सॉल्विंग न्यूमेरिकल्स। सो विद दिस अवर रिविजन इज कम्प्लीटेड माई डियर स्टूडेंट्स। जिन्होंने भी रिविजन नहीं किया था रेफ्रिजरेशन का, आपका रिविजन यहां तक था। अब हम बात करेंगे मिक्सिंग ऑफ एयर स्टीम। बेसिकली मैं आपको बताया था कि जो आपके एसी होते हैं या ब्लोवर्स होते हैं, उसमें ऐसा नहीं होता कि आपकी सिर्फ रूम के अंदर जो हवा होती है उसी को सिर्फ गर्म करते हैं, ठंडे करते रहते हैं, ऐसा नहीं होता। अगर ऐसा होगा तो आपके रूम के अंदर फ्रेश एयर कभी रहेगी नहीं। आप समझ रहे मेरी मतलब? मतलब यह है कि अगर एसी के अंदर, आपके रूम के अंदर जो एयर है उसी को मैं बार बार ठंडा करके रूम को देता रहूंगा, तो उसका क्या मतलब होगा? उसका कोई मतलब ही नहीं है। फिर इसका मतलब आपके एयर के अंदर सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड रहेगा, ऑक्सीजन रहेगा ही नहीं। तो हम क्या करते हैं, कुछ एयर एटमॉस्फेयर से भी लेते हैं, जिसको हम बोलते हैं वेंटिलेशन एयर। वेंटिलेशन का मतलब होता है, वेंटिलेशन एयर का मतलब होता है कि जो एयर, इट इज द फ्रेश एयर फ्रॉम एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर से जो फ्रेश एयर हम लेते हैं उसको हम बोलते हैं वेंटिलेशन एयर। अब देखो, अगर एसी के अंदर हम उसी एयर को जो आपके रूम के अंदर हम ठंडा कर रहे हैं उसको फिर से हम बार बार ठंडा ठंडा कर करके अगर हम आपके रूम को देते रहेंगे, तो आपके रूम के अंदर प्योरिटी नहीं रहेगी। तो प्योरिटी को मेंटेन करने के लिए, आपके रूम के अंदर वेंटिलेशन को मेंटेन करने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ एयर एटमॉस्फेयर से भी लेते हैं, मिक्स कराते हैं उसको रूम के साथ, और फिर दोनों को भेज देते हैं एसी के अंदर ठंडा होने के लिए। आर यू गेटिंग अ पॉइंट? ताकि आपके एसी के अंदर, एसी का काम क्या होता है, आपको सिर्फ ठंडी हवा देने का काम नहीं होता एसी का, एसी का काम होता है ठंडी हवा देना, मॉइस्चर को रिमूव करना और प्योरिटी देना, प्योर एयर देना। ये तीनों काम होते हैं एसी के। तो हम मान लीजिए आपकी फ्रेश एयर है, मान लीजिए फ्रेश एयर है, इसका कुछ मास है m1, दिख रहा है आपको ये m1 मास है, इंथैल्पी है इसकी h1, टेम्परेचर है t1, मान लीजिए ऐसे लिख देता हूं m1 h1, टेम्परेचर है इसका t1 और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है w1। इसी तरीके से ये आपकी रूम एयर है, इन दोनों एयर को मैंने क्या किया, इसका भी मास मान लीजिए m2 है, इंथैल्पी h2 है, टेम्परेचर t2 और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी w2 है। इन दोनों को मैंने क्या किया, मिक्स करा दिया एक जगह, और मिक्स करा के मैं भेज रहा हूं किसके अंदर, क्वाइल के अंदर, यहां पे भेज रहा हूं कूलिंग क्वाइल। मिक्सिंग होने के बाद ये कंडीशन है। आफ्टर मिक्सिंग के बाद मैंने इसको भेज दिया कहां पे, कूलिंग क्वाइल के पास या हीटिंग क्वाइल, जहां पे भेजना इसको भेज दिया। ठीक है, उसके बाद वो जब हम भेजेंगे तो वो ठंडा कर देगा इस मिक्सचर को, फिर ठंडा करके वो आपके रूम के अंदर देगा। ठीक है, तो इन दोनों को मिक्स करके, कुछ फ्रेश एयर बाहर से लेके और कुछ रूम एयर मिक्स करा के फिर एसी के अंदर भेजा जाता है कूलिंग के लिए। ठीक है, ताकि एयर की प्योरिटी भी मेंटेन करते रहे आप, ऐसा नहीं कि सिर्फ उसी रूम की एयर को ठंडा कर करके आपको दिया जा रहा है। ठीक है, उससे आपके रूम की प्योरिटी नहीं मेंटेन होगी। तो इस केस में जो आपकी जो एयर यहां पे होगी उसका मास क्या होगा, m3 होगा। ऑब्वियसली जो m3 होगा, जो इसका मिक्सिंग के बाद जो मास होगा वो क्या होगा, इन दोनों का सम होगा, इट विल बी सम ऑफ दीज टू मासेस। ठीक है, तो m3 क्या होगा, m1 प्लस m2 होगा। और उसी तरीके से हम एनर्जी कंजर्वेशन लगाएंगे यहां पे, m1 h1 प्लस m2 h2। यहां से हम देख सकते हैं जो फाइनल एंथैल्पी आएगी मिक्सिंग के बाद वो क्या होगी, m1 h1 प्लस m2 h2 डिवाइड बाय m1 प्लस m2, ये आपकी आ जाएगी फाइनल एंथैल्पी। ये फाइनल एंथैल्पी है मिक्सिंग के बाद। ठीक है, मिक्सिंग के बाद जो आपकी एंथैल्पी हो रही है वो आपकी ये होगी। अगर आपको फाइनल स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी निकालनी है आफ्टर मिक्सिंग तो क्या होगा, इट विल बी m1 w1 प्लस m2 w2 डिवाइड बाय m3 होना चाहिए, लेकिन ये क्या होगा, m3 क्या है, m1 प्लस m2 है, तो क्या हो जाएगा, m1 प्लस m2। ठीक है, इसी तरह चाहो तो आप टेम्परेचर भी निकाल सकते हो कि आपका मिक्सिंग के बाद टेम्परेचर कितना होगा, m1 t1 प्लस m2 t2
डिवाइड बाय एम वन प्लस एम टू, यहां से टेम्परेचर भी आ जाएगा। तो ये आपके फॉर्मूले होते हैं कि मिक्सिंग होने के बाद फाइनल एंथैल्पी, फाइनल स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, फाइनल टेम्परेचर क्या होगा, आप यहां से निकाल सकते हैं। ठीक है, दीज आर सम इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज फ्रॉम द सब्जेक्ट ऑफ रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग। ठीक है, तो इसी के साथ आपका रिवीजन कंप्लीट होता है, द रिवीजन ऑफ दिस सब्जेक्ट इज कंप्लीटेड। अब हम कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, क्योंकि बिना क्वेश्चन को सॉल्व किए तो प्रैक्टिस नहीं हो सकती, तो वी हैव टू सॉल्व सम क्वेश्चंस आल्सो, वी हैव टू सॉल्व सम न्यूमेरिकल्स एज वेल। सो लेट अस सॉल्व सम न्यूमेरिकल्स ऑन दिस टॉपिक ऑफ रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग, जो हमने अभी तक रिवीजन किया है। दिस इज क्वेश्चन नंबर वन, हरी अप, ये क्वेश्चन नंबर वन है आपका। लेट्स क्विकली सॉल्व सम क्वेश्चंस एंड वाइंड अप द सेशन। अ डोमेस्टिक फूड फ्रीजर मेंटेन्स अ टेम्परेचर ऑफ -15 डिग्री सेल्सियस। The ambient air temperature is 35 degree Celsius. If 1.8 kilojoule per second of heat is absorbed by the freezer at continuous rate, then the least power required to pump this heat out is in kg per minute. Sorry, kilojoule per minute. Thank you, my dear Mr. Khan. आपको अगर मेरा लेक्चर अच्छा लगा और आपको कंसेप्ट समझ में आए तो उसके लिए मैं बहुत ही खुश हूँ इस चीज को देख के। एंड आई होप आपको रिकॉर्ड, अगर लाइव आप में से कोई नहीं देख पाता है तो आप रिकॉर्डेड देख लीजिएगा सेशन। मे बी आप लोग किसी वजह से बिजी हो सकते हैं, यू आर नॉट एबल टू सी रिकॉर्डेड वीडियो, तो यू कैन सी द लाइव वीडियो, यू कैन सी द रिकॉर्डेड वीडियो। डोमेस्टिक फूड फ्रीजर, एक आपके पास डोमेस्टिक फूड फ्रीजर है। फूड फ्रीजर क्या होता है? रेफ्रिजरेटर ही तो होता है, है कि नहीं, खाने को ठंडा रखने के लिए। कितना टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है ये, मान लीजिए रेफ्रिजरेटर है आपका या फूड फ्रीजर है आपका, ये कितना टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है? इट्स ट्राइंग टू मेंटेन अ टेम्परेचर ऑफ -15 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व करिए। -15 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है, तो -15 डिग्री कितना हो गया? यस, बताइए, 258 केल्विन हो गया ये। और इसका कितना टेम्परेचर है? 35 डिग्री सेल्सियस हाई टेम्परेचर। ठीक है, ये है 35 डिग्री सेल्सियस, तो ये हो गया आपका 308 केल्विन। ठीक है, आपको टेम्परेचर केल्विन में कर लेना है। इसके बाद कह रहा है कि 1.8 किलोजूल पर सेकेंड ऑफ हीट इज एब्सॉर्ब बाय द फ्रीजर। ये जो फ्रीजर है, ये जो है वो क्या है आपका, ये पूरा फ्रीजर का एरिया है, ये आपका फ्रीजर है। कितनी हीट को एब्सॉर्ब कर रहा है इस जगह से, इस ठंडी, इसको ठंडा करने के लिए इससे 1.8 किलो जूल पर सेकेंड ऑफ हीट को ले ले रहा है अपने अंदर। ठीक है, अब बताओ कि कितना द लीस्ट पावर, आपको कितना वर्क इनपुट देना पड़ेगा, कितना पावर इनपुट देना पड़ेगा इसको जिससे कि ये इतनी हीट को ले सके अपने अंदर, बताइए। जय कुमार ने इसका आंसर दिया 20.93। यस, एवरीवन ट्राई टू गिव द आंसर। आपको क्या करना होगा, सीओपी फाइंड करना होगा, विच विल बी टी लोअर बाय टी हायर माइनस टी लोअर। तो पहले तो आप सीओपी फाइंड करेंगे, कितना आएगा? 258 डिवाइड बाय 308 माइनस 258। ठीक है, तो यहां से आपकी सीओपी आ जाएगी, कितनी आ जाएगी आपकी, रिवर्स कार्नोट साइकिल की 5.16 आ जाएगी। और आप जानते हैं कि जो सीओपी होती है वो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट या रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी डिवाइडेड बाय वर्क इनपुट भी होती है। अब ये तो हो गया वर्क इनपुट के फॉर्म में, पावर के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं इसको, रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी डिवाइड बाय पावर इनपुट। बिल्कुल सही है आपका आंसर, ऑप्शन ए होगा, वेरी गुड, एक्सीलेंट। इट विल बी रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी डिवाइडेड बाय पावर इनपुट। अब आप जानते हैं अच्छी तरीके से कि रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी क्या होती है। What is refrigeration capacity, my dear students? यही तो है आपकी refrigeration capacity, कितना cooling करेगा। ये है 1.8 kilojoule per second divided by power input is equal to 5.16. यहां से आपका power input आ जाएगा kilojoule per second में, कितना आ जाएगा? The power input will be 0.348 kilojoule per second. लेकिन आपसे पूछा किसमें गया है, आपसे पूछा है kilojoule per minute में, तो आप क्या करेंगे, इंटू 60 कर देंगे तो आ जाएगा 20.93 किलो जूल पर मिनट। तो इस गेट एग्जाम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है यूनिट को समझना, अगर आप यूनिट को नहीं देखेंगे तो आपके आंसर गलत हो जाएंगे। ठीक है,
आपको यहाँ पे ये चीज देखना बहुत जरूरी है कि किस यूनिट में आंसर पूछा गया है। यहाँ पे क्योंकि यूनिट पूछी गई है किलो जूल पर मिनट में, तो आपको किलो जूल पर मिनट में सॉल्व करना होगा। ठीक है, क्लियर है सभी को? लेट्स सी अनदर क्वेश्चन। द टेम्परेचर लिमिट्स ऑफ एन अमोनिया रेफ्रिजरेशन सिस्टम आर 25 एंड -10 डिग्री सेल्सियस। इफ द गैस इज ड्राई एट द एंड ऑफ कंप्रेशन देन कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ द साइकिल अज्यूमिंग नो अंडर कूलिंग ऑफ द लिक्विड अमोनिया इज। आप देख सकते हैं यहाँ पे अमोनिया की टेबल दे रखी है, ये दिस इज द अमोनिया टेबल, यहाँ पे टेबल भी गिवन है। यस, फॉर द लास्ट क्वेश्चन द आंसर विल बी ऑप्शन ए, वेरी गुड ऋषभ, विकास, जय कुमार, रमेशमन, वेरी गुड, एक्सीलेंट। लेट्स सी दिस क्वेश्चन, हरी अप गाइस, हरी अप, बी क्विक। द टेम्परेचर लिमिट्स ऑफ एन अमोनिया रेफ्रिजरेशन सिस्टम आर 25 एंड -10 डिग्री सेल्सियस। इफ द गैस इज ड्राई एट द एंड ऑफ कंप्रेशन, इस चीज को समझने की कोशिश करिए, गैस इज ड्राई एट द एंड ऑफ कंप्रेशन। यूजली जब कंप्रेशन होता है तो क्या होती है, गैस रेफ्रिजरेंट, यानी कि जो गैस है वेपर है वो क्या होता है, सुपर हीटेड हो जाता है। यहां पे कह रहा है कि ड्राई है, ड्राई का मतलब क्या है कि आपका जो कंप्रेशन है वो कहां से हो रहा है। ये ड्राई तभी हो सकता है जब कंप्रेशन यहां से हो, यहां से कंप्रेशन करेंगे तभी वो ड्राई होगा, है कि नहीं। यानी कि ये हो रहा है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, इसका मतलब आप जो कंप्रेशन कर रहे हैं तो ड्राई कंप्रेशन तभी होगा बेटा, ये ड्राई तभी निकलेगा, ड्राई ड्राई वेपर तभी मिलेंगे आपको जब आप कंप्रेशन वेट रीजन में करेंगे। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? इफ द गैस इज ड्राई एट द एंड ऑफ कंप्रेशन, कंप्रेशन के एंड पे आपकी गैस ड्राई तभी हो सकती है जब आप कंप्रेशन यहां करेंगे। अगर आप कंप्रेशन यहां से करेंगे तो गैस कभी भी ड्राई नहीं होगी, वो हमेशा सुपर हीटेड होगी। आर यू गेटिंग अ पॉइंट? अगर कंप्रेशन आप यहां से करेंगे तो आपकी हमेशा सुपर हीटेड होगी। आपको सुपर हीटेड नहीं कह रहा, आपको कह रहा है ड्राई है, ओनली ड्राई। ड्राई का मतलब वो यहां पे आपको दे रहा है, ये ड्राई है, यानी आपका कंप्रेशन जो होगा वो यहां से होगा, वेट रीजन से कंप्रेशन कह रहा है, वेट रीजन से कंप्रेशन हो रहा है। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो सीओपी क्या होगा? सीओपी विल बी एग्जैक्टली, वेरी गुड, यस, सीओपी विल बी इक्वल टू एच वन माइनस एच फोर डिवाइड बाय एच टू माइनस एच वन। या तो आप एच फोर निकाल लो या फिर आप एच थ्री निकाल लो, या तो आप ये भी लगा सकते हैं एच वन माइनस एच थ्री डिवाइड बाय एच टू माइनस एच वन। अब एच वन तो आपको निकालना पड़ेगा क्योंकि ये है वेट रीजन में, एच वन कहाँ है, ये आपका वेट रीजन में है। अब आप देख लो -10 डिग्री सेल्सियस पे, यानी यहां पर -10 डिग्री सेल्सियस पे जो इंथेल्पी दे रखी है लिक्विड की 135.37 है और वेपर की ये दे रखी है। इसका मतलब ये हुआ कि जो इंथेल्पी होगी 0.1 की क्या होगी, 135.37 प्लस ड्राइनेस सेक्शन टाइम्स ऑफ 1433.05 माइनस 133.37, यही तो होगी। मुझे फाइंड करना पड़ेगा ड्राइनेस सेक्शन, कैसे फाइंड करूंगा बताइए। सिंपल सी बात है भाई कि 1 से 2 तो मेरा आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन ही होगा, चाहे वो कंप्रेशन यहां पे करूं या यहां पे करूं, 1 से 2 इज आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन, आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन, एग्जैक्टली, वेरी गुड रमेशमन। तो आइसेंट्रॉपिक कंप्रेशन होगा, आपको इस पॉइंट टू की जो एंट्रोपी होगी क्या होगी, 25 डिग्री सेल्सियस पे जो एंट्रोपी होगी वो आपको आपको यहां पर लिक्विड की दे रखी है एंट्रोपी, तो कैसे फाइंड करोगे, बड़ा दिक्कत होगी ना, बड़ा प्रॉब्लम हो गया क्वेश्चन, तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, क्योंकि यहां पर आपको सिर्फ लिक्विड की एंट्रोपी दे रखी है यार, बड़ा दिक्कत हो गया, बड़ी प्रॉब्लम, कैसे किया जाए क्वेश्चन सॉल्व। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, वेरी गुड क्वेश्चन, वेरी गुड क्वेश्चन, पहले तो लिख लो इसको, वेरी गुड क्वेश्चन क्यों है, वेरी गुड क्वेश्चन अभी पता चल जाएगा आपको। देखो अब मैं यहां से लगाऊंगा एस वन इज इक्वल टू एस टू, एस वन की वैल्यू क्या होगी, एस एफ वन प्लस एक्स वन टाइम्स ऑफ एक्स टाइम्स ऑफ एस एफ जी वन इज इक्वल टू एस टू, एस टू क्या होगा, एस जी, यही तो होगा,
इस टाइम पे जो S2 होगा वो क्या होगा, Sg होगा, लेकिन यहाँ पे वेपर की नहीं दे रखी है एंट्रोपी, लिक्विड की एंट्रोपी दे रखी है, बड़ी दिक्कत है, क्या करें। लेकिन हमको पता है कि जो पॉइंट टू है, जो पॉइंट टू है वो कहां पे लाई करता है आपका, द पॉइंट टू इज लाइंग ऑन दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे आपकी जो एंट्रोपी होगी एस, आप जानते हैं जो एसएफजी होगा वो क्या हो सकता है, इट विल बी इक्वल टू एचएफजी बाय टी सैचुरेशन, लिख सकते हैं। तो इसको मैं लिख सकता हूं, दिस विल बी इक्वल टू जो पॉइंट टू पे होगा एंट्रोपी, दैट विल बी SF2, यानी जो लिक्विड की एंट्रोपी होगी, प्लस एक्स टाइम्स ऑफ SFG2। यहां से आपकी जो एंट्रोपी है 0.1 की दे रखी है, लिक्विड की एंट्रोपी दे रखी है 0.335, लेकिन यहां पे भी लिक्विड की दे रखी है, वेपर की नहीं दे रखी है, तो यहां पे भी लगा दूंगा मैं, दिस विल बी 0.5443 प्लस एक्स टाइम्स ऑफ, आप लिख सकते हैं इन वेट रीजन आप इस फॉर्मूले को लगा सकते हैं एंट्रोपी के। अब मैंने आपको बताया था दिस विल बी एचएफजी बाय टी सैचुरेशन एट 0.1 इज इक्वल टू एसएफ2। एसएफ2 कितना दे रखा, 1.1242, राइट, ये तो दे रखा 1.1242 दे रखा 25 डिग्री सेल्सियस पे, प्लस एक्स, यहां पर ट्रांसफॉर्मेशन कितना होगा, वेपर पॉइंट पे ट्रांसफॉर्मेशन कितना होता है, 1 होता है, ये सीधे सीधे हो जाएगा HFG2 by T saturation। यहां पे saturation temperature कितना है बेटा, 25 degree Celsius, यानी 298 Kelvin। यहां पे कितना है बेटा, -10 degree Celsius, यानी कि 263 Kelvin। तो ये कितना हो जाएगा, 0.5443 प्लस X times of HFG को लिख सकते हैं HG minus HF। Hg-hf दे रखा है आपको 14433.05 माइनस 133.57 डिवाइड बाय 263 इज इक्वल टू 1.1242 प्लस, यहां पे भी दे रखा है 146.1465.84 माइनस 298.9 राइट डिवाइड बाय 298। अब इसको सॉल्व करो, आपको ड्रायर सेक्शन की वैल्यू निकल आएगी, जल्दी से सॉल्व करके बताइए, ड्रायर सेक्शन की वैल्यू निकल के आ जाएगी आपके यहां से, बताइए कितनी आएगी, जल्दी से बताइए बेटा कितना आएगा ड्रायर सेक्शन की वैल्यू, आप सॉल्व करिए, आपकी ड्रायर सेक्शन आ जाएगी 0.91 आ रही है, 0.91 आएगी ड्रायन फ्रैक्शन, सॉल्व करोगे ड्रायन फ्रैक्शन आ जाएगा 0.91, फिर आप H1 की वैल्यू फाइंड करेंगे, HF1 प्लस X टाइम्स ऑफ HG माइनस H1F1। तो यहां पे आपको ये पता है दिस विल बी इक्वल टू 133.57 प्लस 0.91 टाइम्स ऑफ 1433.05 माइनस 133.57, आपको H1 की वैल्यू निकल के आ जाएगी, H1 कितना आएगा आपका, will be getting the value of H1 from here, this will be equal to 1316.26 kilojoule per kg. Are you getting my point everyone? No, in the answer is not correct. जो आपको H1 की dryness fraction की value आएगी 0.91 आएगी, और जब आप put करेंगे तो यहाँ से आपकी H1 की value आ जाएगी, okay? Is it clear to everyone? तो H1 की वैल्यू आ गई, आप मुझे COP फाइंड करने में क्या दिक्कत है, अब तो मैं COP फाइंड कर सकता हूं, COP विल बी इक्वल टू H1 माइनस H3 डिवाइड बाय H2 माइनस H1। H2 की वैल्यू मुझे पता है क्या होगी, H2 की वैल्यू, ये H2 की वैल्यू हो जाएगी 1465.84। H1 की वैल्यू, H3 की वैल्यू कितनी होगी, ये आपकी H3 की वैल्यू हो जाएगी, सॉरी दिस विल बी H3 वैल्यू, दिस विल बी H3 वैल्यू, ये आपकी H3 की वैल्यू हो जाएगी इस पॉइंट पे 298 डिग्री सेल्सियस पे, जो इस पॉइंट की एंथैल्पी होगी वही तो होगी, 0.2 वेट रीजन में नहीं है बेटा, 0.2 आपके सैचुरेटेड वेपर को टच कर रहा है, अब देखिए इसको 0.2 सैचुरेटेड वेपर को टच कर रहा है,
लेकिन आपको यहाँ पे एंट्रोपी नहीं दे रखी है पॉइंट टू की, वेपर की एंट्रोपी नहीं दे रखी, इसलिए हमने ये फॉर्मूला लगाया है विकास। वेपर की एंट्रोपी नहीं दे रखी इसलिए फॉर्मूला लगाया है। देखिए आप इस चीज को समझने की कोशिश करिए आप सब लोग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस चीज को आप समझने की कोशिश करें आप सब लोग। इस चीज को समझने की कोशिश करिए कि आपका जो यहां पे जो पॉइंट है, ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। इस क्वेश्चन में मानता हूं कि ये पॉइंट आपका वेपर पॉइंट पे है ये वाला, लेकिन इस पॉइंट की एंट्रोपी भी नहीं दे रखी ना मुझे, मुझे इस पॉइंट की एंट्रोपी नहीं दे रखी। एस जी नॉट गिवन, एस जी इज नॉट गिवन, दे हैव गिवन द वैल्यू ऑफ एस एफ, एस एफ इज गिवन एट दिस पॉइंट, राइट। यहां पे मुझे एंट्रोपी नहीं पता है बेटा, इसीलिए मैंने ये फॉर्मूला लगाया है। अब इस पॉइंट पे एंट्रोपी क्या होगी, आप इस पॉइंट पे एंट्रोपी होनी चाहिए एस जी, बट इस पॉइंट पे एंट्रोपी क्या होगी, एस एफ टू प्लस एक्स टाइम्स ऑफ एक्स कितना होगा, यहाँ पे वन होगा, ड्रायन्स फ्रैक्शन यहाँ पे वन होगा, राइट, इंटू एस एफ जी। अब ये जो एस एफ जी होगा वो क्या होगा, एच एफ जी बाय टी सेचुरेशन। यहां पे जो एच एफ जी होगा आप लगा सकते हैं फॉर्मूला, क्योंकि यहां मुझे एच जी और एच एफ की वैल्यू पता है 25 डिग्री सेल्सियस पे, तो ये हो जाएगा एच जी माइनस एच एफ डिवाइड बाय सेचुरेशन टेम्परेचर। यहां पे सेचुरेशन टेम्परेचर कितना है 298 केल्विन, यहां पे सेचुरेशन टेम्परेचर कितना है 263 केल्विन, ठीक है बेटा। तो यहां से आप ये फॉर्मूला लगा देंगे, इसके इस केस में आपका आ जाएगा जो एस वन होगा वो होगा एस एफ वन प्लस X1 times of SFG1, यहां पे भी आप लगाओगे SF1 plus, hi Pratik, good evening, welcome to the session, my dear. This will be HFG1 or HG1 minus HF1 divided by T saturation. इन दोनों को इक्वेट कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा ड्रायन्स फ्रैक्शन का। ड्रायन्स फ्रैक्शन से आप यहाँ पे इंथैल्पी फाइंड कर लेंगे 0.1 की इस फॉर्मूले से। फिर यहां से आप H3, H3 क्या हो जाएगा 298.9 हो जाएगा, डिवाइड बाय H2 कितना है आपका, H2 आपका कितना होगा, ये आपका 140, सॉरी मिस्टेक हो गया, मिस्टेक, दिस इज 1316.26 माइनस दिस, ये हो जाएगा 1465.84 माइनस H1 1316.26, ठीक है। यहां से आपकी COP निकल के आ जाएगी, कितनी आ रही है COP बेटा, COP कितनी आ रही है फाइंड करा आप लोगों ने, COP आ रही है 6.8.04, वेरी गुड, COP आ रही है 6.8, अप्रोक्सीमेटली 6.8 आ रही होगी, राइट। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है, क्लियर है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप एग्जाम में पूछ सकते हैं, कोई कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन नहीं है ये। अगर इस टेबल को समझने की कोशिश करोगे, अगर इस टेबल को समझने की कोशिश करोगे, इसको मैं रिमूव करूं तो इस टेबल को समझो, इस टेबल के अकॉर्डिंग 25 डिग्री सेल्सियस पे, 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे, यानी इस टेम्परेचर पे ये जो पॉइंट है लिक्विड की जो दे रखी है, ये जो 298.9 है यही एस एस थ्री है 298.9, ये जो आपका दे रखा वेपर का, ये आपका क्या है एस टू है 1465.84। आपको फाइंड करना है सिर्फ H1 इन दिस क्वेश्चन, आपको सिर्फ H1 फाइंड करना है, आपकी COP निकल आएगी। COP फाइंड करने के लिए सिर्फ H1 फाइंड करना है मुझको, और H1 फाइंड करने के लिए मैंने ये सारा खेल खेला है, ये सारा जो खेल है ये इसलिए खेला गया है क्योंकि मुझको H1 फाइंड करना था। आर यू गेटिंग अ पॉइंट, सभी को क्लियर हो गया, इज इट क्लियर टू एवरीवन, इज इट क्लियर टू एवरी वन, सभी बच्चे बताइए, यस आई होप इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। लेट नेक्स्ट मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था और इस क्वेश्चन को आपके एग्जाम में आ सकता है। अब एक इसी तरीके से एक अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी,
आई होप आपको टेबल दिख रही होगी, ये टेबल आई होप आपको ये टेबल दिख रही होगी अच्छे से, अगर नहीं दिख रही है तो आप मुझे बताइए, मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूं। दिख रही है टेबल, ये दिख रही है? इस टेबल में जो आपके टर्म्स हैं दिख रहे हैं सभी को? चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है 2 मार्क्स में, 2 नंबर में पूछा जा सकता है 2 मार्क्स में गेट एग्जाम में, ठीक है। अब वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेटर सिस्टम, अपने आप को मैं हाइड रख कर लेता हूं क्योंकि आपको फिर टेबल नहीं दिखेगी। ओके, मैं अपने आप को हाइड रख रहा हूं इसमें जैसे कि आपको टेबल दिख सके। अब वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम ऑपरेटिंग एट एन इवेपोरेटर टेम्परेचर ऑफ -5, इवेपोरेटर का टेम्परेचर दे रखा -5 और कंडेंसर का दे रखा 40 डिग्री सेल्सियस, मास फ्लो रेट ऑफ रेफ्रिजरेंट दे रखा 21 kg/min, ठीक है। द रेफ्रिजरेंट R12 इज सब कूल्ड 5 डिग्री सेल्सियस बिफोर एंटरिंग द एक्सपेंशन वॉल्व। यहां पे सब कूलिंग भी करी जा रही है, कितनी करी जा रही है सब कूलिंग? 5 डिग्री सेल्सियस से। और देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एंड वेपर इज सुपर हीटेड टू 6 डिग्री सेल्सियस इन द इवेपोरेटर कॉइल। तो अब मैं इसका डायग्राम बनाता हूं, आपको समझ में आ जाएगा। मान लीजिए पॉइंट वन है, इसको दूसरे कलर से बनाता हूं जिससे कि आपको क्लियर हो जाए। मान लीजिए पॉइंट वन है, यहां पे मैं कर रहा हूं सुपर हीटिंग, ये वन है, ये वन डैश है, मैंने करा है सुपर हीटिंग। कितने डिग्री से किया सुपर हीटिंग? 6 डिग्री सेल्सियस से सुपर हीटिंग की गई है। ये 2 डैश हो गया, ये 2 हो गया मान लीजिए, और सब कूलिंग भी करी गई है, कितने डिग्री से? 5 डिग्री सेल्सियस से सब कूलिंग करी गई है। ये क्वेश्चन दे रखा है, मान लीजिए आपका 3 है पॉइंट, और ये 3 डैश है, और ये 4 डैश है। चीज क्लियर हो रही है सभी को? 5 डिग्री सेल्सियस से सब कूलिंग करी गई है और 6 डिग्री सेल्सियस से सुपर हीटिंग करी गई है। इस पॉइंट का टेम्परेचर है 40 डिग्री सेल्सियस और इस टेम्परेचर कितना है? -5 डिग्री सेल्सियस। पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम, बेटा पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम क्या होता है? इट इज नथिंग बट सेफ्ट वॉल्यूम, यही तो होता है बेटा, इसी को तो बोलते हैं सेफ्ट वॉल्यूम, राइट है? क्लियर है सभी को? पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम को सेफ्ट वॉल्यूम ही तो कहते हैं, ये तो आपको पता होगा। ठीक है, क्लियर है सभी को? चलिए अब आपको सारा क्वेश्चन सॉल्व करना है, जल्दी से मुझे आंसर देना है। कुछ नहीं करना है इस क्वेश्चन में बेटा, आपको एक फॉर्मूला लगाना है, ये वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी इज इक्वल टू मास फ्लो रेट इनटू स्पेसिफिक वॉल्यूम एट एंट्री टू द रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर, ठीक है। इस पॉइंट का स्पेसिफिक वॉल्यूम फाइंड करना पड़ेगा मुझे, डिवाइड बाय पाई बाय 4d² इनटू l इनटू n इनटू k बाय 60। यहां पे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का ये फॉर्मूला भी लगेगा, 1+C - C P2/P1/1/N, ये फॉर्मूला भी लगेगा, बट यहां पे लगेगा P2' / P1'। अभी मेरा जो टेम्प ये हो गया वो ये कंडीशन हो गई, एक्चुअल कंडीशन। तो एंट्री टू कंप्रेशर जो हो गया वो मेरा ये हो गया, दिस इज एंट्री टू कंप्रेशर, कंप्रेशर अब मेरा एंट्री जो होगा वो यहां से होगा। स्पेसिफिक हीट ऑफ लिक्विड रेफ्रिजरेंट दे रखी है 0.963, वेपर की दे रखी है 0.7035। क्लियरेंस रेशियो दे रखा 2%। सी की वैल्यू दे रखी है 2%। जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा, सॉल्व करिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आपको देखिए -5 डिग्री सेल्सियस पे प्रॉपर्टी दे रखी है, प्रेशर की दे रखी है, स्पेसिफिक वॉल्यूम दे रखा है वेपर का, दे रखा -5 डिग्री सेल्सियस पे, यानी इस पॉइंट पे जो वन है, वन पॉइंट की जो वी वन की वैल्यू दे रखी है, ये है स्पेसिफिक वॉल्यूम वन, ये दे रखा है। उसी तरीके से ये क्या है, स्पेसिफिक वॉल्यूम टू दे रखा है, क्लियर हो रहा है सभी को? स्पेसिफिक वॉल्यूम टू दे रखा है, 0.01836 क्या है, 40 डिग्री सेल्सियस पे स्पेसिफिक वॉल्यूम ऑफ टू है, और 0.06531 क्या है, V1 है, ये स्पेसिफिक वॉल्यूम एट 0.1 है, ये गिवन है आपको, ठीक है। इज क्लियर हो रही सभी बच्चों को?
उसी तरीके से आपकी इंथैल्पी दे रखी है, एंट्रोपी भी दे रखी है, सॉल्व करिए बेटा। ठीक है, सॉल्व करिए, जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा। अरे एन क्यूरी तो दिख ही नहीं रखी है, आप कैसे ही सॉल्व करेंगे क्वेश्चन? क्वेश्चन तो बहुत टफ हो गया। एक्चुअली ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि पी वन वी वन पावर एन इज इक्वल टू पी टू वी टू पावर एन होता है। तो अगर मुझको पी पावर एन नहीं पता, इस फॉर्मूले को वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी की ये भी लिख सकते हैं, वन प्लस सी माइनस सी वी वन बाई वी टू भी लिख सकते हैं इसको, या स्पेसिफिक वॉल्यूम एट वन डिवाइड बाई स्पेसिफिक वॉल्यूम एट टू, ये फॉर्मूला भी लिख सकते हैं हम। क्योंकि आप जानते हैं कि वी वन बाई वी टू क्या होता है, पी टू बाई पी वन ओवर वन बाई एन होता है। तो इस फॉर्मूले को आप इस फॉर्म में भी लगा सकते हैं। आर यू गेटिंग अ पॉइंट एवरीवन? सभी को क्लियर हो रहा है? तो इसको हम वी वन डैश बाई वी टू डैश ये भी लिख सकते हैं। क्लियर है सभी को? तो हमको ये निकालना पड़ेगा, यहां पे स्पेसिफिक वॉल्यूम और यहां पे स्पेसिफिक वॉल्यूम फाइंड करना पड़ेगा। तो यहां से वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी आ जाएगी। क्लियरेंस रेशियो की वैल्यू दे रखी है आपको 2%। क्लियर टू एवरीवन? सभी को क्लियर हो रहा है चीज? क्या क्वेश्चन टफ लग रहा है आप लोगों को? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वेरी सिंपल क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है भाई, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। तो मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करता हूं। देखिए टी वन की वैल्यू दे रखी है, किस पॉइंट पे सेचुरेशन टेम्परेचर कितना है, -5 डिग्री सेल्सियस, कितना हो गया 268 केल्विन। टी वन डैश की वैल्यू दे रखी है, कितनी है भाई टी वन डैश, कितना 6 डिग्री से सुपर हीटिंग की जा रही है, तो टी वन डैश कितना हो जाएगा 274 केल्विन हो जाएगा, क्योंकि 6 डिग्री से हमने सुपर हीट कर दिया, 6 डिग्री केल्विन बढ़ा दिया मैंने, 6 डिग्री। ठीक है, तो टी वन डैश कितना हो गया, 6 डिग्री से सुपर हीटिंग करी जा रही है। ओके उसी तरीके से टी टू की वैल्यू दे रखी है मुझको, कितनी है 40, सिर्फ टी टू की वैल्यू दे रखी है 40 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 313 केल्विन। ठीक है, इज इट क्लियर है सभी को? अच्छा, और टी थ्री की वैल्यू भी दे रखी है आपको, टी थ्री की वैल्यू दे रखी है 40 डिग्री सेल्सियस, 313 केल्विन। तो टी थ्री डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5 डिग्री सेल्सियस कम हो गया, या 5 डिग्री केल्विन कम हो गया, कितना हो गया 313 माइनस 5, तो टी थ्री डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी 313 माइनस 5, 308 केल्विन हो जाएगा। अब चलो अगले पेज पे और मैं बताता हूं कैसे सॉल्यूशन निकलेगा इस क्वेश्चन का। लेट्स सी हाउ टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और मैं आपको इसका सॉल्यूशन अच्छे से बता रहा हूं, अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो आप लोग इसको कैसे करेंगे तो मैं आप याद रखिए। मैं आपके लिए डायग्राम को फिर से बना देता हूं, लेट मी मेक द डायग्राम अगेन फॉर यू, ठीक है, जिससे कि आपको क्वेश्चन क्लियर रहे। ठीक है, तो मैं इस डायग्राम को बना रहा हूं, लेट मी ड्रॉ द डायग्राम। ठीक है, ये मैं आपको ये बना रहा हूं प्रेशर इंथेल्पी का डायग्राम। पहले पहले देखिए प्रेशर इंथेल्पी का डायग्राम, प्रेशर इंथैल्पी के डायग्राम को कैसे बनाएंगे बेटा? ये मान लीजिए पॉइंट वन है, ये आपका पॉइंट वन डैश है, ये वन है, मैंने क्या लिया इसको वन, अच्छा चलिए इसको वन लिया है, उसको वन डैश लिया, ठीक यही ले लेते हैं, इसको वन डैश ले लेते हैं, इसको टू डैश ले लीजिए, इसको टू ले लीजिए, इसको थ्री ले लीजिए, इसको थ्री डैश ले लीजिए। ठीक है, इतना क्लियर हो रहा है सभी को? ठीक है, यही होगा प्रेशर इंथेल्पी डायग्राम। आप देखो कैसे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब ये समझने की कोशिश करो भाई, सुपर हीटिंग हो रहा है, सुपर हीटिंग कैसे होता है, कॉन्स्टेंट प्रेशर पे होता है सुपर हीटिंग। ठीक है, तो टी वन की वैल्यू मुझे पता है कितना हो गया, ये -10 -5 डिग्री सेल्सियस है और ये 40 डिग्री सेल्सियस है। ठीक है, तो टी वन कितना हो गया -5, यानी कि 268 केल्विन, कितने डिग्री से सुपर हीटिंग करी जा रही है 6 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 6 डिग्री सेल्सियस और 6 केल्विन से,
टेम्परेचर डिफरेंस हम बात करेंगे तो केल्विन या डिग्री सेल्सियस दोनों में हो सकता है, तो टी वन डैश की वैल्यू कितनी हो गई 274 केल्विन। ठीक है, इज इट क्लियर हो रही है आप सभी को? उसके बाद टी टू डैश की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, टी टू डैश या टी टू की वैल्यू क्या होगी, टी टू की वैल्यू होगी आपकी 40 डिग्री सेल्सियस विच इज 313 केल्विन। ठीक है, और टी थ्री डैश की वैल्यू क्या होगी आपकी 308 केल्विन, क्योंकि 5 डिग्री सेल्सियस से मैंने सब कूलिंग करी है, 5 डिग्री सेल्सियस से मैंने सब कूलिंग करी है, टेम्परेचर कम किया है। अब आगे बढ़ते हैं, लेट सी हाउ टू सॉल्व द क्वेश्चन फर्दर। आप जानते हैं जो एच वन डैश होगा वो क्या होगा, एच वन प्लस सीपी ऑफ द वेपर टी वन डैश माइनस टी वन। इस पॉइंट की एंथैल्पी आपको गिवन है, क्या होगी माइनस 5 डिग्री सेल्सियस पे इस वेपर की एंथैल्पी क्या है 350.22, तो ये है 350.22 प्लस स्पेसिफिक हीट ऑफ वेपर आपको पता है 0.7035 है इनटू टी वन डैश माइनस टी वन कितना है बेटा, ये डिफरेंस कितना दे रखा है मुझे, ये टेम्परेचर डिफरेंस है बेटा 6 डिग्री सेल्सियस या केल्विन, तो सीधे सीधे इंटू 6 कर दो, है ना, क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस है, टेम्परेचर डिफरेंस है ना, कितनी टेम्परेचर डिफरेंस किया जा रहा है 6 डिग्री से, तो यहां से मेरा एच वन डैश की वैल्यू आ जाएगी कितनी आ जाएगी बेटा, एच वन डैश की वैल्यू आ जाएगी मेरी 354.44 किलो जूल पर केजी आ गई, एच वन डैश की वैल्यू तो मेरी निकल के आ गई अब यहां से। ठीक है, अब मैं जानता हूं कि जो एस वन डैश होगा सुपर हीटेड रीजन का उसकी एंट्रोपी कितनी होगी, एस वन प्लस सीपी ऑफ वेपर लॉग ऑफ टी वन डैश बाई टी वन, ये तो होगी, या फिर यहां की जो एंट्रोपी है वेपर की कितनी है 1.5605 प्लस 0.7035 लॉग ऑफ 274 डिवाइड बाय 268। यहां से मैं एंट्रोपी फाइंड कर लूंगा इस पॉइंट की, यहां पे इस पॉइंट पे कितनी आ जाएगी, कितनी आएगी एंट्रोपी बेटा 1.57606 आ रही है, यहां पे एंट्रोपी आ रही है, सभी को क्लियर हो रहा है? अब आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि जो S1 डैश होगा, जो S1 होगा वो क्या होगा S2 के बराबर होगा, S1 will be equal to S2, S1 will be equal to S2 from here, क्योंकि 1 से 2 क्या है आपका आइसेंट्रोपिक, S1 डैश will be equal to S2 डैश, तो S1 डैश की जो वैल्यू होगी, S1 डैश की वैल्यू जो है 1.5706 वो क्या होगा S2 डैश की वैल्यू होगी, S2 डैश क्या होगा S2 plus CP of vapor log of T2 dash by T saturation, ये तो होगी। मुझको T2 डैश की वैल्यू नहीं पता था, ये आपकी अननोन है, तो मुझे फाइंड करना है, कैसे फाइंड करेंगे, यहां से फाइंड करेंगे, S2 की वैल्यू आपको पता है कितनी है आपकी 40 डिग्री सेल्सियस पे, ये जो एंट्रोपी की वैल्यू है ये मेरी S2 की वैल्यू है। ठीक है, तो ये कितना हो गया 1.5706 is equal to S2 की वैल्यू है 1.5456 plus 0.7035 log of T2 dash, मुझे नहीं पता लेकिन T saturation मुझे पता है 313 केल्विन। T saturation क्या है, T2 के बराबर है, ये T2 है ना, तो यहां से मैं T2 dash की वैल्यू निकाल लूंगा, कितनी आएगी बेटा T2 डैश की वैल्यू निकल आएगी, कितनी आएगी 326.85 केल्विन आ रही है, आ रही है। अब देखो आप लोग सोच रहे हो सर इतना कैलकुलेशन क्यों किया, क्यों जरूरत है सब करने की, बेटा जरूरत इसलिए थी क्योंकि मुझको V1 डैश और V2 डैश की वैल्यू जाननी है। ओके ठीक है, अब मैं क्या करूंगा इसको, देखो मैं कंसेप्ट आपको समझाने के लिए क्वेश्चन लिया था, हाँ ये लेंथी क्वेश्चन जरूर है लेकिन कंसेप्ट आ सकता है आपके एग्जाम में। ठीक है, कंसेप्ट आ सकता है, इसमें से कुछ भी कंसेप्ट आ सकता है आपके एग्जाम में। तो टी टू डैश आपने निकाल लिया यहां से, अब आप जानते हैं कि इस प्रोसेस में सॉरी जो वन से वन डैश है, वन से वन डैश है
और 2-2 है, ये क्या है? कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है ना, कांस्टेंट प्रेशर भी तो करते हैं हम सुपर हीटिंग या सब कूलिंग, ये कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस ही तो है, कांस्टेंट प्रेशर है ना, कांस्टेंट प्रेशर पे, बिकॉज 1-1 क्या है, कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है, कांस्टेंट प्रेशर के लिए वॉल्यूम जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होता है। तो हम लिख सकते हैं कि V1 by T1 इज इक्वल टू V1 by T1 लिख सकते हैं। आपको यहां की स्पेसिफिक वॉल्यूम पता है, स्पेसिफिक वॉल्यूम के फॉर्म में कितना होगा आपका, ये है 0.06531, 0.06531 डिवाइड बाय T1 कितना है आपका 268 इज इक्वल टू V1 by 274। यहां से मैं स्पेसिफिक वॉल्यूम निकाल लूंगा 0.1 का, कितना आएगा बेटा, कितना आ जाएगा 0.066677 मीटर क्यूब पर केजी आ गया। उसी तरीके से मैं यहां पे लगाऊंगा 2 से 2 डैश, 2 से 2 डैश क्या है, कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है, तो मैं V2 by T2 विल बी इक्वल टू V2 by T2 लगाऊंगा। यहां से मुझको पता है कि V2 की वैल्यू पता है 0.01836 है, यानी 0.01836 डिवाइड बाय 313 विल बी इक्वल टू V2 by, मैंने अभी T2 की वैल्यू फाइंड करी है, 326.85। यहां से V2 की वैल्यू आ जाएगी, स्पेसिफिक वॉल्यूम 2 आ जाएगी, कितना आ जाएगा 0.01917, 0.01917। बस अभी क्या करना है बताओ, आज अच्छा है बताओ, अगर यहां से क्वेश्चन पूछा गया, अगर आपने एक बार क्वेश्चन किया है तो आपके लिए लेंदी है, लेकिन अगर आपने इसको एक बार प्रैक्टिस कर रखा है तो आपके लिए लेंदी नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको जानते हैं वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होगा, 1+C - C P2 by P1, P2 by P1 1/N होता है, या फिर इसको लिख सकते हैं 1+C - C V1 - V2 लिख सकते हैं इसको। अब मैंने V1 और V2 की वैल्यू फाइंड कर रखी है, C की वैल्यू दे रखी है 0.02 में क्वेश्चन में 2%, बस लगा दो आपकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी आ गई, आ गई कि नहीं आ गई बताइए, कैसा क्वेश्चन है ये। तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी आ गई 1+0.02 - 0.02 इंटू V1 कितना है आपका 0.06677 डिवाइड बाय 0.01917। यहां से आपकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी आ जाएगी। मान लो क्वेश्चन में वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी पूछ लेता तो कैसे निकालते, ऐसे तो निकालते 95.04% आ गई, आ गई। और ये वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी किसके इक्वल होगी, मास फ्लो रेट इनटू स्पेसिफिक वॉल्यूम एट 0.1- डिवाइड बाय सेप्ट वॉल्यूम। यहां से सेप्ट वॉल्यूम निकाल लेंगे आप, m.V1- डिवाइड बाय वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी, दिस व्हिच इज मास फ्लो रेट दे रखा आपको क्वेश्चन में 21 केजी पर मिनट दे रखा है, 21 केजी पर मिनट दे रखा है आपको, तो 21 कर देंगे आप, 21 इनटू स्पेसिफिक वॉल्यूम 0.1 पे कितनी है 0.06677 डिवाइड बाय वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी 0.9504। यहां से आ जाएगा आपका सेप्ट वॉल्यूम कितना आएगा बेटा 1.475 मीटर क्यूब पर मिनट, ठीक है। ये आ जाएगा पिस्टन डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम और सेफ्ट वॉल्यूम, ओके। क्वेश्चन लेंथी है मैं मानता हूं इस चीज को, लेकिन मेरे को इस क्वेश्चन से आपको कुछ चीजें सिखानी थी, बतानी थी, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं, इनमें से कुछ पार्ट पूछ सकते हैं, जरूरी नहीं कि क्वेश्चन एकदम एग्जैक्ट यही आएगा, ये तो लेंथी क्वेश्चन हो गया, बट आपसे इनमें से कुछ एक पार्ट पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में, ठीक है। क्लियर टू एवरीवन, हो सकता है आपसे सीधे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी पूछ लें, ठीक है, या फिर आपसे पूछ लें कि T2- की वैल्यू फाइंड करिए, ये पूछ सकते हैं आपसे। क्लियर टू एवरीवन, ठीक है। तो इस तरह का आपका ये क्वेश्चन था, जो आपके मतलब इससे आपको काफी चीजें सीखने को मिलती हैं, इसीलिए मैंने आपको क्वेश्चन कराया है। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी जरूर है,
देखिए, मैं आपको ये कभी नहीं कहूंगा कि आप ऑप्शन से कभी भी इस तरीके से क्वेश्चन नियर टू, देखिए अप्रोक्सीमेट वैल्यू सॉल्व करने का तब होता है जब आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है और गेट में आप अप्रोक्सीमेशन नहीं ले सकते, ठीक है। गेट के एग्जाम में आपको एग्जैक्ट सॉल्व कैलकुलेशन करनी पड़ती है। यहां पे आपको मैंने कंसेप्ट समझा दिया है, अगर आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया है तो ठीक है। वैसे आपको ये बता दूं, ये वाला स्टेप्स कोई मतलब नहीं है, ये वाला स्टेप का कोई मतलब नहीं है, इस स्टेप का कोई मतलब नहीं है। आपको कहां से कहां स्टेप करना था, यहां से वाला स्टेप लगाना था आपको। और ये देखिए कितना छोटा क्वेश्चन है, कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, इस स्टेप की कोई जरूरत नहीं है क्वेश्चन को करने की। आपको यहाँ पे सीओपी तो फाइंड नहीं करनी है, तो स्टेप्स की कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या लगाना था, आपको ये वाला स्टेप लगाना था, आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको ये करना था, ठीक है। ये आपने किया, यहां से आपकी एंट्रोपी आ गई इस पॉइंट की, फिर आपने ये वाला लगाया कंसेप्ट, यहां से ये टेम्परेचर आ गया, फिर आपने ये क्वेश्चन लिया, सिंपली आपका स्पेसिफिक वॉल्यूम आ गया, आपका ये आ गया, कितना लंबा क्वेश्चन है। फिर आपने वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी फाइंड कर लिया और आपने ये लगा लिया, 2 मार्क्स में तो क्वेश्चन आ ही सकता है। आर यू गेटिंग अ पॉइंट? आपने ये वाला स्टेप लगाया, ये दोनों लगाए तो आपका टेम्परेचर आ गया, फिर आपने यहां से स्पेसिफिक वॉल्यूम फाइंड कर लिया, दोनों आपने वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी यहां से फाइंड कर लिया और यहां से सेप्ट वॉल्यूम फाइंड कर लिया। आर यू गेटिंग अ पॉइंट एवरीवन? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए, बहुत ही बड़ा क्वेश्चन हो गया था, चलिए एक छोटा क्वेश्चन करते हैं। देखिए लेंथी क्वेश्चन नहीं है ये, आपने पहली बार सॉल्व किया तो लेंथी लग रहा होगा आप लोगों को, लेकिन क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन कोई भी ना गेट के एग्जाम में, हाँ 2 मार्क्स के हिसाब से थोड़ा सा लेंदी कह सकते हैं, बट ज्यादा लेंदी नहीं है वे। एग्जैक्टली समझने के बाद क्वेश्चन बहुत ही छोटा है। अगर आप क्वेश्चन को समझ गए हैं, इसके लॉजिक को समझ गए हैं, तो आप एक क्वेश्चन, आपके लिए छोटा सा क्वेश्चन है, इट्स अ वेरी स्मॉल क्वेश्चन, ठीक है। इन अ वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम द रेफ्रिजरेशन टेम्परेचर इज -515 डिग्री सेल्सियस। The generator is operated by solar heat where the temperature is 110. The temperature surrounding is 55. आपको मैक्सिमम सीओपी फाइंड करना है। हरी अब गाइस, कमाल हो गया बेटा, गेट के क्वेश्चन सॉल्व करने में भी बच्चे नहीं आ रहे हैं आजकल। अब तो हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, अभी भी बच्चे चले गए। मतलब थ्योरी पढ़नी थी, समझ में आता है, लेकिन न्यूमेरिकल तो सॉल्व करने के लिए आपको रहना ही चाहिए क्वेश्चन सेशन में। अभी तो हम लोग थ्योरी नहीं पढ़ रहे, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए भी चले जाते हैं सेशन से आप लोग, वेरी बैड। क्वेश्चन सॉल्व करने के तो अभी समय है, अभी तो मेन टाइम तो क्वेश्चन सॉल्व करने का है। क्या होगा, 1 माइनस टी नॉट बाई टी जी इंटू टी टी बाय टी नॉट माइनस टी। आपको फाइंड करना होगा टेम्परेचर कौन सा, टी जी कितना है आपका, 110 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इसको केल्विन में पुट करोगे तो 110 प्लस 273 आ जाएगा, 383 केल्विन। इसी तरीके से आप इवेपोरेटर टेम्परेचर कर सकते हैं, -15 डिग्री सेल्सियस, विच इज 258 केल्विन, ठीक है। और आप सराउंडिंग टेम्परेचर फाइंड कर सकते हैं, विच इज 55 डिग्री सेल्सियस, विच विल बी 328 केल्विन। अब आप सारे टेम्परेचर आ गए हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सीओपी फाइंड करनी। जल्दी से बताइए क्या आएगा आंसर, क्या आएगा? 0.529, रमेश मन ने फाइंड किया 0.529। वेरी गुड, 0.529 इज द आंसर, 0.529 और 0.53 इज द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। एक्सीलेंट, वेरी गुड, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़े, सभी ने सॉल्व कर लिया इस क्वेश्चन को। आपको सारे टेम्परेचर निकालने हैं, आपको सीओपी और एफिशिएंसी का फॉर्मूला लगाना होगा और आपका आंसर आ जाएगा। जल्दी से बताइए, सही आ गया सभी का? वी हैव टू क्विकली वाइंड अप द सेशन आल्सो। मैं ज्यादा लंबा सेशन नहीं करूंगा बिकॉज ऑलरेडी काफी कम बच्चे हैं सेशन में, एंड आई डोंट अंडरस्टैंड कि आप लोग पढ़ना चाहते हैं या नहीं पढ़ना चाहते हैं इस टाइम पे, क्योंकि रिविजन तो चलिए अलग बात है, आपके करने या ना करने का मन है। अगर आपका रिविजन करने का मन नहीं है तो अलग बात है, लेकिन प्रैक्टिस करने का मन नहीं है, प्रैक्टिस करने के लिए भी आप लोग चले जाते हैं सेशन से। भैया प्रैक्टिस तो करनी चाहिए ना क्वेश्चन की, यही तो टाइम है प्रैक्टिस करने का, कब करोगे प्रैक्टिस?
आज 27 जनवरी हो गई है, ज्यादा दिन नहीं बचे एग्जाम में। हाय ऋषभ यादव, वेरी गुड इवनिंग, वेलकम टू अवर सेशन। जो लोग सेशन में आ चुके हैं प्लीज लाइक द सेशन ऑल्सो। हरी अप दिस क्वेश्चन, सॉल्व इट। इन अ वेपर कंप्रेशन सिस्टम अ रेफ्रिजरेंट लीव्स द इवेपोरेटर एंड एंटर्स द कंप्रेशर इन अ सैचुरेटेड वेपर कंडीशन एट 0 डिग्री सेल्सियस। द स्पेसिफिक एंथैल्पी ऑफ सैचुरेटेड लिक्विड एंड सैचुरेटेड वेपर एट 0 डिग्री सेल्सियस आर 50 एंड 250 किलो जूल पर केजी केल्विन, किलो जूल पर केजी। The refrigerant leaving the compressor with a specific enthalpy of 300. From exit of the condenser, the refrigerant is throttled to the evaporative pressure. If the coefficient performance is 2.8, then transient friction of the refrigerant into the evaporator is. Hi, Mr. Himanshu. Very good evening. तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे भाई? इस क्वेश्चन को आप चाहो तो आई थिंक प्रेशर एंथैल्पी डायग्राम ज्यादा बेटर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए। दिस इज वन, दिस इज टू, दिस इज थ्री, दिस इज फोर। ठीक है, अब आपको इस क्वेश्चन में दे रखा है कि जो जो कंप्रेशन में टेम्परेचर है कितना मेंटेन है, 0 डिग्री सेल्सियस। अ रेफ्रिजरेंट लीव्स द इवेपोरेटर एंटर द कंप्रेशन एट 0 डिग्री, यानी 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है यहाँ पे, और इस पॉइंट पे आपका जो एंथैल्पी है लिक्विड की और वेपर की दे रखी है, यानी एच एफ दे रखा है, एच एफ की वैल्यू दे रखी है आपकी 50 डिग्री और एच जी की वैल्यू दे रखी है 250, यानी एच जी इज इक्वल टू एच फोर की एच वन की वैल्यू दे रखी है 250। ये पॉइंट जो है 0.4 ये आपका लिक्विड प्लस वेपर रीजन में है। आपको ये दे रखा है कि एच टू की वैल्यू दे रखी है 300, आपसे पूछा गया है सीओपी भी दे रखा है आपको 2.8। सीओपी होता क्या है आपका एच वन माइनस एच थ्री या एच वन माइनस एच फोर डिवाइड बाय एच टू माइनस एच वन, ही तो होता है। यहां से आप एच फोर निकाल सकते हैं, एच फोर की वैल्यू कितनी आएगी जल्दी से बताइए आप। यहां से एच फोर की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, 110 आ जाएगी किलो जूल पर केजी। आपको एच वन दे रखा भाई 250 माइनस एच फोर डिवाइड बाय 300 माइनस 250, ये तो आ जाएगी आपकी एच फोर की। अब जो एच फोर होगा वो क्या होगा, एच एफ प्लस एक्स टाइम्स ऑफ एच एफ जी, ये है 110, एच एफ कितना है 50 प्लस एक्स टाइम्स ऑफ 250 माइनस 50। यहां से ड्रायनेस फ्रिक्शन आ जाएगा आपका कितना आएगा, 0.30 आ रहा है, वेरी गुड, सिंपल क्वेश्चन। ठीक है, क्लियर टू एवरीवन? जल्दी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करिए, हरी अप। यस, बी क्विक गाइस, बी क्विक, हरी अप। सॉल्व कर लिया आप लोगों ने, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कर लिया सभी ने, 0.3 निकल के आ गया आप सभी का आंसर। Are you getting the answer 0.3 everyone? Mr. Himanshu, hi dear Himanshu, actually theory में शाम को 6 बजे से पढ़ा रहा था, अभी theory complete हो गई है तो इसलिए numerical करा रहा हूँ। Okay? तो I think आपको session के बारे में कल ही बता दिया था मैंने, actually video में मैंने आपको बता दिया था, I think telegram group पे मैंने जो डाला था कि हम लोग 6 बजे सेशन होगा, तो 6 बजे से सेशन था, 6 से लेके मैंने 8 बजे तक आई थिंक थ्योरी कंप्लीट करी है, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं हम लोग। ओके, सबने फाइंड कर लिया 0.3, बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन ओपन साइकिल एयर रेफ्रिजरेशन मशीन एयर इज ड्रॉन फ्रॉम अ कोल्ड चैम्बर एट -10 एंड 1 bar एंड देन कंप्रेस टू 12 bar। ठीक है, इट इज देन कूल्ड एट कॉन्स्टेंट प्रेशर टू द कूलर टेम्परेचर ऑफ 20 डिग्री सेल्सियस एंड देन एक्सपेंडेड इन एक्सपेंशन सिलेंडर एंड रिटर्न टू कोल्ड रूम, बोथ कंप्रेशन एक्सपेंशन आइसेंट्रोपिक। आपको सीओपी फाइंड करनी है, सीओपी फाइंड करनी है, जल्दी से फाइंड करिए। सीओपी क्या होती है वैसे, अगर कंप्रेशन एक्सपेंशन आइसेंट्रोपिक है, यही तो होती है, 1/RP ऑफ गामा -1/गामा -1, यही तो होती है।
इस क्वेश्चन में दे रखा है आपको कि वही प्रेशर आपको कितना किया है, पहले प्रेशर 1 bar था फिर ये कर दिया गया, तो यहां पे बेसिकली ऐसे तो दे रखा है आपका 1 2 3 4, ये प्रेशर वॉल्यूम डायग्राम हो गया आपका। पहले प्रेशर कितना था भाई, 1 bar था, फिर प्रेशर कितना हो गया, 12 bar हो गया। चलिए बताइए क्या आंसर आएगा आपका, P2/P1 आ रहा है, कितना आ रहा है 12, निकल जाएगा आपका आंसर 12 की पावर 0.2857 से आप आंसर निकाल लेंगे, कितना आएगा 0.967 आ रहा है, ठीक है, या सॉरी 0.967 आ रहा है, अप्रोक्सीमेटली 0.97 आ गया, ठीक है, क्लियर है सभी को। क्वेश्चन को समझना पड़ेगा आपको, क्वेश्चन को समझना है कि प्रेशर रेशियो आपको गिवन नहीं है, आपको फाइंड करना पड़ेगा प्रेशर रेशियो कितना है, ये P2 है आपको दे रखा है, तो प्रेशर रेशियो क्या होता है P2/P1, तो हो गया ना 12, तो प्रेशर रेशियो दे रखा है आपको RP, प्रेशर रेशियो 12, एयर के लिए आपको गामा की वैल्यू नहीं गिवन है, तो आपको याद रखना है 1.4 होती है गामा की वैल्यू अगर नहीं गिवन है, तो आप यहां से आंसर निकाल सकते हैं 0.967, अप्रोक्सीमेटली 0.97 आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंसीडर अ रेफ्रिजरेशन सिस्टम वर्किंग ऑन अ रिवर्स ब्रेटन साइकिल, एयर एंटर्स अ कंप्रेसर एट 100 किलो पास्कल 17 डिग्री सेल्सियस एंड कंप्रेस टू 400 किलो पास्कल, एयर इज देन कूल्ड टू 20 डिग्री सेल्सियस बिफोर इट एंटर्स द टर्बाइन फॉर अ मास फ्लो रेट ऑफ 2 kg/s, द नेट पावर इनपुट इन किलोवाट इज, हरी अप गाइस, आप लोग की स्पीड बहुत ही स्लो है बेटा, बहुत ही स्लो, तो जल्दी जल्दी करें, नेट पावर इनपुट फाइंड करनी है, कैसे फाइंड करोगे, कैसे फाइंड करोगे नेट इनपुट, भाई पावर इनपुट का मतलब वर्क इनपुट, नेट वर्क इनपुट या पावर इनपुट क्या होगा, मास फ्लो रेट इनटू कंप्रेशर वर्क माइनस टर्बाइन वर्क ही तो होगी, यानी मास फ्लो रेट इनटू सीपी ऑफ T2 माइनस T1 माइनस ऑफ T3 माइनस T4 ये तो होगी। इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि इनलेट प्रेशर दे रखा है कितना 100 किलो पास्कल, आपका एग्जिट प्रेशर दे रखा, मतलब कंप्रेशन के बाद प्रेशर दे रखा 400 किलो पास्कल, यानी प्रेशर रेशियो कितना हो गया 4 हो गया, टेम्परेचर दे रखा है इनलेट पे 17 डिग्री सेल्सियस यानी 290 केल्विन, एयर इज देन कूल्ड टू 20 डिग्री सेल्सियस बिफोर एंटरिंग द टर्बाइन, टर्बाइन में एंट्री करने से पहले एयर को कूल किया जा रहा है यानी हीट रिजेक्शन किया जा रहा है, कितना किया जा रहा है 20 डिग्री सेल्सियस से, ठीक है, यानी T3 की वैल्यू दे रखी है आपकी 20 डिग्री सेल्सियस विच इज 293 केल्विन, ठीक है। अब आपको क्या फाइंड करना होगा, आपको सिर्फ T3 और T4 की वैल्यू फाइंड करनी है, सॉरी T2 एंड T4 की वैल्यू फाइंड करनी है, सीपी की वैल्यू आप 1.005 लेंगे, मास फ्लो रेट आपको दे रखा है, आपका आंसर आ जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा, बताइए क्या आंसर होगा आपको, T2 कैसे निकालेंगे, T2/T1 इज इक्वल टू P2/P1 गामा माइनस 1/गामा, यहां से आप निकाल सकते हैं T2, क्या आएगा T2 430.93 केल्विन आ जाएगा, P2/P1 आपको पता है 4 है, तो ये क्या हो जाएगा T2/290 इज इक्वल टू 4 पावर 1.4 माइनस 1/1.4, ये आ जाएगा T2। आप जानते हैं कि गैस रेफ्रिजरेशन में T2/T1 जो होता है वो T3/T4 के इक्वल होता है, क्यों, क्योंकि ये इक्वल होता है RP ऑफ गामा माइनस 1/गामा, तो यहां से आप T3 आपको पता है, T2 पता है, T1 पता है, T4 निकाल लेंगे, T4 आपका यहां से आ जाएगा, कितना आएगा 197.18। अब तो मुझे T2 भी पता है, T4 भी पता है, तो अब मैं आराम से नेट वर्क निकाल सकता हूं या नेट पावर इनपुट निकाल सकता हूं, निकाल सकता हूं या निकाल सकता हूं, तो अब रख दीजिए सब कुछ 2 इंटू 1.005 इंटू T2 कितना है 430.93 माइनस 290 माइनस ऑफ T3 293 माइनस ऑफ 197.18 आ जाएगा आपका वर्क पावर इनपुट, कितना आ रहा है पावर इनपुट, कितना आ रहा है बेटा 90.67 आ रहा है,
तो पावर इनपुट आ रहा होगा आपका 90.67 किलोवाट आ रहा होगा, यानी 91 आ रहा होगा अप्रोक्सीमेटली. ओके 91 किलोवाट, वेरी गुड वेरी गुड रमेश मन. ठीक है, क्लियर है सभी को? चलिए जल्दी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे यार, जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि समय काफी ज्यादा हो गया, हमें क्वेश्चन को जल्दी से कंप्लीट करना है. यस हरिया भरिया गाइस, बी क्विक. क्लियर है सभी क्वेश्चन? सभी को ये क्वेश्चन क्लियर हो गया है सभी बच्चों को? यस. चलिए आपको साइक्रोमेट्री क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से. ठीक है, 90.67 आ रहा होगा, यानी 91 किलोवाट आ रहा होगा अप्रोक्सीमेटली. ठीक है, सो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा. नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर ऑफ एयर एट 1 atmospheric प्रेशर इज 18 डिग्री सेल्सियस, द एयर ड्राई बल्ब टेम्परेचर इज 40 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, ये आपको दे रखा है कि भाई ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कितना दे रखा है क्वेश्चन में, 18 डिग्री सेल्सियस दे रखा है और ड्राई बल्ब टेम्परेचर दे रखा है मुझे 40 डिग्री सेल्सियस. द सेचुरेशन प्रेशर ऑफ वाटर एट 18 डिग्री सेल्सियस एंड 30 डिग्री सेल्सियस आर ऑल्सो गिवेन. आपको मैंने बताया था कि सेचुरेशन प्रेशर करेस्पॉन्डिंग टू ड्यू पॉइंट टेम्परेचर करेस्पॉन्डिंग टू सेचुरेशन प्रेशर होता है वो पीवी होता है, और ड्राई बल्ब टेम्परेचर करेस्पॉन्डिंग टू सेचुरेशन प्रेशर होता है वो पीवीएस होता है. ये मैंने बताया था आपको. तो आपको पीवी पीवीएस दे रखा है क्वेश्चन में. आपको स्पेसिफिक हीट दे रखी है एयर एंड वाटर की 1.05 एंड 1.88, लेटेंट हीट भी दे रखी है 2500. आपको बताना है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी एंड एंथैल्पी ऑफ द मॉइस्ट एयर. स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या होगी, 0.622 ऑफ पीवी ओवर पी माइनस पीवी, यहां से आप फाइंड कर सकते हैं. टोटल प्रेशर दे रखा है 1.013. पीवी की वैल्यू आप निकाल लेंगे इससे करस्पॉन्डिंग ड्यू पॉइंट टेम्परेचर करस्पॉन्डिंग जो सेचुरेशन प्रेशर होता है, यानी पीवी की वैल्यू कितनी होगी, 0.02062 बार, ये हो जाएगा पीवी की वैल्यू. ठीक है, और पीवीएस की वैल्यू कितनी होगी, 0.04241 बार. अगर क्वेश्चन में आपसे रिलेटिव ह्यूमिडिटी पूछता तो आप बड़े आराम से फाइंड कर सकते थे, लेकिन आपसे स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी पूछा है तो आपको यह लगाना पड़ेगा फॉर्मूला. प्रेशर आपको दे रखा है, टोटल प्रेशर पी कितना है, 1.013 बार एटमॉस्फेरिक प्रेशर दे रखा है आपको. जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा, कम ऑन एवरीवन. टोटल एंथैल्पी क्या होती है मॉइस्ट एयर की, 1.005 इनटू ड्राई बल्ब टेम्परेचर प्लस स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इनटू 2500 प्लस 1.88 इनटू ड्राई बल्ब टेम्परेचर. यही तो होता है फॉर्मूला. जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा, एवरीवन बी क्विक. अगर आप थोड़ा सा स्पीड में करेंगे तो बेटर होगा बेटा. अभी तक आप लोगों की प्रैक्टिस तो इतनी हो जानी चाहिए कि आपकी स्पीड थोड़ी सी तेज होनी चाहिए क्वेश्चन सॉल्व करने की. यस, बट सीइंग योर स्पीड, आप मुझे लगता नहीं कि आपकी स्पीड कोई बहुत तेज है. रमेश मन ने बी निकाला है, मिलिंद ने इसका आंसर डी निकाला है. बेटा कैलकुलेशन मिस्टेक मत करो आप मिलिंद. ओके, आप जब स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी रखेंगे तो क्या आ जाएगा, 1.622 ऑफ 0.02062 डिवाइड बाय 1.013 माइनस 0.02062. जब सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.01291 केजी पर केजी आ जाएगी. तो इसका मतलब ऑप्शन बी है इसका आंसर. और जब यहां पे एंथैल्पी की वैल्यू रखोगे, ड्राई बल्ब टेम्परेचर दे रखा है आपको 40 डिग्री सेल्सियस, सीधे 40 रखना है आपको, इसमें डिग्री सेल्सियस पर रखना होगा ड्राई बल्ब टेम्परेचर, डिग्री सेल्सियस पर रखना होगा, केल्विन में नहीं रखना है. कितना दे रखा है, 40 डिग्री सेल्सियस. स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपने फाइंड कर रखा है, रखोगे आपका ये आ जाएगा 73.44 किलो जूल पर केजी. ठीक है, तो ऑप्शन आएगा बी इसका आंसर. द आंसर विल बी ऑप्शन बी फॉर दिस क्वेश्चन. वेरी गुड एकी कुशवाहा, मिलिंद
रमेशवन, सभी बच्चों निकाल लिया इसका आंसर? बेटा इतना टाइम मत लो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, इतना कोई टफ क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टू मॉइस्ट एयर स्ट्रीम MAS1 एंड MAS2 आर मिक्स एडियाबेटिकली, द डिटेल्स ऑफ द स्ट्रीम्स आर गिवन। डिटेल जो दे रखी है दोनों स्ट्रीम की, जो मास ऑफ एयर स्ट्रीम 1 है और 2 है, इनकी इंथेल्पी दे रखी है, स्पेसिफिक वॉल्यूम दे रखी है और फ्लो रेट दे रखा है। विथ प्रेशर रिमेनिंग सेम एंड विथ नो वर्क इंट्रैक्शन ड्यूरिंग द मिक्सिंग प्रोसेस, द इंथेल्पी ऑफ द मिक्स स्ट्रीम इज। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइए। क्या आंसर होगा जल्दी से बताइए। अब क्वेश्चन ये है कि आप जानते हैं जो इंथैल्पी होती है मिक्सिंग की, वो होता है m1 इंटू h1 प्लस m2 इंटू h2 डिवाइड बाय m1 प्लस m2, यही तो होती है। सवाल ये है कि मुझे m1 m2 नहीं पता है इस क्वेश्चन में। मैं आखिरी क्वेश्चन ले रहा हूँ इसको, मैं इसके आगे क्वेश्चन नहीं करूंगा बिकॉज लेट हो रहा है, काफी लेट हो रहा है, इट्स ऑलरेडी गेटिंग वेरी लेट। 2.5 घंटे का सेशन था एंड इट्स ऑलरेडी एक्सटेंडेड, सो आई विल बी वाइंडिंग अप द सेशन नाउ। So I will be taking this question as the last question. Jaldi kariye, come on, hurry up. This is the last question, hurry up. यस यस, कम ऑन कम ऑन कम ऑन, हरी अप हरी अप। रमेश मोहन ने इसका आंसर निकाला है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। ओके, देखो आप जानते हैं कि स्पेसिफिक वॉल्यूम दे रखा है, फ्लो रेट दे रखा है। आप जानते हैं कि जो मास होता है वो होता है डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, लेकिन जो मास फ्लो रेट होता है वो क्या होता है? वो होता है डेंसिटी इनटू फ्लो रेट। ये तो होता है फ्लो रेट, यही तो होता है। डेंसिटी क्या होता है? 1 बाय स्पेसिफिक वॉल्यूम, यानी क्यू बाय स्पेसिफिक वॉल्यूम हो जाएगा। तो जो m1 हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? मास फ्लो रेट 1 हो जाएगा, दैट विल बी इक्वल टू m1 की वैल्यू हो जाएगी 0.85 डिवाइडेड बाय, वन सेकेंड, सॉरी, ये 0.90 होगा, ठीक है, ये गलती हो गया, 0.90 होगा, ठीक है। तो 0.85 डिवाइड बाय जो वॉल्यूम फ्लो रेट है इसका, 0.85 डिवाइड बाय 85 हो जाएगा। तो यहां से आपका आ जाएगा m1 की वैल्यू, दैट विल बी इक्वल टू 100 kg per minute, 100 kg per minute आ जाएगा आपका। और m2 की वैल्यू आ जाएगी, दिस विल बी 0.90 डिवाइड बाय 90, ये कितना आ जाएगा आपका? दिस विल ऑल्सो बी 100 kg per minute, ठीक है। आप क्योंकि आपको ये दोनों चीजें निकल के आ गई हैं, तो आप निकाल सकते हैं M3। M3 कितना हो जाएगा? M1 प्लस M2, ये कितना आ जाएगा? 200 kg per minute। तो आप निकाल सकते हैं टोटल इंथेल्पी कितनी आ जाएगी, M1 इंटू H1 प्लस M2 इंटू H2 डिवाइड बाय M1 प्लस M2। आप बहुत आराम से निकाल सकते हैं, दिस विल बी 100 × 42 प्लस 100 × 80 डिवाइड बाय 200, कितना आ जाएगा आपका आंसर? योर आंसर विल बी 61, ठीक है। तो द आंसर विल बी ऑप्शन बी, 61, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, देयर इज अ रूम व्हिच कंटेन 30 kg ऑफ ड्राई एयर एंड 0.6 kg ऑफ वाटर वेपर, द टोटल प्रेशर एंड टेम्परेचर ऑफ द एयर इन द रूम आर 100 kPa एंड 25 डिग्री सेल्सियस। 25 डिग्री सेल्सियस के करस्पॉन्डिंग आपको पार्शियल प्रेशर दे रखा है सेचुरेशन कंडीशन का 3.17, आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी बतानी है। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आप सभी लोग 1 मिनट के अंदर दीजिए, जल्दी से 1 मिनट का क्वेश्चन
अंदर अगर आप आंसर देंगे तो मैं इसके आगे दो क्वेश्चन और कराऊंगा, नहीं तो इसी को लास्ट क्वेश्चन बनाएंगे हम लोग। जल्दी से आप लोग 1 मिनट के अंदर इसका आंसर दीजिए। हरी अप, देखिए ये लास्ट सेशन है मेरा मैराथन का और मैं चाहता हूं कि आप लोग थोड़े अच्छे क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, तो थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। कम ऑन कम ऑन, हरी अप हरी अप हरी अप, बी क्विक। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, हरी अप। थोड़े इजी क्वेश्चन कर रहे हैं आप हम लोग लास्ट में, थोड़े इजी क्वेश्चन कर रहे हैं आप लोगों को, आई थिंक ज्यादा टफ क्वेश्चन हो गए। क्या आंसर होगा इसका बेटा, जल्दी बताइए। रिलेटिविटी बतानी है, क्या होता है पीवी बाय पीवीएस, ये तो होता है। देयर इज अ रूम विच कंटेन 30 kg ऑफ ड्राई एयर एंड 0.6 kg ऑफ वाटर वेपर। बताइए, द टोटल प्रेशर एंड टेम्परेचर इन द रूम आर 100 kPa एंड 25°C। क्या कैसे निकालेंगे इस क्वेश्चन को, कैसे सॉल्व करेंगे बताइए। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या होती है, मास ऑफ द वेपर डिवाइड बाय मास ऑफ ड्राई एयर, ये तो होती है। मास ऑफ वाटर वेपर कितना दे रखा 0.6, ड्राई एयर कितना दे रखा 30, तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आ जाएगी कितनी आ जाएगी आपकी 0.02 आ जाएगी। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आ गई 0.02। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होती क्या है 0.622 ऑफ पीवी बाय पी माइनस पीवी, यही तो होती है। आपको टोटल प्रेशर दे रखा है 100 kPa, तो यहां से आ जाएगा 0.02 इज इक्वल टू 0.622 ऑफ पीवी बाय 100 माइनस पीवी। तो यहां से आपका पीवी की वैल्यू आ जाएगी कितनी आ जाएगी 3.115 kPa। अब पीवीएस आपको दे रखा है 3.17, तो रिलेटिविटी कितनी आ जाएगी 3.115 डिवाइड बाय 3.17। अब समझ जाइए कितना आना चाहिए। रमेश मोहन ने दिया 98.27, वेरी गुड, 98.27% आ जाएगी। ठीक है, क्लियर है सभी को। एक सिंपल क्वेश्चन का आंसर सभी बच्चे दे दो, आई थिंक आपके लिए थोड़ा ज्यादा हो जा रहा है, तो इसका थोड़ा सा एक आखिरी क्वेश्चन है, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है, एक नंबर में पूछा जा सकता है आपके गेट एग्जाम में, 1 मार्क्स में। ठीक है, क्लियर है सभी को ये क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में किसी को डाउट, जल्दी जल्दी बताओ, किसी को डाउट। सेशन खत्म होने वाला, चिंता मत करो आप लोग, आप लोग जा ही रहे सेशन से, तो चिंता मत करिए मेरे को भी। अब क्योंकि क्या होता है ना कि जिसको पढ़ना है उसको इंटरेस्ट होना चाहिए, मैं तो पढ़ाने के लिए पूरी रात पढ़ा सकता हूं आपको। मैं मानता हूं कि जो सेशन में नहीं आए हैं उनकी तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो चलिए नहीं आए, लेकिन जो सेशन में आने के बाद चले गए हैं जानते हुए कि यहां पे प्रैक्टिस चल रहा है, यहां पे हम रिवीजन कर रहे हैं, यहां पे हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो जब आपको इंटरेस्ट नहीं है तो सोचो कि मेरे को क्या है। मैं तो 2.5 घंटे से बोल रहा हूं 3 घंटे से लगातार। ठीक है, तो मेरे को सेशन क्या है, मैं तो 4 क्वेश्चन और करा सकता था, लेकिन मैं जानबूझ के हटा दिए सारे क्वेश्चन। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, सिंपल क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग प्रॉपर्टी रिमेंस कॉन्स्टेंट ड्यूरिंग सेंसिबल हीटिंग एंड कूलिंग ऑफ एयर। सेंसिबल हीटिंग और कूलिंग के टाइम पे कौन सी प्रॉपर्टी कॉन्स्टेंट रहती है, इंथैल्पी, वेट बल्ब टेम्परेचर, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और रिलेटिव ह्यूमिडिटी। बताइए कौन सी प्रॉपर्टी कॉन्स्टेंट रहती है, और सेशन के टाइमिंग्स ऐसे रखे गए हैं जिसके कि आप सभी लोग सेशन को अटेंड कर सके। कुछ बच्चे कहते हैं सर समय नहीं, अभी बिजी हैं, तो ठीक है बिजी हैं, ठीक है, लेकिन ये टाइमिंग तो सभी के लिए आई थिंक सही है। किसी का ऑफिस नहीं होता, किसी कॉलेज नहीं होता, सब फ्री है इस टाइम पे, अभी भी नहीं पढ़ना है। क्या होगा, कौन सी प्रॉपर्टी कॉन्स्टेंट रहती है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कॉन्स्टेंट होती है। सेंसिबल हीटिंग और सेंसिबल कूलिंग जब करते हैं, जब सेंसिबल हीटिंग करते हैं या सेंसिबल कूलिंग करते हैं, तो कौन सी प्रॉपर्टी कॉन्स्टेंट रहती है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कॉन्स्टेंट रहती है और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रहता है। ये दोनों प्रॉपर्टी आपकी कॉन्स्टेंट रहती है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कॉन्स्टेंट रहती है और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रहता है। ओके, आखिरी क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर दे दो और फिर आराम से अपना डिनर करो, आप लोग एंजॉय करो।
मेरा मैराथन सेशन कंप्लीट हो गया है। पहले सेशन में तो आप लोगों ने बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स किया है, उसके बाद आप लोगों ने फ्रेंकली देखा जाए तो बड़ा ही निराश किया है, मतलब देखा जाए तो सभी लोगों ने नहीं किया है, जो सेशन में आ रहे हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो सेशन को जानते हुए कि सेशन चल रहे हैं मैराथन सेशन और नहीं आते सेशन में, रिवीजन चल रहा है, कुछ पे नहीं करना, फ्री में रिवीजन चल रहा है, यूट्यूब पे चल रहा है, फिर भी नहीं पढ़ना है। कंसीडर द फॉलोइंग प्रोसेस ऑफ सेंसिबल कूलिंग ऑफ एयर विद 60% रिलेटिव ह्यूमिडिटी एट कॉन्स्टेंट प्रेशर। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू फॉर दिस प्रोसेस। सेंसिबल कूलिंग हो रही है, सेंसिबल कूलिंग हो रही है आपकी, और रिलेटिव ह्यूमिडिटी दे रखी है, कितनी दे रखी है, 60% दे रखी है। भाई सेंसिबल कूलिंग हो रहा है और रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी दे रखी है, 60% दे रखी है, ठीक है। सेंसिबल कूलिंग होने के बाद मान लीजिए अगर यहां पे कहीं रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी कितनी दे रखी है, 60% रिलेटिव ह्यूमिडिटी दे रखी है, यानी आपके एयर कैसी है, आपकी अनसैचुरेटेड एयर है, अनसैचुरेटेड एयर आपकी दे रखी है। तो बताओ क्या आंसर होगा। बोथ ह्यूमिडिटी रेशियो, ह्यूमिडिटी रेशियो क्या होता है, ह्यूमिडिटी रेशियो मतलब होता है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होता है, ह्यूमिडिटी रेशियो को स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी बोलते हैं। दोनों इंक्रीज करेंगी नहीं होंगी भाई, क्योंकि स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी तो बेटा कॉन्स्टेंट होगा, ठीक है। द ह्यूमिडिटी रेशियो विल डिक्रीज कंटिन्यूसली ड्यू टू कंडेंसेशन, ये भी नहीं होगा। द ड्राई बल्ब टेम्परेचर डिक्रीज बट वेट बल्ब टेम्परेचर विल इंक्रीज। द ह्यूमिडिटी रेशियो विल रिमेन कॉन्स्टेंट, क्या आंसर होगा, ह्यूमिडिटी रेशियो बेटा कॉन्स्टेंट होगा। ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या होगा, अब देखो वेट, जो वेट बल्ब टेम्परेचर होता है वो इधर इंक्रीज करता है, इस तरफ आप जाओगे तो वेट बल्ब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, तो इस सेंसिबल कूलिंग में वेट बल्ब टेम्परेचर इंक्रीज नहीं करता है, डिक्रीज करता है, क्योंकि आप इधर जा रहे हो, यहां से इधर जा रहे हो, इस पॉइंट से इधर जा रहे हो, तो वेट बल्ब टेम्परेचर डिक्रीज करता है, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी होगा, ओनली ऑप्शन डी। ह्यूमिडिटी रेशियो क्या होता है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, डिक्रीज नहीं कर रही है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, ड्राई बल्ब टेम्परेचर डिक्रीज होगा, वेट बल्ब टेम्परेचर डिक्रीज होगा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज होगी और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कॉन्स्टेंट होगी, ठीक है। ये इफेक्ट आते हैं आपके, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी होगा, ठीक है, क्लियर है सभी को। चलिए तो इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, इसमें कि ये एमसीक्यू क्वेश्चन है, एमसीक्यू एमएसटी क्वेश्चन भी आ सकता, हो सकता है दो आंसर हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ही आंसर होगा इसका, ठीक है। दैट इज ऑल फॉर टुडे सेशन। मेरे पास दो तीन क्वेश्चन और थे बट मैंने हटा दिए हैं, बिकॉज आई थॉट कि अब सेशन कंप्लीट हो रहा है, मैं एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के दे सकता हूँ, लेकिन होमवर्क तभी दे सकता हूँ जब आप लोग सॉल्व करके लाएंगे। क्या लाएंगे सॉल्व करके आप लोग, क्वेश्चन लाएंगे सॉल्व करके? चलिए इस क्वेश्चन को मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, इसको सॉल्व करके लाना नहीं है, आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, होमवर्क क्वेश्चन है, आंसर इन कमेंट बॉक्स, प्लीज आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दीजिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज गिव द आंसर इन कमेंट बॉक्स, ओके। तो ये आपका क्वेश्चन है, ऑब्वियसली दिख रहा है कि एमएससी क्वेश्चन है, साफ साफ पता चल रहा है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन दिख जाते हैं, तो ये क्वेश्चन आपका होमवर्क क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन और दे दूं होमवर्क, चलिए एक और होमवर्क दे देता हूं, दो क्वेश्चन आपको होमवर्क दूंगा, एक और होमवर्क है, ये लो ये बेटा होमवर्क क्वेश्चन है, दो आपके होमवर्क क्वेश्चन है, मैं आपको ये लेके आया था, इसका भी आंसर कहां करना है, कमेंट बॉक्स में करना है, आंसर इन कमेंट बॉक्स, ठीक है, क्लियर एवरीवन। तो ये दोनों आपके होमवर्क क्वेश्चन हैं और इनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने होंगे। दिस इज होमवर्क क्वेश्चन वन और ये आपका क्वेश्चन टू है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर टुडे सेशन। मैं आपको सेशन कंप्लीट होने से पहले कुछ चीजें बता देना चाहता हूं कि अगर आप में से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो फर्स्ट लॉ थर्मोडाइनेमिक्स पर लेक्चर, बेटा मिलिंद थर्मोडाइनेमिक्स में ऑलरेडी करा चुका हूं,
रिवीजन, आप वहां से देख सकते हैं। ठीक है, विजन 2022 हमारा पेड कोर्स है जिसमें हम लोग गेट और एससी की प्रिपरेशन कराते हैं। ठीक है, तो आप में से जो भी 2022 इंजीनियरिंग सर्विसेज और गेट की तैयारी के लिए इंटरेस्टेड हैं, तो आप हमारे विजन 2022 पेड कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, ये हमारे कुछ अचीवर्स हैं जो हमारे जो गेट के एग्जाम को या इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम को क्लियर किया है इन्होंने पिछले प्रीवियस ईयर में, एंड 60+ ग्रेडियंट्स जो हैं वो सेलेक्ट हुए हैं फ्रॉम ग्रेड अप इन टॉप 100। ऑल्सो ग्रेड अप सुपर के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ग्रेड अप सुपर आपको एक्सेस देता है हमारे अनलिमिटेड कोर्सेज को एक्सेस करने के लिए, और साथ ही में ग्रेड अप के ग्रीन कार्ड को भी आप एक्सेस कर सकते हैं विद जस्ट ग्रेड अप सुपर। ग्रेड अप सुपर से आप किसी भी पेड कोर्स को देख सकते हैं, यानी विच इज फॉर 3 months, 12 months, 18 or 24 months। अभी राइट नाउ आपको सेल चल रही है, आप जानते हैं, अभी मैं आपको जो टिकर था मैंने बंद कर दिया था, आपने रिक्वेस्ट किया था। ये जो आप देख रहे हैं नीचे, आप बॉटम बार में चेक देख सकते हैं इस चीज को। रिपब्लिक जो सेल चल रही है इसमें आपको फ्लैट 40% ऑफ प्लस एक्स्ट्रा 20% ऑफ 32%, जो फ्लैट 40% ऑफ मिल रहा है अभी आपको प्लस एक्स्ट्रा, ये जो सेल है वो आज तक ही है, एक्स्ट्रा 32% ऑफ किस पे है, ये ग्रेड अप सुपर पे। अगर आप ग्रेड अप सुपर परचेज करते हैं तो आपको पता ही है ग्रेड अप सुपर के बेनिफिट्स क्या हैं। ग्रेड अप सुपर से आपको मिलेगा अनलिमिटेड फ्लैट 40% डिस्काउंट हमारे ग्रेड अप सुपर पे, प्लस एक्स्ट्रा 32% ऑफ भी मिलेगा आपको। ठीक है, जिससे कि आप किसी भी पेड कोर्स को आप देख सकते हैं, और साथ ही में आप हमारे ग्रेड अप के ग्रीन कार्ड को भी, जिससे कि आप अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज भी दे सकते हैं किसी भी एग्जाम की। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर टुडे सेशन। और अभी तक मैंने ये आई थिंक 4 सेशन है मेरा, 3rd सेशन, एक मैंने थर्मोडायनेमिक्स का लिया था, उसके बाद आई हैव टेकन सेशन ऑन आईसी इंजन एंड पावर प्लांट, एंड दिस वाज द लास्ट सेशन, आखिरी सेशन था मेरा। इसके बाद अब जो सेशन होंगे वो आपके 2021 के लिए प्रैक्टिस सेशन लेके आएंगे, जिसमें सिर्फ क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे, अब किसी तरह का रिविजन नहीं होगा, सिर्फ प्रैक्टिस होगा। ठीक है, इसके बाद सिर्फ प्रैक्टिस सेशन लेके आएंगे, तो आपको जो होमवर्क क्वेश्चन दिया है आप उसे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, या आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी होमवर्क क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, ग्रेड अप ईएससी एंड गेट, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। आप इस टेलीग्राम चैनल पे भी आप चाहें तो, जब मैं पीडीएफ को अपलोड करूंगा अभी सेशन के बाद, तो आप इस पीडीएफ के नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप में। तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इस पे आप होमवर्क क्वेश्चन का आंसर आप टेलीग्राम पे भी दे सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं, इस सेशन के एंड पे जो कमेंट बॉक्स आएगा वहां पे भी आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो प्लीज आप लोग टेलीग्राम चैनल को अगर ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लीजिए। ओके, एंड दिस इज ऑल इन दिस सेशन, आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा और आपने रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग का रिविजन अच्छे से किया होगा। और थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर टुडे सेशन। होमवर्क क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच एंड हैव अ वेरी गुड डे, और मैं आप लोगों से मिलूंगा, आप फिर जल्दी ही मिलूंगा, आई विल बी ज्वाइनिंग यू फॉर सम प्रैक्टिस सेशन, आप कुछ प्रैक्टिस सेशन लेके आऊंगा आपके लिए। ठीक है, फॉर गेट 2021 जिसमें हम सिर्फ न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं जल्दी ही मैकेनिकल मार्वल्स चैनल पे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको इस तरह के जितने भी अच्छे वीडियोस हैं गेट एग्जाम की तैयारी के लिए वो आपको मिल सकें उसके नोटिफिकेशन। और अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो आप सेशन को लाइक कर दीजिएगा, और अगर लगता है कि किसी आपके फ्रेंड्स को हेल्प हो सकती है सेशन से, तो उसको शेयर भी कर सकते हैं जो तैयारी कर रहा है गेट एग्जाम के लिए। ठीक है, सो थैंक यू सो मच माय डियर स्टूडेंट फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर टुडे सेशन, हैव अ वेरी वंडरफुल डे एंड गुड नाइट एवरीवन, थैंक यू।